أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدك Dear students, آج ہم لوگ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں جی اپنے نئے لیکچر کے اندر کلپ بورڈ کو تو جو کلپ بورڈ گروپ آف کمانڈز ہے وہ کس طرح کا دیکھتا ہے مائکروسافٹ ایکسل میں یہ آپ کو میں نے اس کو زوم ان کر کے اس کا ایک سکرین شاٹ لے کر آپ کو میں سکرین پہ دکھا رہا ہوں ایک سلائیڈ پہ میں نے ڈالا ہوا ہے اس میں کٹ کا آپشن ہوتا ہے کاپی کا آپشن ہوتا ہے فارمیٹ پینٹر کا آپشن ہوتا ہے پیس کے بہت سارے آپشنز ہوتے ہیں اور کلپ بورڈ کا جو ایک سائڈ پین ہے یا کلپ بورڈ کو اوپن کرنے کا آپشن ہے جو ڈائیلاگ باکس لانچر ہے وہ بھی آپ کو یہاں پہ اویلیبل ہوتا ہے تو حضور والا چلیے آئیے اب ہم لوگ سٹارٹ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کٹ سے کیا ہوتا ہے کاپی سے کیا ہوتا ہے فارمیٹ پرنٹر سے کیا ہوتا ہے اور پیسٹ سے کیا ہوتا ہے کیونکہ ابھی تک میں جب بھی ڈیٹا کاپی کر کے پیسٹ کرتا تھا تو مجھے کالمز کی وڈتھ کو خود سیٹ کرنا پڑتا تھا جو کہ بڑا ہی مجھے عجیب و غریب کام لگ رہا تھا کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو ابھی تک پیسٹ کے آپشنز نہیں سمجھائے تھے تو میں نے ان کو یوز بھی نہیں کیا آپ کے سامنے لیکن اب میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کٹ کاپی پیسٹ کے جتنے بھی آپشنز ہیں وہ سارے کے سارے آپشنز سمجھا دوں گا اور پھر میں ان کو یوٹیلائز بھی کیا کروں گا جس سے دوران لیکچر ہمارا اچھا خاصا وقت جو ہے وہ محفوظ ہوا کرے گا تو چلیے آئیے ہم ونڈو آر کرتے ہیں ایکسل لکھتے ہیں انٹر پریس کرتے ہیں ایکسل کی ونڈو ہمارے سامنے لانچ ہو جائے گی اور دیکھتے ہیں آج ہمارے لیے کیا نیا موجود ہے سیکھنے کے لیے تو حضور والا ہم لوگ یہاں پر آ چکے ہیں یہاں دیکھیں جی یہ فائل میں نے پہلے سے بنا لی ہے اس کو میں یہاں پہ جو ہے وہ پن کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں کاپی اینڈ پیسٹ آل آپشنز کے لیے میں نے ایک فائل جو ہے وہ پہلے سے بنا کر رکھی ہوئی ہے ہم لوگ یہاں سے سٹارٹ کریں گے اور چیزوں کو سمجھتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے سو چلیے آئیے اپنے کام کا آغاز کرتے ہیں حضور والا یہاں پہ کلپ بورڈ کے اندر جو ہے وہ سب سے پہلا آپشن ہوتا ہے کٹ کا میں ہمیشہ سے آپ کو کہتا آ رہا ہوں جو میرے اسٹوڈینٹس میرے سے یہ چیزیں لرن کر رہے ہیں سیکھ رہے ہیں میں ہمیشہ سے آپ کو کہتا آ رہا ہوں جب سے میں نے یہ سیریز شروع کی ہوئی ہے کہ جب بھی آپ میرا لیکچر سنیں تو ساتھ ساتھ آپ نے ایکسل کی جو ونڈو ہے جو ایکسل شیٹس ہیں وہ آپ نے اوپن کر کے اپنے سامنے رکھنی ہے اور جو جو کچھ میں بتاتا جاؤں اس کو آپ نے کمپیئر کرتے جانا ہے میں مائکروسافٹ آفس کا ورژن 2019 یوز کر رہا ہوں اور یہ ایکسل کا بھی ورژن 2019 ہے تو یہ آپ نے اپنے کمپیوٹر میں انسٹال کر لینا اور اس کو انسٹال کرنے کا پورا پروسیجر میں نے اپنے ورڈ کے جو لیکچرز میں نے شروع کیے تھے ان کے شروع میں میں نے بتایا ہوا ہے آپ وہاں سے جا کے ان چیزوں کو لرن کر سکتے ہیں میں نے ورڈ کے لیکچرز ڈلیور کر دی ہیں اس کی پوری ایک جسے کہتے ہیں پلے لسٹ موجود ہے آپ کو ڈسکرپشن کے اندر اس کا لنک مل جائے گا پاور پوائنٹ کی پوری پلے لسٹ موجود ہے اس کا لنک آپ کو مل جائے گا بیسک کمپیوٹنگ کے لیکچرز کی پوری پلے لسٹ موجود ہے اس کا لنک آپ کو مل جائے گا ایکسل کا بھی آپ کو لنک مل جائے گا تو پلیز اس کو بھی ادھر آپ دیکھ لیں تو ساتھ ساتھ آپ نے پریکٹس کرتے جانا مقصود یہ ہے ادروائز یہ چیزیں نہیں سمجھ آئیں گی جو مرضی آپ کر لیں نہیں سمجھ آتی جتنا مرضی اچھا ٹیچر بھی آپ کو پڑھا رہا ہو نا آپ کو چیزیں سمجھ نہیں آئیں گی تو چلیے آئیے فرسٹ آف آل کٹ پہ جاتے ہیں ہمارے پاس یہ ایک ٹیبل ہے ریزلٹ کا جس میں ہم نے رول نمبر لکھے ہوئے ہیں نیمز لکھے ہوئے ہیں اور فزکس کے نمبر لکھے ہوئے ہیں اسٹوڈینٹس کے میں اگر اس ٹیبل کو یہاں سے کٹ کر کے کہیں اور ڈالنا چاہوں تو زیرے والا اس کو ہم لوگوں نے کٹ کر لیا اب کٹ کرنے کے لیے چاہے آپ اس کٹ کے بٹن کے اوپر کلک کر لیں کنٹرول ایکس کر لیں کٹ کے بٹن کے اوپر کلک کر لیں دونوں کا میننگ سیم ہوگا یہ کرنے کے بعد میں بھی ایک نئی شیٹ بناتا ہوں اس کے اوپر آپ کو اس کو پیسٹ کر کے چیک کرواؤں گا یہ دیکھیں یہاں پہ ہم نے ایک شیٹ 3 بنا لی ہے اسی کے فوراً بعد ریزلٹ کے بعد تو یہاں پہ جا کے اب ہم اسے پیسٹ کرتے ہیں پیسٹ کرنے کے لیے کیا ہے یہاں پہ بہت سارے آپ کو آپشنز اویلیبل ہیں آپ سمپلی اس بٹن پہ بھی کلک کر دیں گے وہ یہاں پہ آ کے پیسٹ ہو جائے گا اور یہ دیکھیں یہ ریزلٹ اب یہاں پر نہیں رہا امید ہے آپ لوگوں کو میری بات یہاں تک اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی کہ یہاں پہ اب یہ ریزلٹ کا جو ہمارا
एक टेबल बना हुआ था वो यहाँ पे आ चुका है, लेकिन यहाँ से वो डाटा कट हो चुका है। तो कट का मतलब ये होता है, कंट्रोल जेड करता हूं, अब यहां से जो डाटा था शीट थ्री के ऊपर, यहां से ये डाटा रिमूव हुआ, वापस वहां पर आ गया। कंट्रोल जेड करके अब स्किप करेंगे, ये चीज हट जाएगी यहां से। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। अगेन कंट्रोल एक्स करके कट मैंने किया, यहाँ शीट थ्री के ऊपर जाता हूं और यहाँ देखे पेज के बहुत सारे आपको ऑप्शन अवेलेबल होते हैं जो कि कॉपी के बाद मिलते हैं, लेकिन जो कट है उसके अंदर सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन अवेलेबल है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। हम वापस जाते हैं रिजल्ट के ऊपर और स्किप का बटन जो हम लोग उसे प्रेस कर देते हैं। ये था कट और पेस्ट हम कैसे कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कॉपी करने की। तो जीरो वाला जब हम कॉपी करते हैं किसी भी डाटा को, तो फिर हमें बहुत सारे मजे मजे के ऑप्शन जो है वो मिल रहे होते हैं, और वो ऑप्शंस कौन कौन से होते हैं चलिए आइए आज हम उनको सीखते हैं। जैसे अब इस सारे के सारे टेबल को सेलेक्ट करने के बाद, यहां से देखें मैं इसको सेलेक्ट करना शुरू करता हूं, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर दूं तो आपको चीजें जरा बेटर अंदाज में नजर आना शुरू हो जाएंगी। सो मुझे भी खुशी होगी कि आप ज्यादा ज्यादा अच्छे तरीके से चीजों को समझ लेंगे। तो ये मैंने जरा इसको थोड़ा सा बड़ा भी कर दिया। अब ये लें जी, हमारा ये टेबल हमें यहाँ पे नजर आना शुरू हो गया। अब हम यहाँ पे जाते हैं, ये कॉपी का बटन है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लें। सिमिलरली यहाँ देखें कॉपी एज पिक्चर, तो जैसे आप कॉपी एज पिक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस नजर आएंगे जो कि इंशाल्लाह मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि हाँ जी एज ए बिट मैप किसी चीज को कॉपी करना या पेस्ट करना, या फॉर्मेट कौन सा हमने कॉपी करना है, पिक्चर के तौर पर आपने इसको कॉपी करना या बिट मैप के तौर पर, और बिट मैप का क्या मतलब है, पिक्चर का क्या मतलब है, ये सारी बातें आज इंशाल्लाह डिस्कस होंगी। लेकिन हम इसको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जो कॉपी का हमें ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है इसको आप देखें। कॉपी करने के लिए हमारे पास जो शॉर्टकट होता है वो कंट्रोल प्लस सी होता है, या सिंपली आप इस बटन के ऊपर क्लिक कर दें। और मैंने यहाँ पर भी आपको जो है वो शॉर्टकट्स दिए हुए हैं। कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस सी होता है, पेस्ट के लिए कंट्रोल प्लस वी होता है, और कट के लिए कंट्रोल प्लस एक्स होता है, और जो पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स है उसको लॉन्च करने के लिए हमारे पास ये शॉर्टकट्स होते हैं। तो चलिए आइए वापस चलते हैं। हमने इसको कॉपी कर लिया है, और कॉपी जब हम किसी भी चीज को सेलेक्ट करने के बाद कर लेते हैं तो उसके गिर्द हमें एक जो एनिमेटेड डॉटेड बॉर्डर जो है वो नजर आ रहा होता है। तो इसके गिर्द भी आप देख रहे हैं कि एक एनिमेटेड डॉटेड बॉर्डर आपको नजर आ रहा है। अब हम क्या करते हैं, जब हम आगे बढ़ते हैं इसको हम पेस्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ और यहाँ जाता हूँ, ये देखिए अब यहाँ पे पेस्ट का आपको बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। एक है सिंपल पेस्ट। सिंपल पेस्ट से क्या होगा, ये सारा का सारा आपका जो कंटेंट आपने यहाँ से कॉपी किया वो यहाँ पे आके आगे पेस्ट हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, लेकिन इस पेस्ट में एक प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या है कि उजरे वाला ये देखे कॉलम्स की वो विड्थ यहाँ पे नहीं आई। इसकी देखे यहाँ पे अच्छी खासी विड्थ थी, इसकी वो विड्थ नहीं आई। यहाँ पे नीचे आपके एक और ऑप्शन भी अवेलेबल होता है, इसके ऊपर आप जाके यहाँ से जो अपना पेस्ट का ऑप्शन आप उसे चेंज कर सकते हैं कि नहीं जी मुझे इस तरह पेस्ट नहीं करना था, मुझे तो फार्मूला पेस्ट करना था, या मुझे फार्मूला और नंबर फॉर्मेट पेस्ट करना था, या सोर्स फॉर्मेटिंग मुझे यहाँ पे कीप करनी थी। देखिए मैं सोर्स फॉर्मेटिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ तो अभी भी कुछ नहीं हुआ, लेकिन अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ जाएंगे हम लोग और ये देखें यहाँ पे नो बॉर्डर, नो बॉर्डर के बाद आपको एक यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है कीप सोर्स कॉलम विड्थ। जैसे यहाँ पे क्लिक करूंगा अब देखे कॉलम्स की विड्थ बिल्कुल फिट हो चुकी हैं, जो कि पहले हम लोग क्लिक कर कर करके इन चीजों को फिट कर रहे होते थे। अब यहाँ पे देखें ऑटोमेटिकली ड्यूरिंग द पेस्टिंग ये सारी की सारी फिट हो सकती हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। साथ ही साथ ये देखे जो यहाँ बॉर्डर लगा था वो बॉर्डर भी यहाँ पे इसके साथ ही पेस्ट हुआ है, जो हमने फॉर्मेटिंग लगाई हुई थी वो सारी की सारी फॉर्मेटिंग भी यहाँ पे एज इट इज इसके साथ पेस्ट हुई है। तो अगर हम सिंपली पेस्ट करते हैं तो उसमें क्या होता है, जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ जाके पेस्ट के ऑप्शन में सिर्फ मैं पेस्ट के बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस तरह पेस्ट होगा। फिर अगर आपका दिल चाहे तो यहाँ डबल क्लिक कर करके इन लाइंस के ऊपर आप इसको दोबारा से अपने तरीके से फॉर्मेट कर लें, या अगर आप ये चाहते हैं कि जो कॉलम की विड्थ यहाँ जो हमारा टेबल था जिसको हमने कॉपी किया उसमें थी वही यहाँ पे पेस्ट हो, तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन अवेलेबल है। एक तो मैंने आप लोगों को ये ऑप्शन यहाँ पे अच्छे तरीके से समझा दिया। मैं डिलीट करता हूँ तो ये देखे सिर्फ एंट्रीज डिलीट होती है, कंट्रोल जेड करता हूँ तो जो हमने कॉपी किया और वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। उम्मीद आप लोगों को जो एक पेस्ट का ऑप्शन शुरू में सबसे पहले हमें अवेलेबल है वो आपको समझ आ चुका होगा। सिंपली यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो फिर भी वही जो आपका कॉन्टेंट है सारा का सारा पेस्ट होगा, लेकिन कॉलम्स की विड्थ जो यहाँ पे है वो वहां पे नहीं जाएगी, फॉर्मेट कॉपी होगा, वैल्यू सारी की सारी कॉपी होंगी, और हत्ता के यहाँ पे अगर आपने किसी किस्म का कोई कमेंट भी दिया, मतलब जो कुछ इस टेबल के अंदर होगा वो साथ ही साथ यहाँ पर कॉपी होकर
जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी और आप लोग इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। अब उसके बाद जी जरे वाला यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है फार्मूला, क्या करना है जी, आपने यहाँ से फार्मूला जो है वो कॉपी करना है। अब फार्मूला कॉपी करने के लिए मुझे आप लोगों को मजीद एक एग्जाम्पल देनी पड़ेगी, एक चीज समझानी पड़ेगी, हम यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे देखें जी, हमारे पास जो है एक जो है वो बिरयानी बनाने की एक रेसिपी है और उसके ऊपर कितना खर्चा आता है टोटल हमने कैलकुलेट करना है। अब ये जो है ये यहाँ पे हमने ना 10 kg जो है वो बिरयानी के अंदर राइस डालना है, चावल डालना है और सिमिलरली यहाँ चिकन डालना है, फिर योगर्ट है, ये सारे इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं, साथ साथ उनकी प्राइसेस लिखी हुई हैं कि एक बिरयानी की जो देग है ना वो बनाने पे कितना खर्चा आएगा। तो हमने क्या करना है, हमने इसका टोटल कैलकुलेट करना है और उसके ऊपर अगर हम लोग डिस्काउंट देना चाहें, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ कहता हूँ 5% डिस्काउंट देते हैं, तो यहाँ पे मैं 5% साल लिख के इंटरप्रेस कर देता हूँ कि डिस्काउंट हम 5% देते हैं। तो यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं इस सारे का टोटल कैलकुलेट करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको फार्मूला अप्लाई करके चेक करवाता हूँ, फिर फार्मूले को कॉपी करना भी सिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे जाके फॉर एग्जाम्पल इन सब का टोटल कैलकुलेट कर लेता हूँ। यहाँ पे हम इक्वल का सिंबल डालेंगे, इक्वल का सिंबल डालने के बाद यहाँ पे भी आपको फार्मूले नजर आ रहे होते हैं। यहाँ से आप सम के ऊपर क्लिक करेंगे, ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, ये देखें कहां से कहां तक हमने कॉपी करना है, या आप यहां से ऐसे क्लिक करके खुद यहां से यहां तक का की रेंज दे दें कि G5 से आपने शुरू करना और G14 तक आपने जाना है और आप ओके कर दें, आपको ये यहां पे टोटल मिल जाएगा कि इतने रुपीस। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी और आप लोग इसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। हम जरा थोड़ा सा इसको फॉर्मेट कर लेते हैं, बड़ा कर लेते हैं ताकि हमें चीजें अच्छे तरीके से दिखती रहे। अब मैं इसी के फॉर्मेट को यहाँ से फॉर्मेट पेंटर के जरिए से कॉपी करके नीचे भी डाल देता हूँ ताकि जो फॉर्मेट मैंने यहाँ पे लगाया था वो फॉर्मेट यहाँ पर भी आ जाए। अब हमने यहाँ पे 5% का डिस्काउंट देना है, तो 5% इसके ऊपर जो डिस्काउंट है वो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। कैलकुलेट करने का तरीका फिर वही है कि हम लोग यहाँ पे इक्वल डालेंगे, इस सेल को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन का सिंबल जिसे हम स्टेरिक्स कहते हैं वो डालेंगे और उसके बाद अब हम लोग 5% का डिस्काउंट देना चाहते हैं, यहाँ 5 लिख के उसके साथ हम परसेंट डाल देंगे। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये 5% का मतलब ये है कि हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं 5/100 के साथ। तो ये देखें जी, इसका रिजल्ट कैलकुलेट होकर हमारे पास आ गया। अब हमने जो नेट प्राइस है वो हमने कैलकुलेट करनी है कि हमें जो प्राइस टू पे है वो कितनी जो है हमें उस बंदे को देनी पड़ेगी। यहाँ मैं आपको यहाँ पे साइड के ऊपर भी ये कैलकुलेशन करके चेक करवा देता हूँ, अगर 5% मैं आपको कैलकुलेट करके चेक करवाऊँ। तो ये देखे मैं इस सेल के ऊपर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लोग स्टेरिक्स का सिंबल डालते हैं। स्टेरिक्स का सिंबल डालने के बाद हमने, क्योंकि 5% इसका कैलकुलेट करना, 5 से मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड कर देते हैं 100 से। जैसे मैंने किया देखे वही प्राइस यहाँ पर आई है, मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड करके और थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखा देता हूँ ताकि सारी चीजें आपको अच्छे तरीके से दिखती रहे। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये जो टोटल प्राइस आई थी उसमें से जो 5% डिस्काउंट हम दे रहे हैं इसको हम माइनस कर लेते हैं तो हमें नेट प्राइस मिल जाएगी जो कि प्राइस टू पे है। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे इक्वल का सिंबल डालेंगे। इक्वल का सिंबल डालने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल जो टोटल प्राइस है उसमें उसको यहाँ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ माइनस का सिंबल डालेंगे और जिस जो डिस्काउंट को हमने माइनस करना है वो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और इंटर प्रेस करेंगे। ये देखें जी, डिस्काउंट के बाद ये प्राइस आ रही है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। अगर आप 10% का डिस्काउंट देना चाहते हैं तो वो भी आप इसी तरह दे सकते हैं। चलिए आइए अब हम आगे मूव करते हैं और चीजों को मजीद समझते हैं, मजीद इलैबोरेट करते हैं ताकि चीजें अच्छे तरीके से चलती रहे और हमें चीजें सीखने का बेनिफिट भी होता रहे। इसको मैं फिलहाल यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और अब मैं आपको लेके चलता हूँ उस ऑप्शन की तरफ कि अगर हम सिर्फ फार्मूला यहाँ से कॉपी करके किसी दूसरी जगह पेस्ट करना चाहें तो वो हम कैसे कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ देखें, यहाँ से लेके 700 से लेके अगर 300 तक के नंबर्स हमने जो है वो एडअप कर रहे, देखें ये बिल्कुल वही चीज है। तो ये अब हम कैसे कर सकते हैं, एक तो ये मैं दोबारा यहाँ पे टोटल का फार्मूला लगाऊं, डिस्काउंट कैलकुलेट करूं, ये काम सारा करूं तो थोड़ी देर लग जाएगी। यहाँ से सारे को मैं कंट्रोल सी सिलेक्ट करके, पहले सिलेक्ट करना है फिर कंट्रोल सी प्रेस करता हूँ और साथ ही साथ आप लोगों को मैं चाहता हूँ कि मैं जो कीज प्रेस कर रहा हूँ वो भी आपको दिखती रहे। तो यह मैं विंडो डी करता हूँ और यहाँ पे जाके कॉर्निक को मैं यहाँ पे स्टार्ट कर लेता हूँ। कॉर्निक स्टार्ट होता रहेगा, हम वापस जाते हैं यहाँ पे और अपने काम को मजीद आगे बढ़ाते हैं। जी उजरे वाला, हम यहाँ पे वापस आ चुके हैं, ये हमने इसको कंट्रोल सी करके कॉपी कर लिया। ये आपको यहाँ पे साथ साथ जो है वो शॉर्टकट कीज भी जो है वो नजर आती रहेंगी। ये देखिए अब ये कार्निक जो है ये ऑन हो चुका। मैं एक दफा स्किप करके वापस आप लोगों को ये सारा कुछ कंट्रोल प्लस सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूँ। ये मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। अब कॉपी करने के बाद मैं इसको पेस्ट करूंगा यहां पर।
इस सेल में। कैसे पेस्ट करूंगा, ये देखे मैं यहाँ पे जाता हूँ पेस्ट के ऊपर जाने के बाद यहाँ देखे सिर्फ फार्मूला जो है वो कॉपी होगा, ये फार्मूला का ऑप्शन है। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ये मैंने क्लिक किया, यहाँ पे फार्मूला पेस्ट हो गया। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे जो टोटल आ रहा था इसके ऊपर ये जो फॉर्मेट है, फॉर्मेट कॉपी नहीं हुआ। ये देखें मैंने इसके ऊपर फॉर्मेटिंग भी की हुई है लेकिन फॉर्मेट कॉपी नहीं हुआ, सिर्फ क्या कॉपी हुआ यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फार्मूला कॉपी होके गया। तो फॉर्मेट कॉपी करने के लिए आपको पता है एक सेल का भी फॉर्मेट में कॉपी करके फॉर्मेट पेंटर के जरिए से यहाँ पे जाके इन सारों पर ड्रैग कर दूं तो वो फॉर्मेट यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। जब हमने फॉर्मेट भी अप्लाई कॉपी करना होगा वो भी मैं अभी आपको इंशाल्लाह आगे ऑप्शंस बताता हूँ। अब मैं जरा यहाँ जाके इस फार्मूले के ऊपर डबल क्लिक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये फार्मूला जो है इसके अंदर ये कहाँ से कहाँ तक अप्लाई हुआ। ये देखे जैसे मैंने डबल क्लिक किया तो 700 से लेके 300 तक के जो सेल्स थे ये पूरी की पूरी रेंज हाईलाइट होगी, तो हमें समझ आ गई कि हाँ जी ये फार्मूला यहाँ से यहाँ तक कॉपी हुआ है और ये इसने हमें यहाँ से यहाँ तक जो रिजल्ट है वो कैलकुलेट करके दिया है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब क्योंकि यहाँ देखें राइस की जो क्वांटिटी है वो 1 kg है और उसी हिसाब से फिर पैसे यहाँ पे कैलकुलेट होके आ रहे हैं। तो अब हुजूर वाला ये 2380 रुपए जो है 2380 रुपीज का जो यहाँ पे 5% बनेगा, वो 5% जी कितना बन रहा है वो आपको यहाँ पे कैलकुलेट होके डायरेक्टली यहाँ पर मिल चुका है। यहाँ मैं डबल क्लिक करके आपको चेक करवा देता हूँ कि हाँ जी यहाँ पे देखें ये 5% ही लिखा हुआ आ रहा है। तो हम जो है अभी इसको बंद करते हैं, यहाँ पे जाते हैं, नेट प्राइस कितनी आ गई इसमें से हमने इसको माइनस कर लिया। दोबारा मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ। यू कैन सी हियर कि ये जो हमारा सेल है ये ग्रीन कलर ब्लू कलर में जो हमें नजर आ रहा है इसमें से रेड वाला माइनस हुआ है और नेट प्राइस हमें कैलकुलेट होकर मिल गई है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड भी कर लिया होगा। सो जी उजरे वाला, हम लोगों ने फार्मूला कॉपी करके यहाँ पेस्ट किया, हमें कुछ भी नहीं बताना पड़ा, ऑटोमेटिकली इस फार्मूले ने यहाँ से यहाँ तक के नंबर्स को एडअप करके हमें रिजल्ट दिया, फिर 5% का डिस्काउंट भी कैलकुलेट किया और साथ ही साथ हमें नेट प्राइस भी कैलकुलेट करके दे दी। हमें सारा कुछ वापस यहाँ पे टाइप नहीं करना पड़ा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड भी कर लिया होगा। अब हुजूर वाला अगेन मैं आप लोगों को यहाँ पे चीजें दिखाता हूँ। जैसे ये देखें मैं दोबारा इसके ऊपर जाता हूँ, ये सारे को मैं यहाँ से जो है सेलेक्ट करता हूँ और कॉपी कर लेता हूँ। तो ये कॉपी के बटन पे क्लिक करें या कंट्रोल प्लस सी करें, ये देखें शॉर्टकट भी आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। यहाँ जाके आपको दिखाता हूँ, पहला था पेस्ट का ऑप्शन, दूसरा था यहाँ देखें पेस्ट फॉर्मेट का ऑप्शन और तीसरा जी फार्मूला एंड नंबर फॉर्मेट भी हमने कॉपी करना है। अब मैं एक काम करता हूँ, ये मैं बाद में करूंगा, अभी मैं इसको यहाँ से क्लोज करता हूँ और ये सारा का सारा कुछ यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। बल्कि मैं यहाँ जाता हूँ और क्लियर ऑल करता हूँ, ये सारा कुछ मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। यहाँ से वैल्यूज भी डिलीट होगी और जो फॉर्मेटिंग भी लगी थी वो भी सारी की सारी डिलीट हो जाएगी। अब उधर वाला हम लोग चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ और उसको समझते हैं। मैंने ये जो मेरे पास डाटा यहाँ पे मौजूद है जिसमें मैंने फार्मूले लगाए हुए हैं, मैं कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, ये वाला रीजन कॉपी हो जाएगा और यहाँ जाता हूँ और यहाँ जाके देखें एक है, मैं पहले क्लिक कर लूंगा ना, यहाँ पे हमने पेस्ट करना है इसको, एक है पेस्ट करना है, सीधा सीधा जो कुछ है वहां जाके पेस्ट हो जाएगा, फार्मूला भी पेस्ट होगा, सारा कुछ पेस्ट होगा। ये देखे मैं क्लिक करके आपको चेक करवाता हूँ, यहाँ जाता हूँ मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ, देखे फार्मूले भी आए हैं, सारा कुछ यहाँ पे आ गया, फार्मूला समेत जो इसके ऊपर हमने फॉर्मेट लगाया वो सारा का सारा आ गया। कंट्रोल जेड करता हूँ, अगर आप चाहते हैं सिर्फ फार्मूला यहाँ पे आए तो फिर मैं वापस जाता हूँ यहाँ पे, ये देखे सिर्फ फार्मूला आएगा, जो फॉर्मेटिंग हमने अप्लाई की है वो नहीं आएगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई है। अब नेक्स्ट ऑप्शन आपको समझाने के लिए मैं एक काम करता हूँ, इसको स्किप करता हूँ और यहाँ पे थोड़ी सी मैं नंबर फॉर्मेटिंग लगा देता हूँ। वो कैसे, इनके साथ मैं पी के आर डाल देता हूँ, यहाँ इन सारे फार्मूलों के अंदर मैं पी के आर डालता हूँ। कैसे डालता हूँ, कंट्रोल प्लस वन करता हूँ, कंट्रोल प्लस वन करने के बाद मेरे सामने जो है वो सेल फॉर्मेट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अगर ऐसे नहीं करना तो यहाँ आप जाके राइट क्लिक करें और यहाँ फॉर्मेट सेल्स के ऑप्शन के ऊपर जाएं, फिर भी ये डायलॉग बॉक्स आपके सामने लॉन्च होगा। आप कस्टम फॉर्मेटिंग के ऊपर जाएं और यहाँ जाके अब आपने क्या करना है, आप अगर पीकेआर शुरू में डालना चाहते हैं तो आप यहाँ से होम प्रेस करें, शुरू में चले जाएं और यहाँ आप क्या करें जी, डबल कोटेशन मार्क्स के अंदर आप लिखें पीकेआर डबल कोटेशन मार्क्स क्लोज, और उसके बाद अगर आप बीच में स्पेस देना चाहते हैं दे सकते हैं, यहाँ पे डबल कोटेशन मार्क्स के अंदर आप स्पेस दे दें आ जाएगी। अगर आप चाहते हैं नहीं, सेल के एक साइड पे पीकेआर नजर आए और दूसरी साइड के ऊपर सेल के अंदर जो है वो नंबर नजर आए, तो उसका भी मैंने आपको तोड़ बताया हुआ। आपने यहाँ पे जाके क्या करना, शिफ्ट प्रेस करके आपने स्टार यानी स्टेरिक्स को आपने प्रेस करना और यहाँ जाके आपने क्या कर देना, एक स्पेस दे देनी है बस, और आपने अपना काम कर लिया। ओके के ऊपर आप क्लिक करें,
ये देखें इनके साथ PKR लिखा हुआ आ गया, ये इनके दरम्यान में स्पेस भी आ रही है। अब मैं ये चाहता हूँ ये देखें मैं डबल क्लिक करूंगा इसका फार्मूला हमें नजर आएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये देखें इसके अंदर फार्मूला लगा हुआ है लेकिन इसकी प्रेजेंटेशन हमने चेंज कर दी। कस्टम फॉर्मेटिंग के ऊपर मैंने अपना जो प्रीवियस लेक्चर अभी अपलोड किया हुआ है वो तकरीबन जो है वो 4 घंटे 23 मिनट का लेक्चर है। आप उसको जाकर सुने आपको ये सारी बातें समझ आएंगी। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ जाके मैं Ctrl+C कर लेता हूँ या कॉपी के बटन के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ आगे क्लिक करता हूँ और आपको बताता हूँ होने क्या जा रहा है। अब मैं यहाँ आके जैसे ही फॉर्मेट पे क्लिक करूंगा, देखें फॉर्मेट पे सिर्फ पॉइंटर लेके गया हूँ, क्लिक नहीं किया, तो आपको नजर आ रहा होगा हाँ जी फार्मूला भी कॉपी हुआ, फॉर्मेट जो लगा हुआ है ये जो मैंने यहाँ से फॉर्मेटिंग अप्लाई थी वो कॉपी हो रही है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ तो ये देखे सिर्फ फार्मूला कॉपी होके जा रहा है, फार्मूला पेस्ट हो रहा है लेकिन क्या हुआ है ये देखे जब पेस्ट करता हूँ ना तो ये वाला रिजल्ट ये देखे यहाँ पे ये यहाँ से जो फार्मूला लगा हुआ है इस चीज को समझे। जब मैं पेस्ट करता हूँ तो फिर क्या होता है यहाँ पे जो फार्मूला लगा हुआ है ना वही फार्मूला वहां पे कॉपी हो रहा है लेकिन यहाँ पे देखे सिर्फ फार्मूला जा रहा है, फॉर्मेटिंग नहीं जा रही। और यहां पे देखें ये मैंने नंबर फॉर्मेटिंग अप्लाई की है वो गई है, फॉर्मेटिंग को समझें। यहां मैंने बोल्ड भी लगाया हुआ है, मैंने फॉन्ट साइज भी अप्लाई किया हुआ है इसके ऊपर। उम्मीद है आप लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे। ये दबा आपको यहाँ पे मैं स्किप करके चेक करवाता हूँ। देखें इसके ऊपर जो फॉन्ट साइज है वो 18 का है और जो फॉन्ट है वो कैलिबरी है और ये बोल्ड भी है, लेकिन यहाँ पे जब जाके मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखें यहाँ पे फॉन्ट साइज 11 है, बोल्ड नहीं है। तो जरे वाला मैं सारे को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाने से पहले Ctrl+C करता हूँ। अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ और क्योंकि यहाँ मैंने पेस्ट करना है ना इसलिए क्लिक यहाँ पे हमें पहले करना पड़ेगा। अब हम यहाँ पे जाते हैं पेस्ट के ऊपर और पेस्ट के ऊपर जाने के बाद ये देखें जी यहाँ पे जैसे मैं कहता हूँ फार्मूला और नंबर फॉर्मेटिंग जानी चाहिए, नंबर फॉर्मेटिंग अलग है, फॉन्ट फॉर्मेटिंग जो है उसको भी आप देखें वो यहाँ पे कॉपी नहीं हो रही, ये फॉर्मेट वैसे ही रहेगा। मैं एक दफा इसके ऊपर आपको क्लिक करके चेक करवाता हूँ। यहाँ पे जो मैंने फॉर्मेटिंग अप्लाई की हुई थी, जो मैंने फॉन्ट की फॉर्मेटिंग अप्लाई की हुई थी वो यहाँ पे कॉपी नहीं हुई, लेकिन जो नंबर फॉर्मेटिंग मैंने कस्टम नंबर फॉर्मेटिंग दी थी कि नंबर के साथ PKR लिखा हुआ है वो यहाँ पे कॉपी हुआ है। इस चीज को समझिएगा, फॉर्मेट एक हम फॉन्ट फॉर्मेटिंग अप्लाई करें और दूसरी क्या है यहाँ पे हम लोग क्या करें, हम लोग नंबर का फॉर्मेट दें कि जो वैल्यू है वो हमें इस तरह की दिखनी चाहिए, नंबर हमें इन सेल्स के अंदर इस तरह के दिखने चाहिए कि उनके साथ PKR लिखा हुआ है। तो वो अभी आपको PKR वाला तो यहाँ पे कॉपी हो गया है लेकिन फार्मूले के साथ साथ फॉर्मेट कॉपी हुआ लेकिन ये जो फॉन्ट फॉर्मेटिंग थी वो कॉपी नहीं हुई। इस चीज को आपने समझना। वापस Ctrl+Z करता हूँ, यहां से सारे को वापस स्किप करता हूँ, बल्कि दोबारा मैं इसके साथ फिर सिलेक्ट करके आपको बताता हूँ। अगर मैं यहाँ पे ये सारा कॉपी करके Ctrl+C करके यहाँ पे मैं पेस्ट करना चाहूँ और यहाँ जाके जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर जाता हूँ तो ये देखें ये क्या कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ फार्मूला और नंबर फॉर्मेटिंग कॉपी कर रहा है। ये क्या कर रहा है, ये सिर्फ फार्मूला कॉपी कर रहा है, सिर्फ फार्मूला। ये देखें यहाँ पे PKR लिखा हुआ नहीं आएगा और ये क्या करेगा, फॉन्ट फॉर्मेटिंग भी लेके जाएगा, फार्मूला भी लेके जाएगा, नंबर फॉर्मेटिंग भी लेके जाएगा। अब जरा आप यहाँ पे आए, ये क्या कह रहा है, कीप सोर्स फॉर्मेटिंग, मतलब जो ये सोर्स है ना इसके ऊपर जो फॉर्मेटिंग लगी हुई है, चाहे वो नंबर की फॉर्मेटिंग लगी हुई है, चाहे वो टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग लगी हुई है, और जो फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है वो आपने यहाँ पे लेके जाना है। जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ देखें, अब ये 13,800 नहीं यहाँ कॉपी हो रहा, फार्मूला सिर्फ कॉपी हो रहा है और वहां पे रिजल्ट ऑटोमेटिकली खुद ब खुद कैलकुलेट हो रहा है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। कीप सोर्स से क्या होता है कि कीप सोर्स फॉर्मेटिंग में और इसमें क्या डिफरेंस है, ये दोनों सेम वर्क कर रहे हैं, यू कैन चेक, ये दोनों सेम वर्क करते हैं ये दोनों, लेकिन इसमें सिर्फ क्या होगा, नंबर फॉर्मेटिंग कस्टम फॉर्मेटिंग जो नंबर के ऊपर हमने अप्लाई की है वो जाएगी और फार्मूला जाएगा, इसमें सिर्फ फार्मूला जाएगा, कस्टम फॉर्मेटिंग नहीं जाएगी। अब हम यहाँ पे नीचे आते हैं, नो बॉर्डर्स के बॉर्डर्स कॉपी नहीं करने। अब मैं आपको एक और चीज करके चेक करवाता हूँ, मैं इसको जरा यहाँ से स्किप करता हूँ, इस सारे को जाके यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, बल्कि यहाँ से यहां तक मैं सिलेक्ट करता हूँ और इसके ऊपर मैं बॉर्डर अप्लाई करता हूँ। यहाँ जाते हैं हम लोग और हम करते हैं जी यहाँ पे ऑल बॉर्डर्स, जैसे मैंने ऑल बॉर्डर्स पे क्लिक किया, यू कैन सी हियर इसके ऊपर बॉर्डर्स लगे हुए हैं, यहाँ पे देखें आपको नजर आ रहा होगा इस पर बॉर्डर्स नहीं है। अब मैं सारे को सेलेक्ट करके यहाँ पे पेस्ट करूंगा, पहले Ctrl+C करता हूँ सिलेक्ट करने के बाद। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, पहले आपने सिलेक्ट करना होता है फिर Ctrl+C करना होता है और फिर जहां पे पेस्ट करना वहां पे आपने क्लिक करना है। इन सारे स्टेप्स को आपने याद रखना है। अब यहाँ पे आ जाए पेस्ट के ऊपर और यहाँ देखे मैं कह रहा हूँ नो बॉर्डर, एक है ये वाला पेस्ट, जब ये वाला पेस्ट करूंगा तो बॉर्डर जाएगा, इसमें देखे बॉर्डर नहीं जा रहा, फार्मूला जा रहा है।
इसमें क्या जा रही है, कस्टम फॉर्मेटिंग, नंबर की फॉर्मेटिंग जा रही है, लेकिन फाउंड की फॉर्मेटिंग नहीं जा रही। इसमें क्या जा रहा है, बॉर्डर भी जा रहा है, सारा कुछ जा रहा है, फाउंड फॉर्मेटिंग, नंबर फॉर्मेटिंग या कस्टम फॉर्मेटिंग भी जा रही है, और उसी के साथ साथ जो बॉर्डर है वो भी जा रहे हैं। यहाँ पे मैं कहता हूँ जी सिर्फ बॉर्डर नहीं जाना चाहिए, देखेंगे मैं यहाँ पे क्या हूँ, बॉर्डर नहीं जा रहा, बाकी सारा कुछ जा रहा है, बॉर्डर नहीं जा रहा, बॉर्डर भी तो किस्म की फॉर्मेटिंग है, लेकिन बॉर्डर जो हमने लगाया था इस सेल के ऊपर वो नहीं जा रहा, यहाँ पे बॉर्डर जा रहा है, यहाँ पे बॉर्डर नहीं जाएगा, यहाँ पे भी बॉर्डर जाएगा, लेकिन जब हम नो बॉर्डर के ऊपर जाएंगे फार्मूला भी जाएगा, नंबर फॉर्मेटिंग भी जाएगी और फाउंड फॉर्मेटिंग भी जाएगी। यू कैन सी हियर फाउंड फॉर्मेटिंग गई है, फार्मूला गया है, लेकिन क्या नहीं गया, सिर्फ बॉर्डर नहीं गया, बाकी सब कुछ यहाँ से वहां कॉपी होगा। यू कैन चेक हियर, ये देखें यहाँ पे, अब यहाँ पे सिर्फ फार्मूला यहाँ पे आ गया, मैं जरा स्किप कर लूं एक दफा, यहाँ डबल क्लिक करता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ, ये डबल क्लिक किया, ये देखे सारा हाईलाइट हो गया, फार्मूला आ गया यहाँ पे, तो ये फार्मूले यहाँ पे कॉपी हुए हैं, फाउंड फॉर्मेट कॉपी हुआ है और नंबर फॉर्मेट यहाँ पे कॉपी होके आया। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस आता हूँ यहाँ पे, इसको भी स्किप करके हटाता हूँ यहाँ से। अब मैं दोबारा इसके ऊपर क्लिक करके इन सारे को सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल प्लस ई करता हूँ, जब तक सही करूंगा पेस्ट के ऑप्शन असल में एक्टिवेट नहीं होते, इस वजह से मैं ये काम कर रहा हूँ। देखे मैं स्किप करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ या यहाँ कहीं जाता हूँ, तो ये देखें ये हाईलाइटेड नहीं है। जब तक डाटा या कंटेंट हम कॉपी नहीं करते, पेस्ट के ऑप्शंस हमें दिखते नहीं है, तब मैं कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, पेस्ट के ऑप्शंस दिखना शुरू हो जाएंगे। तो ये नो बॉर्डर हमने देख लिया, अब जरा यहाँ देखे क्या, कीप सोर्स कॉलम विड्थ, कीप सोर्स कॉलम विड्थ। उम्मीद आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। अब मैं आपको समझाता हूँ इसका क्या मतलब और मकसद है। तो चलिए आइए अब हम मजीद आगे की तरफ मूव करते हैं। मैं यहाँ पे इसी के अंदर ही आपको ये समझा देता हूँ, या मैं वापस आपको यहाँ पे रिजल्ट में ले जाता हूँ, रिजल्ट में, और यहाँ पे रिजल्ट के अंदर मैं एक फार्मूला लगा देता हूँ यहाँ पे भी, ताकि आपको ये भी नजर आए कि हाँ जी क्या फार्मूला कॉपी होता है या नहीं होता। आप फर्ज ये कर लें कि यहाँ पे बच्चों की जो है वो पॉकेट मनी के पैसे हैं, फॉर एग्जाम्पल, या हम यहाँ पे ये कह देते हैं ये बच्चों के फाइन के पैसे हैं, क्योंकि सेल तो हम बना रहे हैं, टेबल तो हम बना रहे हैं, कंटेंट तो हम क्रिएट कर रहे हैं, हम चेंज कर सकते हैं कि ये बच्चे उनका ये फाइन लगा हुआ उन सारों को। तो यहाँ पे अब हम इसका टोटल कैलकुलेट करेंगे, या मैंने इक्वल डाला, सम लिखता हूं मैं, ये मैंने सम डाल दिया, और उसके बाद यहाँ से 85 से अहमद से शुरू हम करेंगे, और यहाँ नीचे जो 85 है यहाँ तक हम जाएंगे और चेक करेंगे हमने रेंज बिल्कुल ठीक दी है। अब हम शिफ्ट प्रेस करके पैरेंथेसिस को क्लोज करके इंटर प्रेस करेंगे, ये हमारे पास टोटल आ गया, यहाँ पे फार्मूला लग गया। अब उधरे वाला आपने बातें मेरी गौर से सुननी है, अगर मैं इस सारे के सारे टेबल को कॉपी करूँ यहाँ से यहाँ तक, और इसके ऊपर मैंने बॉर्डर भी लगाया हुआ है, अगर मैं आपको दोबारा जाके चेक करवाऊ ऑल बॉर्डर इसके ऊपर लगा हुआ है, मैं क्या करता हूँ कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, कॉपी करने के बाद यहाँ मैं पेज के ऊपर जाता हूँ और जाके आपको चेक करवाता हूँ कि ये जो कीप जो हमारे पास सोर्स कॉलम विड्थ था इसका क्या मतलब है। मैंने कॉपी कर लिया यहां, मैं अभी आपके सामने इसको पेस्ट करूंगा इसी सेल में, यहां जाता हूं, यहां जाके मैंने इसके ऊपर जो है अपना पॉइंटर, जब मैं जैसे ही लेके जाऊंगा तो आप देखें यहां पे इसमें क्या फर्क है, अगर मैं सिर्फ पेस्ट करता हूं तो देखें कॉलम की विड्थ क्या आ रही है, जहां सारा कॉन्टेंट रहा, फाउंड फॉर्मेट जाएगा, फार्मूले सारे जाएंगे, सब कुछ जाएगा। देखें मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ जाके आपको चेक कराता हूँ, देखें फार्मूला लगा हुआ है इसके ऊपर, अभी भी फार्मूला लगा हुआ है, आप चेक कर रहे हो फार्मूला भी कॉपी हुआ है, सब कुछ कॉपी हुआ है, लेकिन क्या कॉपी नहीं हुआ कि जो यहाँ पे मैंने कॉलम्स की विड्थ एडजस्ट की हुई थी वो यहाँ पे नहीं गई। अब कंट्रोल करता हूँ, इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, वापस यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अभी ये कॉपीड है, वापस यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ जाके अब मैं कहता हूँ जनाब नहीं, अब जो पेस्टिंग करनी है ना वो इस तरह करनी है कि जो सोर्स में कॉलम्स की विड्थ है ना वो यहाँ पे वही यहाँ पे आए। तो जैसे ही मैं यहाँ पे जाके क्लिक करता हूँ तो ये देखें अब कॉलम्स की विड्थ भी यहाँ पे कॉपी हुई है, बाकी देखें यहाँ से क्या था, सिर्फ कॉपी पेस्ट हो रहा था, लेकिन जो हमने यहाँ पे कॉलम्स की विड्थ एडजस्ट की हुई थी वो वहां पे कॉपी नहीं हो रही थी। अब देखें यहाँ पे मैं आपको चेक करवाता हूँ, स्किप करता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ टोटल के बाद, यहाँ पे देखें इस सेल में अभी भी फार्मूला लगा हुआ है, फार्मूला ऑटोमेटिकली कॉपी होके आ रहा, कोई फर्क नहीं है। लेकिन ये ज्यादा मजेदार ऑप्शन है कि बजाय इसके हम लोग डाटा एक जगह से दूसरी जगह जब जाके हम कॉपी पेस्ट करते हैं तो पेस्ट करते हुए हम ये चाहते हैं कि जो पहले से हमने एक दफा मेहनत करके कॉलम्स की विड्थ जो है वो एडजस्ट कर दी है, दोबारा जाके हमें ना करना पड़े। और ये मैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर बार बार कर रहा था, अभी आपको ये जो मैंने सारे के सारे क्लिप बोर्ड के अंदर कॉपी पेस्ट का ऑप्शन समझाना शुरू किए हैं, ये उस चीज से तंग आके मैंने समझाना शुरू किए हैं कि जब तक मैं आप लोगों को ये चीजें नहीं समझाऊंगा मुझे सारा कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको ये चीजें समझाई नहीं है तो मैं कैसे यूटिलाइज कर लूं, कैसे यूज कर लूं। तो अब उस खपत से बचने के लिए आज मैं आप लोगों को ये चीजें सिखा रहा हूं, तो आइंदा इंशाल्लाह हम इन चीजों को यूज करेंगे और मैं आप लोगों को
सिर्फ हिंट दिया करूंगा और मुझे पता आप लोग फौरन से चीजें समझ आ करेंगे। तो ये है जी के सोर्स कॉलम विड्थ को मेंटेन करते हुए अब आपने यहाँ पे पेस्टिंग करनी है सारे के सारे डाटा की। जहां फार्मूले है वहां से फार्मूले कॉपी करो, जहां पे फॉन्ट फॉर्मेटिंग है वहां से फॉन्ट फॉर्मेटिंग कॉपी करो, और जहां पर अब ये देखे मैं अगर इन सब के साथ पीकेआर यहाँ पे डाल दू, मैंने ये सारे के सारे सिलेक्ट किए और यहाँ मैं कंट्रोल प्लस वन करता हूँ, यहाँ कस्टम फॉर्मेट के ऊपर जाता हूँ, यहाँ जनरल लिखा हुआ है इसके मैं शुरू में चला जाता हूँ होम पे, वहां जाकर डबल कोटेशन मार्क्स के अंदर मैं लिख देता हूँ PKR और एक स्पेस देकर डबल कोटेशन मार्क्स को मैं क्लोज करता हूँ और यहाँ पे जनरली रहने देता हूँ, ओके करता हूँ। ये देखें यहाँ पे PKR आ गया। अब मैं क्या करता हूँ इस सारे को यहाँ से सिलेक्ट करके एक दफा मैं यहाँ से क्लियर ऑल कर देता हूँ ताकि रहे कुछ ना यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, बल्कि पहले इस सारे को मैं सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ देखें क्या नंबर्स की फॉर्मेटिंग भी यहाँ पे साथ कॉपी होगी। कंट्रोल प्लस सी करता हूँ यहाँ पे क्योंकि मैंने इसको पेस्ट करना है, यहाँ आऊंगा और आके कीप कॉलम विड्थ के ऊपर मैं जैसे ही आगे क्लिक करूंगा यू कैन सी हियर कि जो नंबर्स की फॉर्मेटिंग है वो भी कॉपी हो रही है। प्लस एक पॉइंट यहाँ पे ये है कि जो सोर्स के अंदर कॉलम्स की विड्थ एडजस्टेड थी सेट थी वो चेंज नहीं होंगी, वो एज इट इज यहाँ पे साथ ही साथ कॉपी होंगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही है और आप लोग इन चीजों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर रहे हैं। और अगर आपको किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, आपको कहीं पे कोई कंफ्यूजन अराइज हो रही है, तो आप मुझसे जरूर पूछें, इंशाल्लाह मैं आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और ये जो कीप सोर्स कॉलम विड्थ है इसमें क्या होता है, हमें कॉलम्स की विड्थ जो है वो आफ्टर पेस्टिंग जो है वो एडजस्ट नहीं करनी पड़ती। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। एंड सिमिलरली एक काम मैं और करके आपको चेक करवाता हूं ताकि मजीद आपका पक्का हो जाए। यहां से मैं सारे को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूं और स्टाइल शीट थ्री पे जाता हूं, यहां मैंने कुछ भी नहीं डाला हुआ, यहां जाके मैं क्लिक करके ये देखें मैं पेज के ऊपर जाऊंगा। बल्कि पेज के ऊपर जाने से पहले मैं एक काम करता हूं, इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूं ताकि चीजें हमें वाजे दिखाई दें और ज्यादा अच्छे तरीके से चीजों को अंडरस्टैंड कर ले। अब मैंने इस सेल के ऊपर क्लिक किया, यहां जाके मैं पेज करता हूँ लेकिन कहता हूँ कीप सोर्स कॉलम विड्थ। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा देखें यहाँ आके मुझे एडजस्टमेंट्स नहीं करना पड़ रही, चाहे आप सेम शीट के ऊपर करें या आप किसी अलग शीट के ऊपर जाके पेस्टिंग करें कुछ भी नहीं होगा, आपका काम जो है वो होगा। मैं यहाँ से सारे को यहाँ से सिलेक्ट करके क्लियर ऑल कर देता हूँ क्योंकि ये शीट हमने बनाई इसलिए है कि अगर हमने दूसरी शीट के ऊपर पेस्टिंग करनी हो तो हम कर सकें। अब हम वापस यहाँ पे आते हैं और यहाँ आके इस सारे को भी मैं यहाँ से सिलेक्ट करके अब मैं यहाँ से भी क्लियर ऑल कर देता हूँ ताकि हम आगे वाले जो काम है हम उन्हें देखें। उम्मीद है यहां तक मेरी सारी की सारी बातें आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होंगी और आप लोग इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड भी कर रहे होंगे। अब मैं दोबारा से एक दफा इस सारे को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद मैं कंट्रोल प्लस सी को प्रेस करता हूँ और देखते हैं आगे वाला ऑप्शन क्या है। और आगे वाला ऑप्शन देखने से पहले वापस मैं सेल पे भी एक दफा कर देता हूँ ताकि अगर हमने पेस्ट करना हो तो हमें उसका प्रीव्यू भी नजर आए। तो यहाँ देखें जी हमने कीप सोर्स कॉलम विड्थ तो देख लिया, अब जरा यहाँ पे आए ट्रांसपोज लेना। अब ये ट्रांसपोज लेने का क्या मतलब, मैं जरा इस नीचे वाले सेल के ऊपर क्लिक करता हूँ या मैं ये सारा का सारा टेबल यहाँ से जो है वो कॉपी नहीं करता, बल्कि ये देखे मैं यहाँ से ये कॉलम जो है मैं इस कॉलम को यहां से कॉपी कर रहा हूँ, सारा कुछ करके दिखाऊंगा। एक कॉलम कॉपी करता हूँ, इस कॉलम को कंट्रोल प्लस सी करके मैंने कर लिया और यहाँ पे मैं आपको पेस्ट करके चेक करवाता हूँ, यू शैल चेक के क्या होने जा रहा है। यहां क्लिक करता हूँ, यहां जाता हूं, मैं कहता हूँ मुझे इसका ट्रांसपोज यहाँ पे पेस्ट करना है। तो ये देखें ये कॉलम यहाँ जाके क्या बन गया, रो बन गया। ट्रांसपोज लेने का ये मतलब है कि अगर मैंने यहां से कॉलम कॉपी किया तो जब मैं यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ तो इसका ट्रांसपोज पेस्ट करने का मतलब ये है कि आप ये जो कॉलम है इसको रो बना के यहाँ पे पेस्ट कर दे। यू कैन सी हियर, उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी, ये है ट्रांसपोज का मतलब। अब मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, स्किप करता हूँ सोजरे वाला भी, हम इस सारे के सारे टेबल को सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल प्लस सी करते हैं और यहां से अब आप आगे वाले जो ऑप्शंस हैं उन्हें हम देखते हैं। यहां देखे जी है पेस्ट वैल्यूज, पेस्ट वैल्यूज। तो यहां पे हम क्लिक कर लेते हैं इस सेल के अंदर और यहां जाके अब हम इसको चेक करते हैं, ये है पेस्ट वैल्यूज। यहां पे जब हम पेस्ट कर रहे थे तो जो पेस्टिंग हो रही थी उसके अंदर फार्मूला नंबर फॉर्मेटिंग ईच एंड एवरीथिंग बॉर्डर तक हर चीज पेस्ट हो रही थी, लेकिन यहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज पेस्ट होंगी। मैं आपको करके चेक करवाता हूँ, मैंने वैल्यू पे क्लिक कर दिया। अब देखें यहाँ अगर मैं आपको चेक करवाऊँ तो हमने लगाया हुआ फार्मूला, यू कैन चेक हियर, हमने यहाँ पे फार्मूला लगाया हुआ है। लेकिन अब अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, यू कैन सी हियर, ये टोटल आ रहा है इन ऊपर वाले सेल्स का।
अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ, यहाँ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया आप देखें यहाँ पे वैल्यू आ रही है 842। जो यहाँ पे वैल्यू थी सिर्फ यहाँ पे वैल्यू कॉपी हुई है, फार्मूला कॉपी नहीं हुआ। तो वैल्यूज जब हम पेस्ट करते हैं तो फिर क्या होता है, फार्मूला कॉपी नहीं होता है। इस फार्मूले से कैलकुलेट होकर जो वैल्यू यहाँ पे आ रही होती है वो सिर्फ यहाँ पे वो वैल्यू ही पेस्ट होती है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी कि फार्मूला पेस्ट करने में क्या डिफरेंस है। जब हम फार्मूला पेस्ट करते हैं तो फिर क्या होता है, फिर फार्मूला आता है, वैल्यू खुद ब खुद ही वो कैलकुलेट कर लेता है। जब हम वैल्यूज को पेस्ट करते हैं तो फिर इस फार्मूले से जो वैल्यू, ये देखें यहाँ पे जो वैल्यू कैलकुलेट हुई है वो वैल्यू सिर्फ यहाँ पे पेस्ट हो रही है, फार्मूला यहाँ ही रह गया। उस फार्मूले से कैलकुलेट होकर जो वैल्यू आ रही है 842 वो यहाँ पे आई है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये मैंने यहाँ से कर दिया अब कंट्रोल जेड। उसके बाद दोबारा से मैं सारे के सारे यहाँ से कॉपी करता हूँ, सारे को सेलेक्ट किया, कंट्रोल प्लस ई किया, वापस पेस्ट के ऑप्शन के ऊपर जाते हैं, लेकिन यहाँ फिर इस सेल के ऊपर क्लिक कर जाते हैं, यहाँ आते हैं और ये देखें अब ये था वैल्यू पेस्ट करो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या जा रहा, नहीं जी ये देखो जब वैल्यूज पेस्ट कर रहे थे कोई फॉर्मेट नहीं आ रहा था, कुछ भी नहीं आ रहा था साथ, लेकिन अब यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे आएगा कि वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेटिंग। यहाँ देखें, ये देखें आखिरी कॉलम को देखें, फाइन वाले को, यहाँ पे जो फाइन वाला कॉलम है ना, इधर देखें ये फाइन वाला कॉलम है। अगर मैं वैल्यूज पेस्ट करता हूँ तो उस फाइन वाले कॉलम के अंदर आप देखें पीकेआर नहीं आ रहा, यहाँ पे ये मैं इधर दिखा रहा हूँ आप। उम्मीद है आपको मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। लास्ट कॉलम में देखें पीकेआर नहीं आ रहा, लेकिन जो हमारा ओरिजिनल कॉलम है फाइन वाला उसके अंदर पीकेआर आ रहा है। तो जब हम ये करेंगे तो अब पीकेआर नहीं आएगा, मतलब कस्टम फॉर्मेटिंग या नंबर फॉर्मेटिंग कॉपी नहीं हुई। अब यहाँ पे देखें ये नंबर फॉर्मेटिंग भी साथ ही जाएगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। देखे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, अब देखे यहाँ पीके तो यहाँ पीकेआर साथ गया, यहाँ पीकेआर साथ गया, लेकिन मसला क्या हुआ, सिर्फ वैल्यू आई है, फार्मूला साथ नहीं आया। 842 यहाँ पे आया, फार्मूला साथ यहाँ पे कॉपी होके नहीं आया, बट यहाँ पे तो हमने फार्मूला लगाया हुआ है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। तो दोबारा मैं कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, फिर कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, इस सारे को हटाता हूँ, और ये टेबल वैसे पहले से कॉपीड है तो मैं इधर फिर स्किप करके आपको दोबारा से इसको सेलेक्ट करके कॉपी कर लेते हैं हम लोग। कंट्रोल प्लस ई करना, बार बार आपकी कमांडे भी जो है वो रिपीट होती रहेंगी। यहाँ पे पहले किसी सेल के ऊपर भी एक दफा क्लिक कर लेते हैं जहां पे हमने पेस्ट करना, ताकि हमें प्रीव्यू नजर आए। अब देखें यहाँ पे नंबर फॉर्मेट और वैल्यूज कॉपी हुई। अब यहाँ देखें वैल्यूज एंड सोर्स फॉर्मेटिंग भी जाएगी। यहाँ पे सिर्फ क्या जाएंगी, सिर्फ नंबर फॉर्मेटिंग जाएगी। हम कहते हैं नहीं, सोर्स की सारी फॉर्मेटिंग यहाँ पे आए, नंबर फॉर्मेट सब कुछ आए यहाँ पे। तो जब हम यहाँ पे सिर्फ वैल्यूज आएंगी और फार्मूला नहीं कॉपी होगा। जैसे मैं क्लिक करता हूँ, ये देखें मैं लास्ट साल के ऊपर क्लिक करके आपको चेक कराता हूँ, अभी भी यहाँ पे 842 आ रहा, वैल्यू कॉपी हुई है, फार्मूला कॉपी नहीं हुआ। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। तो ये हमने सारा का सारा सेल जो है, ये सारे सेल्स जो है इनको हमने सेलेक्ट करके इसको कॉपी किया हुआ है, सीधे फॉर्म में पेस्ट के ऑप्शन यहाँ पे नजर आ रहे हैं। वापस मैं यहाँ पे कहीं पे क्लिक कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ, यहाँ जाके हमने पेस्ट वैल्यूज को देख लिया, के अंदर फार्मूला वगैरह और सोर्स फॉर्मेटिंग वगैरह ये सारे ऑप्शंस मैं आप लोगों को समझा चुका हूँ। पेस्ट करना है या आपने जो कॉलम विड्थ है वो पेस्ट करनी है, और सिमिलरली। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, वैल्यूज आ रही है और जो हमारा सोर्स है उसकी फॉर्मेटिंग जो है वो सारी की सारी भी कॉपी हो रही है। उसके बाद देखे अदर पेस्ट ऑप्शन नीचे आ रहे हैं हमें, इनको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखे ये कह रहा है फॉर्मेटिंग कॉपी होनी चाहिए, सिर्फ फॉर्मेटिंग कॉपी होनी चाहिए, नथिंग मोर देन दैट, फॉर्मेटिंग कॉपी होनी चाहिए। उम्मीद है आप लोग मेरी बात को यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। चले मैं पहले यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं वैल्यूज को कॉपी कर लेता हूँ। अब वैल्यूज के ऊपर जो है यहाँ पे फॉर्मेट नहीं कॉपी हुआ। अब मैं सारी की सारी वैल्यूज को यहाँ पे, क्योंकि मैं पेस्ट कर चुका हूँ, दोबारा वैल्यूज को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ जाके मैं कहता हूँ जरे वाला इसके ऊपर जो है ना आप फॉर्मेटिंग को भी कॉपी कर देंगे। देखिए आप फॉर्मेटिंग कॉपी हो रही है। अब आपको मदद की चीजें यहाँ पे मैं बताता हूँ। यहाँ पे क्या है कि मैं कहता हूँ जी मुझे सिर्फ ना किसी एक सेल का फॉर्मेट यहाँ पे कॉपी करना है। जैसे ये सेल है, मैं इसकी फॉर्मेटिंग सबके ऊपर अप्लाई करना चाहता हूँ, बल्कि मैं इस नेम की फॉर्मेटिंग को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल प्लस ई करता हूँ, इन सारे सेल्स को मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। और सिलेक्ट करने के बाद मैं चाहता हूँ ये जो नेम के ऊपर फॉर्मेटिंग अप्लाई हुई हुई है ना वो सबके ऊपर अप्लाई हो जाए। मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ जाकर ये देखें, मैं जैसे ही इसके ऊपर अपना पॉइंटर लेके जाऊंगा आपको नजर आ रहा होगा कि उस एक सेल की फॉर्मेटिंग सारे के सारे इस टेबल के ऊपर अप्लाई हो चुकी है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। मैं स्किप करता हूँ, सिमिलरली अब मैं क्या करता हूँ, स्केप करता हूँ और इस सारे के सारे टेबल को सिलेक्ट करके अब मैं इस सारे के सारे टेबल का फॉर्मेट जो है उसे कॉपी कर लेता हूँ।
या सारे टेबल को पहले कॉपी करता हूँ, फॉर्मेट तो ऑटोमेटिकली हम कॉपी कर ही लेंगे, उस ऑप्शन पे जाके कंट्रोल प्लस सी करते हैं, टेबल कॉपी हो गया। हम चाहते हैं कि इस टेबल का जो फॉर्मेट है ना, वो फॉर्मेट यहाँ पे कॉपी होके इस टेबल के ऊपर अप्लाई हो जाए। तो अब हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ जाके हम लोग क्या करते हैं जी, ये देखें, अब मजे की बात चेक करें आप, यहाँ पे पीकेआर नहीं आ रहा था, तो फॉर्मेट कॉपी करने में नंबर फॉर्मेटिंग भी कॉपी होगी और जो आपके फॉन्ट की, आपके टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग है, आपका बैकग्राउंड आपने लगाया हुआ है, आपने कुछ भी अप्लाई किया हुआ है फॉन्ट फॉर्मेटिंग के अंदर से, वो भी सारा का सारा कुछ यहाँ पर कॉपी होकर जाएगा। सो यहाँ देखे, जैसे फॉर्मेटिंग के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, सारी की सारी फॉर्मेटिंग कॉपी हो गई। यस, तो मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, यू कैन सी हियर। अब मैं कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, इसको हटाता हूँ, वापस यहाँ पे आता हूँ और आगे वाले ऑप्शन को देखते हैं। यहाँ देखे जी, पेस्ट लिंक। अब इसका क्या मतलब है ये भी आपको समझाता हूँ। पहले मैं सारे के सारे इस टेबल को सिलेक्ट करके क्लियर ऑल करता हूँ, ताकि ना यहाँ पे इसकी फॉर्मेटिंग रहे और ना वैल्यूज ना रहे, बांस ना बजेगी बांसरी। तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे आते हैं, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, ये सारा का सारा टेबल हम लोग वापस यहाँ से कंट्रोल प्लस सी करके कॉपी कर लेते हैं और वापस यहाँ पे मैं एक सेल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ जाके अब हम इसका प्रीव्यू देखेंगे। ये देखिए, पेस्ट एज लिंक, इसमें भी क्या हुआ, इसमें भी वैल्यूज कॉपी हो रही है, देखें कॉपी हो गया सारा कुछ। अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ देखे ये टोटल है ना, टोटल इसके यहाँ पे ये सेल खाली था, तो खाली सेल में क्या कॉपी हो गया, जीरो। मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, इस चीज को समझिएगा। अच्छा, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, एक मिनट आपको ये भी समझाऊं कि ये जीरो क्यों आया। देखे, इस सेल के अंदर वैल्यू ही कोई नहीं है, ये जो सेल है ना D14, इसके अंदर वैल्यू ही कोई नहीं है। इसमें मैं क्लिक करता हूँ तो पेस्ट लिंक का मतलब क्या होता है कि ये जो टेबल है ना, इसके अंदर हर सेल का लिंक इधर पेस्ट हो जाए, इधर पेस्ट हो जाए। जैसे रोल नंबर है तो वो, ये देखे D3 आया भाई यहाँ पे, ये D3 है, D3 का लिंक है। अब मिसाल के तौर पर यहाँ पे जैसे यहाँ मैंने 1 लिखा हुआ है, मैं यहाँ जाके इसकी वैल्यू कर देता हूँ 11 और इंटर मार देता हूँ, देखे वहां पे वैल्यू चेंज हो गई है। पेस्ट लिंक का मतलब ये है कि इन तमाम सेल्स के रेफरेंसेस यहाँ पेस्ट कर दें, जैसे जैसे हम यहाँ पे वैल्यूज चेंज करते जाएंगे वहां पे वैल्यूज चेंज होती जाएंगी। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैं जाता हूँ, यहाँ मैं 10 कर देता हूँ, बल्कि मैं 11 कर देता हूँ, इंटर प्रेस करता हूँ, ये देखे आप जिस सेल के अंदर 0 आ रहा था वहां पे 11 आ चुका है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। और सेम थिंग क्या है कि अगर आप यहाँ पे जो आपने कॉपी किया ना, किसी और टेबल में जाके इसको किसी और वर्कबुक के अंदर आप कॉपी कर लें, किसी और एक्सेल शीट के अंदर आप कॉपी कर लें, जब भी आप यहाँ पे किसी भी सेल के अंदर वैल्यू चेंज करेंगे, वैल्यू वहां पर भी चेंज होगी। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। पेस्ट लिंक का क्या मतलब है कि इस टेबल के अंदर जितने भी सेल्स हैं, इन सब के लिंक्स यहाँ पर, मतलब इन सब के जो रेफरेंसेस है वो यहाँ पे पेस्ट कर दिए। जैसे मैं अगर आपको यहाँ पे ले जाऊं और यहाँ जाके इक्वल प्रेस करके इनका रेफरेंस में यहाँ पे कॉपी कर दूं, इंटर प्रेस कर दूं, देखें यहाँ पे फाइन लिखा हुआ आ गया, और इसको यहाँ से पकड़ के मैं आप नीचे ड्रैग कर दूं इस, तो ये देखें अब यहाँ पे क्या हुआ, इसके अंदर किसका रेफरेंस आया हुआ, इसका F3 का। सिमिलरली यहाँ पे किसका आ गया, F4 का। इस तरह ये जैसे हम लोग यहाँ पे रेफरेंसेज अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कॉपी करते आए हैं। अब अगर पूरे के पूरे टेबल को हम लोगों ने एज ए रेफरेंस, मतलब उसके जितने भी सेल्स हैं उन तमाम सेल्स के हमने रेफरेंसेज यहाँ पर कॉपी करने हो, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, वो मैंने अभी आपको ऑप्शन बता दिया। किसी भी सेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखे उसकी वैल्यू नहीं लिखी हुई आएगी, बल्कि उस सेल का रेफरेंस लिखा हुआ आएगा जिससे उसको हमने कॉपी किया हुआ है या जिसके साथ ये लिंक्ड है। यहाँ देखे, यहाँ नेम लिखा हुआ, मैं कहता हूँ नेम ऑफ स्टूडेंट, ये मैंने लिखा, जैसे मैं इंटर प्रेस करूंगा नेम ऑफ स्टूडेंट यहाँ पे आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पे टी छोड़ दिया, तो यहाँ मैं जैसे टी डालूंगा, इंटर प्रेस करूंगा, देखें नेम ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर आ चुका है। तो ये पूरा का पूरा टेबल जो है ये लिंक्ड है इस टेबल के साथ। जो जो हम यहाँ पे वैल्यूज चेंज करते जाएंगे उनका इफेक्ट यहाँ पे शो होता जाएगा, मतलब यहाँ पे भी वैल्यूज अपडेट होती जाएंगी। अब ये देखें, यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ डिलीट। जैसे मैंने डिलीट किया, अब देखें जैसे मैंने डिलीट किया तो वो रेफरेंस यहाँ से डिलीट हो गया। और अब मैं अगर इसकी वैल्यू यहाँ पे चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे 101 कर देता हूँ, तो ये यहाँ पे कुछ चेंज नहीं आने वाला। तो ये याद रखें, जब हम यहाँ से कोई वैल्यू डिलीट करेंगे तो इसका मतलब हमने रेफरेंस को डिलीट कर दिया, इस चीज को आपने समझना है। अब मैं कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, अब ये देखे वापस रेफरेंस यहाँ पे आ चुका है। तो जब तक यहाँ पे रेफरेंस रहेगा, अगर मैंने कुछ भी यहाँ से डिलीट कर दे तो इसका मतलब यहाँ से रेफरेंस डिलीट हो जाएगा। मैं यहाँ पे डबल क्लिक करके भी आपको चेक करवाता हूँ, ये देखे यहाँ पे रेफरेंस आया हुआ है इस सेल का, वो देखे वाइट हो गया है। यहाँ पे डबल क्लिक करके आपको चेक कराता हूँ, ये 8 के ऊपर, यू कैन सी हियर, ये इस सेल का रेफरेंस है। ये मैं बिलाल अहमद के ऊपर आपको डबल क्लिक करके चेक कराता हूँ, ये देखिए ये हाईलाइटेड है, ये इसका रेफरेंस यहाँ पे इस सेल का कॉपी हुआ हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं आपको टेबल के अंदर जितने भी सेल्स हैं उन तमाम के रेफरेंसेस जो हैं वो दूसरी जगह पे जाके कॉपी हो जाएं, तो वो आप ऐसे कर सकते हैं। सिमिलरली देखें, मैं यहाँ पे डबल क्लिक करके
कहीं और क्लिक कर देता हूँ, ये देखें अब साथ साथ उनके फॉर्मेट्स भी यहाँ पे आना शुरू हो गया है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। डबल क्लिक करके आप जहाँ किसी भी जगह पे क्लिक कर देंगे तो क्या होगा, ये देखें डबल, अब ये देखें मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक करके ये देखें यहाँ मुझे रेफरेंस मिल गया, मैं इंटरप्रेस करता हूँ, ये उसी सेल का जो नंबर फॉर्मेट था वो भी आस्ता आस्ता यहाँ पे कॉपी होकर आना शुरू हो गया, लेकिन पहले वैल्यूज कॉपी हुई है। आज ऐसे ही यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आप देखें वो उसकी जो नंबर मीटिंग थी वो भी यहाँ पर कॉपी होकर आना शुरू हो चुकी है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इस लेक्चर को एंजॉय भी कर रहे होंगे। ये था जी हम लोग लिंक्स ऑफ द जो सेल्स हैं वो कैसे यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसको डिलीट करता हूँ, लेकिन एक बात डिलीट करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपने किसी भी वैल्यू को यहाँ से डिलीट करके को अपनी वैल्यू यहाँ पर इंटर कर दी तो समझ जाए इसका लिंक इससे खत्म हो जाएगा। बाकी सेल्स का तो रहेगा लेकिन उस सेल का लिंक उससे खत्म हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पे जैसे ही देखें मैं डिलीट के बटन पर क्लिक करता हूँ, यहाँ आप अगर फार्मूला बार के अंदर देखो तो अभी E11 का यहाँ पे हमें लिंक मिल रहा है, लेकिन जैसे मैं यहाँ से डिलीट करूंगा तो E11 का लिंक यहाँ से गायब हो जाएगा। मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर दूं तो इसका इसके साथ कोई लिंक नहीं है, बल्कि अब यहाँ पे ये सिर्फ ये वैल्यू ही दिखेगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। सारा अली यहाँ पे असल में कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है। असल में सारा अली हमने यहाँ पे लिखा हुआ और इसका लिंक हमने यहाँ पे पेश कर दिया, मतलब इसका एड्रेस हमने यहाँ पे पेश कर दिया, इसका रेफरेंस हम लोगों ने यहाँ पे दे दिया। सो देयरफॉर यहाँ पर हमें सारा अली जो है वो लिखा हुआ नजर आ रहा है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। अब हम इस सारे को सेलेक्ट करके यहाँ से क्लियर ऑल कर देंगे। यस वी शैल क्लियर ऑल। सो उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। वापस ये सारे टेबल को हम लोग यहाँ से सिलेक्ट करते हैं, Ctrl+C करते हैं, यहाँ पे सेल के ऊपर क्लिक करके वापस हम जाएंगे पेस्ट के ऊपर और यहाँ मजीद आगे ऑप्शंस को देखेंगे। हमने यहाँ पेस्ट लिंक को समझ लिया कि ये लिंक पेस्ट होते हैं, मतलब हर सेल का लिंक यहाँ पे चला जाएगा। आगे चलते हैं जी, पेस्ट एज पिक्चर, पेस्ट एज पिक्चर। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये यहाँ पे बतौर पिक्चर यहाँ पे ये एड हो चुका है। देखे जैसे पिक्चर नहीं डली हुई, अब ये एडिटेबल नहीं है। जैसे आप इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो ये पिक्चर टूल्स का जो आपके पास फॉर्मेट टैब है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप इसकी जो ब्राइटनेस है, मैंने ये वर्ड के अंदर आपको पावर पॉइंट के अंदर बहुत डिटेल में चीजें समझाई हुई हैं और आपको मेरे चैनल के ऊपर या इस जो हमारी वीडियो है इसकी डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको उन प्ले लिस्ट के लिंक्स भी मिल जाएंगे। MS Word की प्ले लिस्ट के भी लिंक्स आपको मिल जाएंगे और पावर पॉइंट की जो प्ले लिस्ट है उसके भी लिंक्स आपको, उसका लिंक भी आपको वहां पे मिल जाएगा। तो वहां जाके भी आप देख सकते हैं ये सारे ऑप्शन आपको वर्ड में और पावर पॉइंट में बहुत ही डिटेल के अंदर एक्सप्लेन कर दिए थे। सो देयरफॉर यहाँ दोबारा इनको एक्सप्लेन करने की कोई जरूरत मैं नहीं समझता है, क्योंकि जब एक चीज मैं पहले से ही एक प्ले लिस्ट के अंदर आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ तो मजीद आपका टाइम, बल्कि मैं यहाँ पे वेस्ट करूँ, मैं आपका टाइम किसी और चीज पे क्यों ना लगाऊं ताकि आप मजीद चीजें जो है उन्हें लर्न करें। तो पेज जब भी हम किसी चीज को, जैसे मैंने ये टेबल यहाँ से कॉपी किया, ये डाटा मैंने यहाँ से कॉपी किया, अगर मैं ये चाहता हूँ कि ये डाटा यहाँ पे एज ए पिक्चर पेस्ट हो जाए तो वो तरीकाकार क्या है वो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। यहाँ पे क्लिक करके इसको डिलीट करता हूँ, इस सेल के ऊपर मैं वापस क्लिक करता हूँ, ये देखे डाटा अभी भी कॉपीड है, इसके ऊपर ये लाइन ब्लिंक मतलब ये कॉपीड है। मैं वापस यहाँ पे जाता हूँ, ये देखे पेस्ट एज पिक्चर और ये पिक्चर यहाँ पे आके पेस्ट हो जाएगी। और ये कैसे पिक्चर है ये देखे, यहाँ पे आपको डॉट्स भी नजर आ रही है। तो ये पिक्चर आप रीसाइज भी कर सकते हैं, बड़ी भी कर सकते हैं, छोटी भी कर सकते हैं इसकी। ये देखे फॉर्मेट टैब भी आपको यहाँ पे मिल रहा है, यहाँ से जाके आप इसके इसको जिस अंदाज में आप फॉर्मेट करना चाहें आप कर सकते हैं। मैं Ctrl+Z करता हूं, इस पिक्चर को थोड़ा सा छोटा करके आपके सामने ले आता हूं ताकि आपको सारी तब्दीलियां रूनमा होती हुई अच्छे तरीके से दिखें। यहां देखें मैं इसके ऊपर लगा देता हूं बॉर्डर, ये देखें बॉर्डर लगाया, ये सारा कुछ लगाया। थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको चीजें अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड हो सके। यस अब हम इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं। अब देखें मैं इसके ऊपर बॉर्डर लगा रहा हूँ, यहाँ से जो हमारे पास पहले से ही बने हुए ये फ्रेम्स हैं, फ्रेम्स आप अप्लाई करें, कुछ भी आप यहाँ पे पिक्चर टूल सिमेट के अंदर से आप अप्लाई करना चाहो आप कर सकते हैं। ये स्टाइल्स आपको यहाँ पे पहले से अवेलेबल हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये पिक्चर स्टाइल्स थे, सिमिलरली पिक्चर बॉर्डर आपने देना है, पिक्चर इफेक्ट्स देने हैं, पिक्चर लेआउट देना है, अल्टर टेक्स्ट देना है, और सिमिलरली सिलेक्शन पैन के अंदर आप देखना चाहते हैं देख सकते हैं, अलाइन है, ग्रुप है, रोटेट, ये सारे ऑप्शंस मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब मैं आगे चलता हूं, इसको मैं यहां से डिलीट करता हूं, ये अभी भी देखें सिलेक्टेड है, ये कॉपीड आपका टेबल अभी भी। हम जाते हैं यहाँ पे पेस्ट के ऊपर और ये देखें अब यहाँ पे आ रहा है कि लिंक्ड पिक्चर हमने यहाँ पे पेस्ट करनी है। अब इसका क्या मतलब है, मैं यहाँ पे ये पिक्चर पेस्ट नहीं बल्कि मैं जाऊंगा शीट 3 के ऊपर यहाँ पे और यहाँ जाके मैं वो पिक्चर जो है उसको पेस्ट करूंगा और आपको बताऊंगा उसका मतलब क्या है। यहाँ आते हैं और हम इसको पेस्ट करते हैं, ये देखें ये मैंने पेस्ट किया। अब यहाँ देखें जैसे मैं इस पिक्चर के ऊपर डबल क्लिक करूंगा तो मैं वापस इस टेबल पे आ जाऊंगा जहां से वो मैंने पिक्चर कॉपी की थी। देखें रिजल्ट वाला शीट हाईलाइट हो गई है, मैंने अलग पिक्चर यहाँ पे कॉपी की हुई है। तो ये लिंक्ड है,
ESL में उस डाटा की ही पिक्चर है, उस टेबल की ही पिक्चर है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये लिंक्ड पिक्चर आ रही है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। मैं स्किप करता हूँ यहाँ से, और यहाँ जहाँ मैंने 11 लिखा, क्या अगर मैं यहाँ से इसको डिलीट करके मैं जो है अब वहां जाके चेक करूँ, कंट्रोल एस करता हूँ, मैं सेव करता हूँ इसको, और शीट 3 पे जाके चेक करता हूँ कि यहाँ पे 11 है। ये देखें यहाँ पे एंट्रीज चेंज हो रही है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। यहाँ 11 खत्म हो चुका है। वापस जाता हूँ रिजल्ट के ऊपर, और रिजल्ट के ऊपर जाके वापस मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 11 डाल देता हूँ। इंटर प्रेस करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि पिक्चर के अंदर कोई चेंज आया नहीं आया। देखे पिक्चर के अंदर चेंज आ रहा है, तो मतलब ये पिक्चर यहाँ पे पेस्ट हुई है। बता रहे ये पिक्चर यहाँ पे पेस्ट हुआ है, लेकिन ये उसके साथ लिंक्ड है। पिक्चर के अंदर जितने भी सेल्स पड़े हुए हैं, हर सेल जो है जैसा जैसे टेबल चेंज होगा, जो डाटा है वो पिक्चर के अंदर भी चेंज होगा। लिंक्ड पिक्चर का मतलब ये है। और दूसरा, जहां पे ये पिक्चर पेस्ट होगी, जैसे आप इसके ऊपर डबल करेंगे, ये आपको कहां ले जाएगा, आपको आपके उस टेबल पे ले जाएगा जिसके साथ ये पिक्चर लिंक्ड है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। आप यहाँ पे किसी भी किस्म की कोई भी एडिटिंग करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे सारा अली खान लिख देता हूँ। सारा अली खान लिखने के बाद जैसे मैं इंटर प्रेस करूंगा और आपको जाके जैसे शीट 3 के ऊपर दिखाऊंगा, देखें यहाँ पे सारा अली था, वहां पे सारा अली खान लिखा हुआ आ चुका है। दिस मीन इस पिक्चर का उस टेबल के साथ अभी भी लिंक है। जो जो कुछ हम चेंजेस उस टेबल के अंदर करेंगे, वो इस पिक्चर में भी क्या होगी, हमें नजर आएंगी, इस पिक्चर के अंदर भी वो रिफ्लेक्ट होंगी। और जैसे मैं इस पिक्चर के ऊपर डबल क्लिक करूंगा तो ये मुझे वापस उस टेबल के ऊपर ले जाएगी। एंड सिमिलरली अगर मैं इस टेबल को दोबारा सारे को सिलेक्ट करके वो सेम पिक्चर अगर यहाँ पे भी मैं अगर पेस्ट करना चाहूँ तो मैं कर सकता हूँ। देखिए मैं सारे को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूँ और यहाँ जाता हूँ, और बल्कि यहाँ जाने से पहले मैं कहीं पे भी क्लिक करके यहाँ पे कहीं नीचे जाके मैं अगर ये पिक्चर जो है उसे मैं पेस्ट करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं काफी नीचे चला जाता हूँ यहाँ पे, यहाँ इस सेल के ऊपर मैं क्लिक करके यहाँ पे वो पिक्चर जो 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 हमारा टेबल है उसकी उसके डाटा से रिलेटेड जो पिक्चर है वो लिंक्ड पिक्चर टेबल के साथ मैं यहाँ पे अगर पेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं डबल क्लिक करता हूँ, देखिए मैं टेबल के ऊपर आ गया। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। ये पिक्चर आपको यहाँ पे दिख रही है, अभी भी देखें यहाँ पे 11 लिखा हुआ है, टोटल लिखा हुआ है, सारा कुछ आप लोगों को यहाँ पे नजर आ रहा होगा। और अगर हटा देता हूँ तो आप इसको हटा देता हूँ तो आप चेक करेंगे इस पिक्चर से भी ये 11 रिमूव होगा। ये देखें मैं बल्कि यहाँ पे क्लिक करके अब यहाँ जाके डिलीट करता हूँ और कंट्रोल प्लस एस करता हूँ। वैसे मैं जो कंट्रोल प्लस एस करने की भी जरूरत नहीं थी, अगर मैं एंटर कर देता तो वहां पे वो सारा का सारा इफेक्ट हमें शो होता है। देखें 11 यहाँ से भी गायब हुआ और ये देखें 11 यहाँ से भी गायब हो चुका है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी, और आप लोगों ने मेरी इन सारी की सारी बातों को और मेरे इन तमाम अल्फाज को एंजॉय किया होगा और आपको उसका बहुत बेनिफिट हुआ होगा। मैं यहाँ से भी इस पिक्चर को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ जाके जो मैंने नीचे पिक्चर पेस्ट की है लिंक्ड पिक्चर, उसको भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। अगर नहीं आई तो कमेंट बॉक्स इसीलिए आप मुझसे पूछे, अपने ख्यालात का इजहार करें, रिव्यू दें। मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ, बुरा पढ़ा रहा हूँ, आपका टाइम तो वेस्ट नहीं कर रहा मैं। हाँ, मेरी एक प्रॉब्लम है कि मैं चीज़ों को ज्यादा एक्सप्लेन कर देता हूँ, ज्यादा डेप्थ में चला जाता हूँ। अक्सर मेरे ओल्ड स्टूडेंट्स मुझे कहा करते थे, उस्ताद जी बस उतों तो नगाई हो, कोई मसला नहीं है, तो ये उतों तो नगाना काम है ना, ये मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने पढ़ाना ईमानदारी से। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो भाई मैं तो ऐसा ही हूँ, मुझे तो ऐसे ही डिटेल में समझाना है, उतों तो नहीं नगाना, मैं पूरा पूरा समझाना है। जिस जिसने समझना है चीजें, समझने वाले मेरे साथ चले, बबर शेर मेरे साथ चले, वो जो जिसे कहते हैं ना उतो तो नगाइया, वो वाला काम यहाँ पे नहीं होता। क्योंकि अगर आप किसी को जाके काम करके देंगे और उसको भी आप ऊपर ऊपर से पास करवा देंगे, उतो तो नगाएंगे, तो वो बंदा कभी भी आपको हायर नहीं करेगा। आपके जो प्रोफेशन है ना, उसके अंदर सबसे पहली चीज होती है ईमानदारी। तो मैं जो भी आपको यहाँ पे डिलीवर कर रहा हूँ, जो भी आपको अपना टाइम दे रहा हूँ, ईमानदारी के साथ दे रहा हूँ। अच्छा लगता है, बिस्मिल्लाह, नहीं लगता तो भाई आप अपनी मर्जी के मालिक है। सो इसलिए जो स्टूडेंट्स भी मुझे सुन रहे हैं, उनको अगर ये है कि सर टाइम ज्यादा लगा रहे हैं, तो टाइम इसलिए ज्यादा लगा रहा हूँ कि सारी चीजें पूरी पूरी डिस्कस हो जाए, और अगर टाइम ज्यादा नहीं लगाऊंगा तो फिर चीजें पूरी पूरी डिस्कस नहीं होंगी। सो देयरफॉर आज के लिए यही नसीहत थी, और अब हम आगे चलते हैं। हुजूर वाला, अब हम यहाँ इस सारे के सारे टेबल को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करते हैं, यहाँ पे किसी भी सेल के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ और आपको पेस्ट के ऑप्शंस पे ले जाता हूँ। ये देखे सारे ऑप्शंस मैंने आपके यहाँ पे कर दिए क्लियर। उसके बाद अभी मजीद आगे जो ऑप्शंस आ रहे हैं वो पेस्ट स्पेशल के ऑप्शंस हैं। पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च करने के लिए एक तो मैंने अभी इस बटन के ऊपर क्लिक किया, दोबारा आपको क्लिक करके चेक करवाता हूँ। यहाँ देखें, यहाँ पे हम जाते हैं और ये पेस्ट स्पेशल का यहाँ पे आपको एक बटन नजर आ रहा होगा, और उसी के नीचे आपको उसकी शॉर्टकट की हुई एक टूल टिप के अंदर लिखी हुई नजर आ रही होगी, कंट्रोल प्लस आल्ट प्लस वी। आप आल्ट प्लस कंट्रोल प्लस वी भी कर दें तो कोई इश्यू वाली बात नहीं है। ये अब तीनों असल में हमने इकट्ठी प्रेस करनी होती हैं। तो पेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च करने के लिए हम लोग शॉर्टकट भी यूज कर सकते, तो इस बटन के ऊपर भी क्लिक करके हम लोग जो है
ला सकते हैं जी किसको जी, अपने इस स्पेस स्पेशल का जो हमारा डायलॉग बॉक्स है उसको हम लॉन्च कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। मैं इसको यहाँ से क्लोज करता हूँ और शॉर्टकट भी आपको यूज करके चेक करवाता हूँ, कंट्रोल प्लस आल्ट प्लस वी। तो आपके सामने क्या लॉन्च हो गया, ये देखें डायलॉग बॉक्स आपके पास लॉन्च हो गया जो फेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स था। हमने क्या करना, कंट्रोल आल्ट और वी करना है तो हमारे सामने डायलॉग बॉक्स लॉन्च हो जाएगा। इसको क्लोज करके वापस करके देता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी, तो हमारे सामने जो है फेस स्पेशल का जो डायलॉग बॉक्स है वो लॉन्च होकर आ जाएगा। ये देखें, उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। इसको मैं यहाँ से कैंसिल करता हूँ और अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट। सो हुजूरे वाला, अब पे स्पेशल का जो हमारा डायलॉग बॉक्स है उसके अंदर अगर आप गौर करें तो सबसे पहले क्या, ऑल पेस्ट ऑल, ये पेस्ट ऑल का मतलब यही पेस्ट है। ये देखें, मैं आपको सारा कुछ करके चेक करवाता हूँ, मैं जरा इसको सारे को यहाँ से क्लियर ऑल कर लूँ ना जरा एक दफा, ये मुझे थोड़ा सा हाईलाइटेड नजर आ रहा था, अब नहीं आएगा इंशाल्लाह। अब जरा यहाँ पे आते हैं, इस सारे के सारे टेबल को हम लोग जरा यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं कंट्रोल प्लस सी करके, और यहाँ देखें मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ मैंने क्लिक किया, मैं यहाँ पे कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, मेरे सामने डायलॉग बॉक्स लॉन्च होगा। और यहाँ जाके देखें, मैंने इस सेल पे क्लिक किया हुआ है, ये ऑल पेस्ट ऑल के ऊपर मैंने वाले ऑप्शन को मैंने चूज किया है, ओके करता हूँ, वही ऑप्शन आया है देखें। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या, कॉलम्स की विड्थ जो है वो बिल्कुल वैसी ही है जो मैंने आपको पहले बताई थी। मैं इसको जरा यहाँ से कंट्रोल जेड करता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ, वापस मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आपको पेस्ट के ऑप्शंस पे लेके जाता हूँ, और ये वाला वही पेस्ट का ऑप्शन है। इसमें भी देखें कॉलम्स की विड्थ जो है वो एडजस्टेड नहीं है। तो उम्मीद है आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे कि ये वाला ऑप्शन और ऑल वाला ऑप्शन दोनों सेम है। एक ये देखें कीप सोर्स फॉर्मेटिंग वाला भी वही है, तो ये तीनों के तीनों ऑप्शन सेम वर्क करते हैं, इसलिए आपने इनको देख के घबराना नहीं है, कोई मसले वाली बात नहीं है। यहाँ मैं वापस क्लिक करता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी को क्लिक करता हूँ, स्पेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। उसके बाद ये देखें यहाँ पे, अब ये वाला एक ऑप्शन है, ये चौथा ऑप्शन आपको समझाता हूँ ना, ऐसे हम चलेंगे रो बाय रो, ऑल पेस्ट ऑल, ये पेस्ट ऑल यूजिंग सोर्स थीम। हुजूरे वाला इसका क्या मतलब है, मैं आपको पहले ये समझा दूं, यहाँ देखें ये थीम्स का आपको पेज लेआउट के अंदर कुछ ऑप्शंस मिल रहे हैं, थीम का आपको ग्रुप मिल रहा है, ये वर्ड में भी था, ये जो है ये पावर पॉइंट में भी था, ये एक्सेल में भी है। अब जो थीम हमारी इस वर्कबुक के ऊपर हमने अप्लाई किया हुआ है, जो थीम हमने अपनी इस वर्कबुक के ऊपर अप्लाई किया हुआ है वर्ड के अंदर, ये मैंने बहुत डिटेल में आपको समझाया था कि जो थीम होता है ना वो आपके फाउंट स्टाइल्स को, फाउंट्स को, फाउंट स्टाइल्स को, फाउंट जो आपका साइज है इसको, मतलब आपने हेडिंग किस फाउंट में देनी है, आपने जो है कौन सा कलर अप्लाई करना है, ये सारे किसे देखें, ये कलर्स को कंट्रोल करता है, फॉन्ट्स को कंट्रोल करता है, इफेक्ट्स को कंट्रोल करता है। उम्मीद है आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे, और वर्ड के अंदर ये स्टाइल्स को भी कंट्रोल करता है। तो आपने जो थीम भी अभी यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है, यहाँ पर जो थीम भी आपने अप्लाई किया हुआ, मिसाल के तौर पर ये देखें ये थीम्स हैं, यहाँ पे आप ये वाला थीम यूज करना चाहते हैं, ये वाला थीम आप यूज करना चाहते हैं, ये वाला थीम आप यूज, ये देखें जैसे जैसे मैं थीम को चेंज करता जा रहा हूँ स्टाइलिंग चेंज होती जा रही है। यू कैन सी हियर, ये पीछे आप टेबल को चेक करें जरा, ये मैं जरा थोड़ा सा टेबल को इधर कर देता हूँ ताकि आपको मेरी बात जरा ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाए। ये देखें ये टेबल जो है यहाँ आए, आप जरा वापस जाते हैं थीम्स के ऊपर और ये देखें ये टेबल के अंदर कैसे चेंजेस आना शुरू हो गए हैं। जैसे जैसे मैं यहाँ पे थीम के ऊपर अपना पॉइंटर जो है उसको हिलाता जा रहा हूँ, ये देखें टेबल्स किस तरह जो है आपको नजर आ रहे हैं, फॉन्ट्स भी चेंज हो रहे हैं, कलर्स भी चेंज हो रहे हैं। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी, इफेक्ट्स भी चेंज हो रहे होते हैं। तो हुजूरे वाला अब आपको मेरी बात यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी कि ये जो मैं अभी आपको लास्ट ऑप्शन बता रहा था कि पेस्ट करना है यहाँ पे, लेकिन ये होगा कब, इस वर्कबुक के अंदर जो मैंने थीम अप्लाई किया हुआ ना, अगर मैं किसी दूसरी वर्कबुक के अंदर जाकर यही टेबल पेस्ट करने लगूं और मैं कहूँ नहीं जी जिस वर्कबुक के अंदर से मैं टेबल कॉपी करके लेके आ रहा हूँ ना, उस वर्कबुक का थीम जो है वो मेंटेन रहना चाहिए, उसी के थीम के मुताबिक, यानी उस थीम में क्या फॉन्ट लगा हुआ है, उस थीम के अंदर कौन से कलर्स लगे हुए हैं, उस थीम के अंदर कौन से इफेक्ट्स लगे हुए हैं, वो इसी के साथ कॉपी होकर वहां पर जाएं और जो उस वर्कबुक में थीम लगा हुआ उससे मेरा डाटा जो है इसके ऊपर किसी किस्म का कोई असर ना पड़े। तो तब हम लोग क्या करते हैं, मैं अभी आपको बताता हूँ, आल्ट कंट्रोल और हम वी को प्रेस करेंगे, कंट्रोल आल्ट वी को प्रेस करेंगे, हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। बस ये देखें ऑल पेस्ट ऑल यूजिंग सोर्स थीम, बस
सोर्स थीम मतलब सोर्स थीम, जो थीम अभी इस वर्कशीट के ऊपर अप्लाइड है ना, अगर मैं यही डाटा किसी और वर्कशीट के अंदर जाके या वर्कबुक के अंदर जाके मैं पेस्ट कर रहा होता तो तब ये वाला ऑप्शन हम यूज करते तो हमारा ये वाला डाटा उस वर्कबुक के थीम से जो है इफेक्ट ना होता। लेकिन क्योंकि हम सेम वर्कबुक के अंदर सेम शीट के अंदर पेश कर रहे हैं तो पहले आधा इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी कि इसका क्या मतलब है। इस वर्कबुक के अंदर थीम हमने जो अप्लाई किया वो एक थीम है। अगर मैं किसी दूसरी वर्कबुक के अंदर जाकर इस डाटा को पेश करूं और हो सकता है उसमें कोई दूसरा थीम लगा हुआ हो तो फिर हम जब ये ऑप्शन यूज करेंगे तो ये वाला जो हमारा डाटा है ये वहां जाके पेस्ट तो होगा लेकिन जो इसके सोर्स थीम की इसके ऊपर फॉर्मेटिंग लगी हुई है, जो कलर अप्लाइड हैं, जो फॉन्ट्स अप्लाइड हैं, वो वहां जाकर भी वही रहेंगे, वो चेंज नहीं होंगे। ये मतलब है इस ऑप्शन का। लेकिन आपको लगेगा ये जैसे मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ कि ये हमारा ये वाला ऑप्शन इसके ऊपर अप्लाई हो गया, ये मैं गलत जगह पर आ गया, आई एम रियली सॉरी। मैं स्किप करता हूँ इसको और हम आते हैं होम के ऊपर और यहाँ देखें, इधर यहाँ पे देखो होम में आपने होम में आना है, पेज पे आना है, ड्रॉप डाउन के ऊपर क्लिक करना है और ये वाला ऑप्शन आप कहेंगे शायद ये वाला ऑप्शन अप्लाई होगा या ये वाला ऑप्शन अप्लाई होगा। असल में सेम थीम है, यहाँ पे थीम चेंज ही नहीं हुआ। सो देयरफॉर इसके ऊपर किसी किस्म का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी कि ये थीम वाला क्या चक्कर था इसके अंदर। ये तब होता है जब एक वर्कबुक जिसके अंदर हमारा डाटा मौजूद है उसके ऊपर थीम अलग लगा हो और दूसरी वर्कबुक जो है उसके ऊपर थीम अलग लगा हुआ हो और फिर हम यहाँ से डाटा कॉपी करके दूसरे थीम वाली वर्कबुक के अंदर पेश कर रहे हो और हम चाह रहे हो कि नहीं जो जो इस थीम के जो फॉन्ट्स हैं, जो कलर्स हैं, जो इफेक्ट्स हैं वो बरकरार रहे हमारे डाटा में, तो फिर हम लोग ये कहते हैं कि पेस्ट ऑल कीपिंग द सोर्स थीम जो है उसको मद्देनजर रखते हुए आपने पेस्ट करना। अदरवाइज इस ऑप्शन का मतलब भी यही वाला पेस्ट है और कीप सोर्स फॉर्मेटिंग वाला पेस्ट है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ और अब हम आगे चलते हैं, कंट्रोल प्लस वाई करते हैं और वापस ऊपर चलते हैं क्योंकि मैंने डिलीट किया था। यस, यहाँ आ जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये है जी। फिर वापस जाते हैं, कंट्रोल आल्ट और वी करते हैं, यहाँ देख लेते हैं ऑल यूजिंग की पेस्ट ऑल यूजिंग सोर्स थीम भी आपको समझ आ गया, ऑल भी समझ आ गया। फार्मूलाज मैंने आपको फार्मूलाज समझा दिया है, कहाँ समझाया, इसको कैंसिल करता हूँ। फार्मूलाज का मैंने आपको समझाया था जी यूजर वाला यहाँ पर, कि मैंने यहाँ से फार्मूला कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट किया था, कैसे समझाया था ये देखिए। अभी मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे जाता हूँ, बल्कि यहाँ पे पहले क्लिक कर लेता हूँ, क्लिक करके यहाँ पे जाता हूँ और ये देखें यहाँ पे फार्मूला है सिर्फ फार्मूलाज, तो ये वहाँ पे फार्मूलाज पेस्ट हो गए। अब एक तो मैंने ये वाला ऑप्शन यूज किया, मैं स्किप करता हूँ इसको, ये लें मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अभी ये कॉपीड है, यहाँ पे क्लिक करके मैं कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ और यहाँ पे आपको ले आता हूँ और फार्मूलाज के ऊपर क्लिक करके जैसे ही मैं यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करूंगा यू शैल चेक के वही ऑप्शन यहाँ पे काम करेगा। ये देखें फार्मूला आया, कोई फॉर्मेटिंग यहाँ पर कॉपी नहीं हुई, सिर्फ फार्मूला कॉपी हुआ। आपको यहाँ जाकर डबल क्लिक करके भी चेक करवा देता हूँ, यू कैन सी हियर सिर्फ फार्मूला कॉपी हुआ है। स्किप करते हैं, ना कोई बॉर्डर ना कुछ और, सिर्फ फार्मूला और कंट्रोल जेड करता हूँ, ये लें जी वापस, ये देखिए अभी भी ये कॉपीड है, ये अभी जो आपको हाईलाइटेड नजर आ रहा है अभी भी ये रीजन कॉपीड है। वापस यहाँ पे आऊंगा, इस सेल के ऊपर क्लिक करूंगा, कंट्रोल आल्ट और वी को प्रेस करूंगा, हमारे पास पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च हो जाएगा। उसके बाद ये देखें ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर्स, ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर, सारा कुछ पेस्ट करो, सारी फॉर्मेटिंग पेस्ट करो, सारे फार्मूले पेस्ट करो, लेकिन बॉर्डर पेस्ट नहीं करना। और इसके ऊपर मैंने बॉर्डर अप्लाई किया हुआ अगर आपको नजर आ रहा हो, देखिए यहाँ पे बॉर्डर नहीं है लेकिन यहाँ पे बॉर्डर लगा हुआ है। अब मैं जैसे ही ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर करूंगा सारी फॉर्मेटिंग जाएगी, सारी नंबर फॉर्मेटिंग जाएगी, वैल्यूज तक जाएंगी लेकिन बॉर्डर नहीं जाएगा। यू कैन सी हियर, इसके ऊपर मैं जैसे ही यहाँ क्लिक करके आपको चेक करूँ बॉर्डर नहीं आया, बाकी सारा कुछ आया। कंट्रोल जेड करता हूँ और वापस जरा आपको ऑल्ट कंट्रोल और वी प्रेस करके यहाँ पे आपको ऑल पेस्ट करके भी चेक करा देता हूँ, देखिए बॉर्डर भी आया है, बॉर्डर भी आया है। कंट्रोल जेड करता हूँ लेकिन जब मैं कहूंगा पेस्ट ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर तो फिर क्या होगा, ऑल कंट्रोल वी करके वापस अब जब यहाँ जाके ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर्स करेंगे, बॉर्डर को छोड़ के बाकी सारा कुछ पेस्ट कर दो, चाहे फार्मूले कुछ भी या सारा कुछ पेस्ट करो, तो ये देखें बॉर्डर्स नहीं आए, बाकी सारा कुछ यहाँ पे कॉपी होकर आ चुका है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब मैं वापस जरा आपको ले चलता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ और यहाँ देखें ये वाला ऑप्शन भी आपने समझ लिया। अब वैल्यूज हमने पेस्ट करनी है और ये वैल्यूज वाला कहाँ पे था अभी मैं आपको बताता हूँ।
यहाँ पे चलते हैं पेस्ट के ऊपर, ये नीचे देखे पेस्ट वैल्यूज, ये वैल्यू वाला ऑप्शन था, सिर्फ वैल्यूज यहाँ पे पेस्ट होंगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये वैल्यूज था, फिर ये देखे यहाँ पे वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेटिंग, वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेटिंग। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा पीकेआर भी कॉपी हुआ, कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस दिखाता हूँ आपको। यहाँ देखे जब वैल्यूज का रहा था पीकेआर कॉपी होकर कोई नहीं जा रहा था, वहां देखे इधर इधर प्री व्यू में देखे, यहाँ देखे ये देखे यहाँ पे वैल्यूज तो आ रही है लेकिन पीकेआर साथ नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ देखे पीकेआर भी साथ आ रहा है। अब यहाँ पे देखें तो क्या हो रहा है, आपने वैल्यूज एंड सोर्स फॉर्मेटिंग सारी आनी चाहिए, जो सार सोर्स के ऊपर फॉर्मेटिंग है, बॉर्डर भी आएंगे, फ़ॉन्ट कलर भी आएगा, फ़ॉन्ट फॉर्मेट भी आएगा, कुछ जो कुछ लगाया सब कुछ आएगा यहाँ पे, लेकिन आएंगी वैल्यूज, फार्मूला नहीं आएगा। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब मैं ले चलता हूँ आपको पेज स्पेशल के ऊपर, कंट्रोल आल्ट और वी करते हैं, ये देखें वैल्यूज, वैल्यूज जैसे वैल्यूज के ऊपर क्लिक करूंगा, अब आप देखिएगा जरा यहाँ पे, जैसे मैंने यहाँ वैल्यूज के ऊपर क्लिक किया और अब मैं जैसे ही ओके के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे सिर्फ वैल्यूज पेस्ट होंगी, पीकेआर साथ पेस्ट नहीं हुआ, फ़ॉन्ट की जो यहाँ पे हमने फॉर्मेटिंग लगाई थी वो पेस्ट नहीं हुई। कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस यहाँ पे क्लिक करता हूँ और आपको मजीद आगे ले चलता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। उसके बाद देखें कॉलम्स विड्थ, कॉलम्स विड्थ ये मैंने आपको कहाँ पे पढ़ाया, मैं बिल्कुल आपको पहले बता के आ चुका हूँ। वापस जाता हूँ यहाँ पे रिजल्ट वाली शीट के ऊपर और अब मैं यहाँ से इस सारे को सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूँ और यहाँ आपको ले आता हूँ यहाँ पे। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। अब मैं अगर तो यहाँ जाके नॉर्मली पेस्ट करूंगा तो आपको पता क्या होने वाला है, कॉलम्स की विड्थ, बल्कि मैंने यहाँ पे एडजस्ट की हुई थी, जरा मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर लूँ यहाँ से पकड़ के, ये देखें मैं कॉलम की विड्थ छोटी कर रहा हूँ। अब देखें अगर मैं यहाँ पे जाके पेस्ट करता हूँ, सिर्फ पेस्ट करता हूँ तो देखें कॉलम्स की विड्थ सही नहीं आ रही यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको बताया था ये देखें कॉलम विड्थ बिल्कुल एज इट इज यहाँ पे आएगी, जो विड्थ यहाँ पे थी वही विड्थ वहाँ पे जाएगी पेस्ट होते वक्त, ये देखें। और ये वाला ऑप्शन मैं अभी आप लोगों को समझाता हूँ पेस्ट स्पेशल के डायलॉग बॉक्स के अंदर, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा और इसके अंदर अभी हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर उजरे वाला बातों को आपने गौर से सुनना, कॉलम विड्थ के ऊपर आप क्लिक करें और जैसे ही अब हम ओके के ऊपर क्लिक करेंगे ये देखें कॉलम्स की विड्थ यहाँ पे सिर्फ कॉपी हुई है। कंट्रोल जेड करता हूँ, दोबारा दिखाता हूँ, इनमें फर्क है इस चीज को समझिएगा। ये देखें ये मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ यहाँ पे और ये देखें कीप सोर्स कॉलम विड्थ, लेकिन सारा कंटेंट भी पेस्ट होगा यहाँ पे, सारा कंटेंट भी पेस्ट होगा, जहां पे फार्मूला लगा वहां पे फार्मूला भी पेस्ट होगा, लेकिन लेकिन जो डायलॉग बॉक्स के अंदर था, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ इसको रिमूव करता हूँ, डायलॉग बॉक्स में सिर्फ कॉलम के विड्थ यहाँ से क्या होंगी कॉपी होंगी, यहाँ पे पेस्ट होंगी, डाटा यहाँ पे पेस्ट नहीं होगा। कंट्रोल आल्ट वी करता हूँ, यहाँ पे आपको वापस ले चलता हूँ कॉलम विड्थ के अंदर, ये देखें कॉलम विड्थ के ऊपर गए हम लोग, जैसे मैं यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करूंगा यहाँ पे जो कॉलम्स की विड्थ थी वो यहाँ पे पेस्ट हो गई। अच्छा जी अगला काम क्या करना है, अगला काम ये है कि अब हम यहाँ पे जो डाटा अभी भी कॉपीड है हम यहाँ पे सिर्फ कंट्रोल प्लस वी कर दे, डाटा भी यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा, कॉलम विड्थ तो पहले पेस्ट हो गई है, डाटा पेस्ट हो जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है कि हमने पहले अगर कॉलम विड्थ से यहाँ पे कॉपी करनी है कि जो यहाँ पे कॉलम की विड्थ है सिर्फ वही यहाँ पे कॉपी हो, बाकी डाटा कॉपी ना हो, तो आप क्या करें, कंट्रोल जेड करता हूँ, आपने यहाँ जाना अपने डायलॉग बॉक्स के ऊपर, पेज स्पेशल के डायलॉग बॉक्स के ऊपर, यहाँ से भी जैसे मैंने कंट्रोल आल्ट वी करके आपको चेक करवाया एंड सिमिलरली आप यहाँ से भी जा सकते हैं। जैसे डायलॉग बॉक्स आपके सामने आए, सिर्फ अगर आपने विड्थ यहाँ पे लेनी है, आपने डाटा पेस्ट नहीं करना, इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करें, ओके कर दें, देखें विड्थ यहाँ पे एडजस्ट हो गई है, इन दोनों के अब कॉलम्स की विड्थ सेम हो चुकी हैं। और अगर अब आपने डाटा भी पेस्ट करना, सिर्फ कंट्रोल वी कर दो, डाटा एज इट इज यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है, पहले विड्थ पेस्ट करते हैं बाकी काम बाद में कर लें। कंट्रोल जेड करते हैं, वापस आते हैं जी, अभी भी ये सारा कॉपीड है, हम करते हैं कंट्रोल आल्ट और वी, नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, फॉर्मेट्स, सिर्फ फॉर्मेट्स कॉपी करने हैं, यहाँ पे जो फॉर्मेट्स लगे हुए हैं सिर्फ वो कॉपी करने हैं। ये देखें फॉर्मेट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, सिर्फ फॉर्मेट्स यहाँ पे कॉपी होंगे, कॉलम की विड्थ यहाँ पे कॉपी नहीं होगी। अब कंट्रोल जेड करता हूँ, आल्ट कंट्रोल वी करता हूँ, पहले कहता हूँ जनाब कॉलम्स की विड्थ यहाँ पे कॉपी होनी चाहिए, ओके करता हूँ, कॉलम्स की विड्थ यहाँ पे आ गई। उसके बाद कंट्रोल आल्ट वी करता हूँ, मैं कहता हूँ नहीं जी फॉर्मेट्स भी चाहिए,
अब देखें मैं यहाँ पे फॉर्मेट्स के ऊपर क्लिक करता हूँ और ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, फॉर्मेट्स यहाँ पे कॉपी हो गए। अब देखें लास्ट कॉलम के अंदर मैंने नंबर फॉर्मेट्स अप्लाई किए हुए थे, यहाँ पे मैं कोई भी नंबर एंटर करता हूँ, देखें यहाँ पे PKR 7 आ रहा है, कुछ भी यहाँ पे लिखूंगा PKR 7 आएगा। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ गई है। कोई भी कॉन्टेंट मैं यहाँ लिखूंगा रेड कलर का आएगा, कोई भी कॉन्टेंट मैं यहाँ पे लिखूंगा रेड कलर का आएगा। नंबर फॉर्मेट्स भी कॉपी हुए और फाउंड फॉर्मेट्स भी कॉपी हुए। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। कंट्रोल जेड करते हैं, सारा कुछ यहाँ से रिमूव करते हैं और अब हम चलते हैं वापस, कंट्रोल वाई करते हैं और कंट्रोल वाई करते हैं, यहाँ पे अब हम वापस आ गए। उधर वाला कंट्रोल आल्ट और वी करते हैं, हमने फॉर्मेट्स को भी देख लिया, जब फॉर्मेट्स को कॉपी करेंगे सिर्फ फॉर्मेट्स आएंगे, ये देखें सारे फॉर्मेट्स कॉपी हो गए। कंट्रोल जेड कर दिया, कंट्रोल आल्ट और वी करते हैं, डायलॉग बॉक्स ऑफ पेस्ट स्पेशल को हम लॉन्च करते हैं और आगे चलते हैं। फार्मूला एंड नंबर फॉर्मेट्स, फार्मूलाज पेस्ट करने और नंबर फॉर्मेट्स हमने पेस्ट करने हैं, ये मैं आप लोगों को करवा चुका हूँ, कहाँ करवा चुका हूँ। आए जी यहाँ पे शीट वन के ऊपर, यहाँ से हम कर देते हैं स्किप, शीट वन के ऊपर आते हैं, ये देखें इस सारे को मैंने यहाँ से कंट्रोल प्लस सी किया और यहाँ आता हूँ यहाँ, और ये मैंने चीज आपको यहाँ पे कराई थी पेस्ट स्पेशल के ऊपर, ये देखें यहाँ पे मैंने कराया था सिर्फ फार्मूला, यहाँ पे मैंने आपको कराया था फार्मूलाज एंड नंबर फॉर्मेटिंग, फार्मूलाज एंड नंबर फॉर्मेटिंग्स, मैंने सिर्फ नंबर फॉर्मेटिंग्स कहा था। अब जरा यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल आल्ट और वी किया, पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स हमारे सामने लॉन्च हो जाएगा और यहाँ पे देखें, ये देखें फार्मूलाज एंड नंबर फॉर्मेट्स, यहाँ पे क्लिक किया ओके किया, ये देखें नंबर फॉर्मेट्स भी आ गए और फार्मूलाज भी साथ ही यहाँ पे कॉपी हो गए। देखना कैसे, ये देखें सम लगा हुआ है यहाँ पे इनका, यहाँ देखें नीचे वाले में, इधर देखें, ये देखें यहाँ पे 55% ऑफ दिस अमाउंट कैलकुलेट हुआ हुआ है, फिर नीचे देखें यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस कैलकुलेट हुआ हुआ है, नेट प्राइस कैलकुलेट हुई है, फार्मूलाज और नंबर फॉर्मेटिंग यहाँ पे कॉपी होगी। कंट्रोल जेड करता हूँ, कंट्रोल जेड करता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, ये देखें फार्मूलाज एंड नंबर फॉर्मेट्स कॉपी हुए थे, जब मैं फार्मूला सिर्फ कॉपी कर रहा था तो नंबर फॉर्मेट्स कॉपी नहीं हुए, PKR यहाँ पे साथ कॉपी नहीं हुआ, कंट्रोल जेड करता हूँ, और जब हमने नंबर फॉर्मेट्स भी कॉपी करना है कंट्रोल आल्ट वी करता हूँ, पेस्ट स्पेशल पे जाता हूँ, फिर ये वाला ऑप्शन हम लोग यूज करेंगे। ये देखें मैंने इस पर क्लिक किया ओके किया, फार्मूलाज और नंबर फॉर्मेट्स यहाँ पर कॉपी हो गए। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और ये चीज आपको अच्छी लग रही होगी। कंट्रोल प्लस जेड करता हूँ, वापस जाता हूँ जी, यहाँ पे एक एक सेल पे क्लिक, अभी भी ये कॉपीड है, घबराना नहीं है, ये सारा कॉपीड है। कंट्रोल आल्ट और वी के ऊपर हम जाते हैं, इसको हमने कॉपी किया हुआ है और यहाँ पे हमने क्लिक किया, हमने यहाँ पे पेस्ट करना है। अब उजरे वाला इसके बाद आ रहा कमेंट्स और वैलिडेशन, मैं फिलहाल ये वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेट्स आपको समझा के यहाँ पे जंप कर जाऊंगा ताकि आपको चीजें सारी की सारी अच्छे तरीके से समझ आ जाए। अब जरा यहाँ देखें वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेट्स, देखें मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करूंगा, ये मैं आपको पहले समझा चुका हूँ, वैल्यूज और नंबर फॉर्मेट्स कॉपी करने हैं, फार्मूले कॉपी नहीं करने। इसके अंदर वैल्यू का PKR 13,800 690 और 13,110, जैसे ही मैं यहाँ से यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करूंगा, ये देखें क्या आ गया, वैल्यूज आई हैं, फार्मूले नहीं आए, वैल्यूज और नंबर फॉर्मेट सिर्फ यहाँ पे कॉपी हुए हैं। और ये सारी की सारी चीजें मैंने आपको कहाँ पे करवाई थी, अभी मैं आपको थोड़ा सा याद दहानी करवा देता हूँ। नजर है यहाँ पे, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे चले जाता हूँ वैल्यूज का, ये दूसरा सेक्शन पेस्ट वैल्यूज, यहाँ पे सिंपली वैल्यूज कॉपी होगी, यहाँ पे क्या होगा वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेट्स कॉपी होंगे, ये मैंने आपको करके चेक करवाया था। और यहाँ पे क्या, यहाँ पे सोर्स फॉर्मेटिंग भी साथ कॉपी होगी, ये देखें वैल्यूज एंड सोर्स फॉर्मेटिंग, फाउंड फॉर्मेटिंग, नंबर फॉर्मेटिंग, ईच एंड एवरीथिंग, बॉर्डर्स तक यहाँ पे कॉपी होंगे। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ फाउंड जो है वैल्यूज के साथ साथ आपके सिर्फ नंबर की फॉर्मेटिंग कॉपी होगी, जैसे PKR मैंने नंबर की फॉर्मेटिंग की हुई है, कस्टम फॉर्मेटिंग। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही है। ये वाला ऑप्शन आपका, ये देखें वही रिजल्ट आपको दे रहा है। कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस यहाँ पे जाके मैं क्लिक करता हूँ और आपको कंट्रोल आल्ट और वी करके पेस्ट स्पेशल का जो मेरा डायलॉग बॉक्स है उसको लॉन्च करता हूँ, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, देखें वही काम यहाँ पे हो रहा है। उम्मीद आप लोगों को मेरी ये बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है, आप लोगों ने मेरे इस लेक्चर को अंडरस्टैंड किया होगा, आपको मेरी बातें अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होंगी, आप इसका बेनिफिट भी उठाएंगे। अगर कोई क्वेश्चन है, कोई कन्फ्यूजन है तो धड़ल्ले से पूछें बगैर किसी फिक्र के, इंशाल्लाह आई शैल ट्राई माय बेस्ट कि मैं आपको उसका रिप्लाई दूं, आपको वो चीज़ें समझाऊं। गुजरे वाला अभी हम लोग इससे आगे मूव करते हैं, अब हम बात करेंगे जी कॉमेंट्स की। चलें जी यहाँ पे आते हैं, अब जरा यहाँ पे देखें हमारे पास मार्क्स हैं बच्चों के और हम चाहते हैं टॉप जो हमारे पास स्टूडेंट्स हैं, 3 स्टूडेंट्स हैं, हम चाहते हैं कि हम इन स्टूडेंट्स को यहाँ पे जो है वो दिखाएं कि ये टॉप 3 स्टूडेंट्स हैं और उनके बारे में हम कोई कमेंट देना चाहते हैं कि ये फर्स्ट पोजीशन पे है, ये सेकंड पोजीशन पे है, थर्ड पोजीशन पे है, आप उनके बारे में कुछ भी लिखना चाहते हैं, उसके पेरेंट्स का नाम लिखना चाहते हैं,
वट एवर यू वॉन्ट टू राइट कॉमेंट के अंदर, आप कोई रिमार्क देना चाहते हैं, बेस्ट स्टूडेंट है, अच्छा स्टूडेंट है, हार्ड वर्किंग स्टूडेंट है, कुछ भी वो आप कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपके माइंड में आ रहा होगा भाई पहले तो ये बताओ कमेंट कैसे लगाना है। भाई साहब अगर आपने मेरे वर्ड के लेक्चर सुने हुए हैं, आपने मेरे पावर पॉइंट के लेक्चर सुने हुए हैं, तो आपको आपके माइंड में ये सवाल आना ही नहीं चाहिए कमेंट कैसे लगाने हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा डिटेल में मैंने बात कमेंट्स के ऊपर की थी अपने वर्ड के लेक्चर्स के अंदर। तो अगर तो मेरे वो स्टूडेंट्स जिन्होंने मेरे वर्ड्स के लेक्चर सुने हुए हैं उनको तो यहाँ पे फौरन सा सारा कुछ जो है वो रिकॉल हो जाएगा, और जो न्यू स्टूडेंट जो सिर्फ मेरे से एक्सेल सीख रहे हैं तो चलिए आइए आज आपके साथ भी बात कर लेते हैं कि कमेंट हम लोग किस तरह इंसर्ट करते हैं किसी भी सेल के अंदर। ये एक्सेल में अब हम इंसर्ट करेंगे, लेकिन वहां पे हम लोगों ने वर्ड में भी जो है वो कमेंट्स इंसर्ट किए थे, पावर पॉइंट में भी इंसर्ट किए थे। पहली बात तो ये देखे कॉमेंट, जैसे ये देखें ये सारा अली है, सारा अली के जो यहाँ पर मार्क्स आ रहे हैं जी, वेर इज सारा अली, ये है सारा अली, सारा अली के मार्क्स यहाँ पे आ रहे हैं 92। फिर है फातिमा जहरा, फातिमा जहरा के आ रहे हैं 90। और उसके बाद जो आयशा सिद्दीकी हैं उनके मार्क्स आ रहे हैं 88। ये टॉप 3 पोजीशंस हैं। तो अब हमने इनके बारे में कमेंट्स देने हैं, तो सबसे पहले हम सारा अली के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद उजरे वाला यहाँ पे अगर आप रिव्यू टैब के अंदर आ जाए तो ये देखे कॉमेंट का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। मैंने ये सारी चीजें स्पेलिंग्स, थिसॉरस, चेक एक्सेसिबिलिटी, ये देखे स्मार्ट लुकअप, ट्रांसलेट, न्यू कमेंट्स, ये देखे प्रोटेक्ट शीट, प्रोटेक्ट वर्कबुक, ये मैंने आपको शुरू में फाइल मेन्यू के अंदर बता दिए थे, शेयर वर्कबुक, ये सारे ऑप्शन अभी रहते हैं, मैं करा दूंगा इंकिंग में आपको करा दूंगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंकिंग वैसे मैंने आप लोगों को करवाई थी, वर्ड में भी करवाई थी और मैंने पावर पॉइंट में भी करवाई थी। तो जो यहाँ पे रहते सहते ऑप्शन हैं कुछ थोड़े बहुत वो मैं आपको करवा दूंगा, अदरवाइज मैं आपको रेफर करूंगा कि वहाँ पे जाकर कमेंट्स के बारे में डिटेल में आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी अभी आपको कमेंट इंसर्ट करके मैं चेक करवाऊंगा। दूसरा तरीका कार क्या कमेंट को इंसर्ट करने का, जैसे ये देखें सारा अली के ऊपर आप जाकर राइट क्लिक कर लें, राइट क्लिक करने के बाद देखें यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नजर आ रहा होगा वर्ड टू सॉरी एक्सेल 2019 के अंदर, एक्सेल 2019 के अंदर आपको राइट क्लिक करके जिस सेल के ऊपर आप लोगों ने कमेंट इंसर्ट करना है एक्सेल में, जैसे आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फॉर्मेट सेल्स के बिल्कुल ऊपर आपको एक इंसर्ट कमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। अब चाहे इसके ऊपर क्लिक कर लें, यहाँ देखें अब यहाँ पे कमेंट देने वाले का नाम क्या थी, उस्मान खान, क्योंकि यहाँ पे पीछे मैंने आपको बताया होगा फाइल मेन्यू के अंदर जाकर, मेरा शुरू वाला आप लेक्चर सुने फाइल मेन्यू वाला, बल्कि सेकंड लेक्चर है मेरा, तो उसके अंदर मैंने आपको बताया हुआ कि हाँ जी ऑथर कहाँ से आता है, तो ये असल में इस वर्कबुक का जो ऑथर है वो उस्मान खान है, वो भी मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं कोई रिमार्क दे देता हूँ या मैं बता देता हूँ इस बच्चे की पोजिशन क्या है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जी इसकी पोजिशन क्या है, फर्स्ट पोजिशन इन द क्लास, फर्स्ट ग्रेड क्या देते हैं इन होल क्लास, ये हमने डाल दिया। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। फुल स्टॉप डाल के अगर आप कुछ और भी डालना चाहते हैं, जैसे मैं यहां पे इंटर करता हूं और मैं कहता हूं जी जनाबे अली यहां पे मैं कहता हूं वेरी हार्ड वर्किंग स्टूडेंट या वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट, वेरी हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, ये हमने डाल दिया यहाँ पे फुल स्टॉप जी। उजरे वाला कमेंट आपका एडअप हो चुका है और आप सेल के ऊपर क्लिक कर दें, जैसे आप अपना पॉइंटर इस सेल के ऊपर लेके जाएंगे आपको कमेंट फौरन से नजर आना शुरू हो जाएगा। अब मैं जरा थोड़ा सा इसे जूम इन करके आपको दिखाऊं कि ये असल बात क्या बनी हुई है यहाँ पे, ये देखें ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे रेड नजर आ रहा होगा, एक एरो टाइप चीज यहाँ पे बनी होगी, ये असल में कमेंट है, कमेंट दिया किसने, कमेंट का ऑथर आपको बिल्कुल टॉप पे ब्लैक कलर में उस्मान नजर आ रहा होगा, उस्मान खान। फाइल मेन्यू पे जाते हैं, आपको ऑथर भी दिखा देता हूँ आज का हम ऑथर कैसे देख सकते हैं, इन्फो पे जाना है और इन्फो के बाद ये देखें ऑथर यहाँ पे आ रहा है, ऑथर को आपने चेंज करना है तो आप ऑथर को चेंज भी कर सकते हैं, ऑथर को चेंज करना है तो ऑप्शन तो देर वाला यहाँ पे देखे नीचे अगर आपको नजर आ रहा हो तो यहाँ पे आपको उस्मान खान यूजर नेम लिखा हुआ नजर आ रहा होगा, इसके अंदर आप अपने ऑथर का नेम यहाँ पर दे सकते हैं, उसे आप चेंज कर सकते हैं। सो ये मैं आप लोगों को वर्ड में बड़ी डिटेल में सिखा चुका हूँ। अब उजरे वाला बारी आती है जी फातिमा जहरा की, तो फातिमा जहरा के लिए भी हम यहाँ पे कमेंट डाल देंगे फातिमा जहरा। अच्छा जी देखें यहाँ पे एक और चीज़ बताता चलूँ, यहाँ पे देखें जैसे मैंने कमेंट इंसर्ट किया ना, डिलीट का ऑप्शन भी आ गया, प्रीवियस का, नेक्स्ट का ऑप्शन भी आ गया, शो कमेंट्स का ऑप्शन भी आ गया, हाइड कमेंट्स का ऑप्शन भी आ गया, शो ऑल कमेंट्स का ऑप्शन भी आ गया। तो ये देखें हाइड कमेंट्स, जैसे मैं हाइड के ऊपर क्लिक करूँगी देखें शो आर हाइड, अब ये कमेंट आपको नजर आ रहे हैं।
जैसे मैं इसको वापस क्लिक करूंगा कमेंट सारे के सारे हाइड हो जाएंगे। शो ऑल कमेंट्स ये देखें, अभी है ही एक तो एक ही यहाँ पे शो होगा। मैं यहाँ हाइड के ऊपर क्लिक करता हूँ, आपके कमेंट्स जो है वो हाइड हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं फातिमा जहरा की, तो फातिमा जहरा कहाँ पे है जी, ये हैं जी जिनके 90 मार्क्स हैं। तो अब हम यहाँ पे जाते हैं और फातिमा जहरा के लिए यहाँ पे नया कमेंट यहाँ से ऐड करेंगे। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा यू गॉट सेकंड पोजीशन इन द क्लास, या मैं यहाँ पे कह देता हूँ सेकंड ग्रेड इन द होल क्लास। और उसके बाद अब हम यहाँ पे कोई और अगर रिमार्क देना चाहते हैं तो वह हम दे सकते हैं, वेरी मोटरसाइकिल गुजर जाए। फिर मैं यहाँ पे लिखता हूँ जो बच्चा एडिट कर रहा है इसको कट कर दीजिएगा, बीच में मोटरसाइकिल के हॉर्न की आवाज आ रही थी। यहाँ पे वापस रिकॉर्डिंग करता हूँ, तो यहाँ मैं कमेंट दे रहा हूँ वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट। ये लें जी, हमने यहाँ पे इंटेलिजेंट स्टूडेंट का यहाँ पे इस बच्चों को कह दिया। और उसके बाद जी जैसे ही आप इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे, किसी और सेल पे क्लिक करेंगे, तो आपका ये कमेंट यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब हम जाते हैं जी आयशा सिद्दीकी कहाँ पे है जी, ये हैं आयशा सिद्दीकी, इनके ऊपर क्लिक करते हैं, कमेंट देते हैं। तो यहाँ देखें जैसे मैं न्यू कमेंट के ऊपर जाऊँगा और ये देखें आयशा सिद्दीकी के लिए अब हम कमेंट दे देते हैं यू गॉट थर्ड ग्रेड। Our position, you can say, you got third position in the class. Very creative student. जो भी दे रहा हमने देते रहे, आप मेरा ना देखा था, पहले वाले को आपने हार्ड वर्किंग कहा, दूसरे को आपने इंटेलिजेंट कहा, तीसरे को क्रिएटिव कह रहे हैं, वेरी क्रिएटिव स्टूडेंट। तो भाई मेरी मर्जी, आप अपने कॉमेंट्स दें, मैं अपने दूंगा। ये लें जी मैंने कमेंट्स दे दिए यहाँ पे, आप कहीं पे भी क्लिक करें कमेंट ऐड अप हो चुका है। ये लें, तो ये देखें अब आप करें ना शो ऑल कमेंट्स, तो सारे कमेंट्स शो होंगे। हाइड कमेंट्स ये देखें, उम्मीद आ लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ। ये देखें शो ऑल के ऊपर क्लिक करें, ये थोड़ा सा हाईलाइटेड है, वापस क्लिक करेंगे सारे कमेंट्स आपके गायब हो जाएंगे। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। ये देखें शो होगा, हाइड होगा। जब मैं सेल पर क्लिक करूँगा ना, जिस सेल पर मैंने क्लिक किया है, मैं चाहता हूँ उस सेल का कमेंट शो हो जाए, तो इसके ऊपर मुझे सेल पे क्लिक करना पड़ेगा, फिर मुझे कमेंट शो करना पड़ेगा। जैसे ये सेल है ना, अब मैं यहाँ ये देखें शो ऑल है, हाइड ऑल है, लेकिन इस सेल के अंदर मैंने कमेंट ही कोई नहीं लगाया, तो ये ऑप्शन ही नहीं आ रहा। लेकिन जैसे मैं इस सेल पे क्लिक करूँगा, इसके अंदर कमेंट लगा, तो मैं कमेंट शो भी करवा सकता हूँ, हाइड भी करवा सकता हूँ। इस सेल के अंदर मैंने लगाया तो ये देखें आपको ऑप्शन मिल रहा है, डिलीट का ऑप्शन भी मिल रहा है, एडिट कमेंट का ऑप्शन भी मिल रहा है। आप यहाँ से कमेंट को एडिट भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोगों ने इन चीज़ों को इन्जॉय किया होगा। कमेंट्स मैंने लगाने आपको चेक करवा दिए। अब हुजूर वाला जो समझाना चाहता हूँ वो तो बात ही नहीं अभी हमने की, अभी तो हमने कमेंट्स ही लगाना सीखे हैं। तो चलिए आइए, अब हम चाहते हैं कि जो सारा अली के ऊपर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, सारा अली के ऊपर मैं चाहता हूँ ये कमेंट यहाँ पर भी आ जाए कि टॉप स्टूडेंट्स हैं, इनके ऊपर मैं कमेंट्स भी डाल दूँ जो मैंने कमेंट्स यहाँ पे डाले हैं, तो ये कैसे हो सकता है। वैसे एक चीज़ मैंने आपको और भी बतानी है, अब अगर ये सारा का सारा टेबल का डाटा मैं कॉपी करके कहीं पर पेस्ट करूँगा ना और पेस्ट ऑल करूँगा, तो वो कमेंट्स भी साथ कॉपी होंगे। तो ये एक चीज़ मैंने पहले आपको नहीं बताई, लेकिन चले मैं अभी आपको इंशाल्लाह बता भी दूंगा। तो चलिए आइए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हमने करने हैं कमेंट्स पेस्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखें जी, हम जाते हैं सारा अली पे, सारा अली वाले सेल पे मैंने क्लिक किया, कंट्रोल प्लस सी मैंने कर लिया, और उसके बाद यहाँ पे मैं आ जाता हूँ सारा अली के ऊपर। और यहाँ मैंने क्लिक करने के बाद अब क्या करना जी, कंट्रोल आल्ट और वी करना है, या आप पे स्पेशल के इस बटन पर यहाँ जाके आप क्लिक करें, इसके ड्रॉप डाउन में आएगा। क्या मैं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ यहाँ जाते हैं और यहाँ जाके पेस्ट स्पेशल के ऊपर आप क्लिक करें, तो यहाँ पे देखें ये देखें कमेंट्स, कमेंट्स पेस्ट करने हैं। जैसे ही मैं यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करूंगा, यू शैल सी यहाँ पे जो है कमेंट आ चुका है, जो सारा अली को मैंने कमेंट दिया था। अब ये देखें मैंने क्या कमेंट दिया था, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ जाके मैंने कहा था वेरी हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, फर्स्ट ग्रेड इन होल क्लास, तो कमेंट ही यहाँ पे पेस्ट हुआ है। अब हम बात करते हैं फातिमा जहरा के कमेंट को यहाँ पे पेस्ट करने की, तो फातिमा जहरा जो है वो यहाँ पे हैं। हम यहाँ से कंट्रोल प्लस सी कर लेते हैं, कंट्रोल प्लस सी करने के बाद अब हम जरा थोड़ा सा यहाँ से आगे मूव करते हैं फातिमा जहरा के ऊपर अगेन, और यहाँ जाके वापस कंट्रोल आर्ट और वी करते हैं। यहाँ हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स जो है ये लॉन्च हो जाएगा, और उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे और अब हम आगे बढ़ेंगे।
बस आगे का बढ़ना ओके के ऊपर क्लिक करें, कमेंट यहाँ पे पेस्ट हो गया। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इस लेक्चर को एंजॉय भी कर रहे होंगे। तो जरे वाला आप देख सकते हैं कि जो फातिमा जहरा को हमने कमेंट दिया था वो यहाँ पे आ चुका है, वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट है। उसके बाद अब हम यहाँ से आगे चलते हैं और यहाँ से देखें आयशा सिद्दीकी के ऊपर हम क्लिक करते हैं स्किप करके, और इसके इस सेल के ऊपर क्लिक करके कंट्रोल प्लस सी कर लेंगे। कंट्रोल प्लस सी करने के बाद अब हम यहाँ पे जाएंगे आयशा सिद्दीकी के ऊपर और जाके हम लोग आल्ट कंट्रोल और वी करेंगे। ये देखें अब आपको शॉर्टकट की भी नज़र आना शुरू हो गई है। कमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। ये देखें यहाँ पे कमेंट्स पेस्ट हो चुके हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। ये कमेंट भी आप देख सकते हैं कि यू गॉट थर्ड पोजीशन इन द क्लास एंड वेरी क्रिएटिव स्टूडेंट। सो जीरो वाला आपको समझ आ चुका होगा कि हम लोग कॉमेंट्स किस तरह कॉपी कर सकते हैं। सिर्फ हमने कॉमेंट्स कॉपी करके इन दो सेल्स के ऊपर पेस्ट किए हैं। मैं यहाँ पे कंट्रोल आल्ट और वी दोबारा करता हूँ, आपके सामने डायलॉग बॉक्स जो है ये वापस जो पेस्ट स्पेशल का ये लॉन्च हो जाएगा। और यहाँ मैंने आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दी हैं। उजरे वाला हम वापस जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि मैंने अभी यहाँ अभी तक यहाँ पे कॉपी कुछ नहीं किया, इस वजह से डायलॉग बॉक्स बड़ा अजीब गरीब किस्म का आपको लगा होगा। उजरे वाला मैं सारे के सारे टेबल को यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल प्लस सी करता हूँ। अभी देखिए इसके ऊपर आपको डॉटेड एनिमेटेड लाइन नज़र आ रही होगी। अब मैं जब यहाँ पे क्लिक करूंगा और कंट्रोल आल्ट और वी करूंगा तो ये देखें आपके सामने डायलॉग बॉक्स आ गया। और यहाँ कमेंट्स का ऑप्शन मैंने आप लोगों को समझा दिया कि सिर्फ ये कमेंट्स को ही पेस्ट करेगा उस टारगेटेड पोजीशन के ऊपर जहाँ पे आप इसको पेस्ट करना चाह रहे हैं। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। मैं इसको यहाँ से करता हूँ कैंसिल। अब आपको मैं एक और चीज भी बताना चाहता हूँ। ये सारा का सारा मैंने किया कॉपी, और अब अगर मेरी बात को आपने गौर से सुनना है, मैं यहाँ पे सारा का सारा टेबल आगे पेस्ट करता हूँ। कैसे? चाहे मैं ये वाला पेस्ट का ऑप्शन यूज करूं, ये वाला पेस्ट ऑल, देखिए अभी भी कमेंट्स यहाँ पे आ रहे हैं। मैं पेस्ट कर देता हूँ, ये देखिए कमेंट्स ऑटोमेटिकली साथ सारे के सारे कॉपी होके आ रहे हैं। कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस यहाँ पे जाता हूँ और अगेन देखे मैं कीप सोर्स फॉर्मेटिंग वाला करता हूँ, फिर भी देखें आपके कॉमेंट्स कॉपी होके आ रहे हैं। अगर मैं कॉलम्स विड्थ को कहता हूँ कीप करना है तो वो भी देखें यहाँ पे कॉमेंट्स आपके कॉपी होके आ रहे हैं। देखे कॉमेंट्स आ रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे जाकर क्लिक करता हूँ, देखें यहाँ पे कॉमेंट्स कॉपी होके आ रहे हैं। कंट्रोल जेड करता हूँ, वापस यहाँ पे जाते हैं। अब मैं कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ और आपको ये देखें पेस्ट ऑल यूजिंग द सोर्स थीम, मैं इसको सेलेक्ट करके ओके करता हूँ, फिर भी देखें आपके कमेंट्स यहाँ पर आ रहे हैं। सो देयरफॉर ये मैंने शुरू में कमेंट्स नहीं डाले हुए थे, मैंने कमेंट्स भी डाल के आपको बता दिया कि जब आप पेस्ट ऑल करते हैं तो फिर सारा के सारे कमेंट्स भी बीच में साथ ही पेस्ट होते हैं। तो इस चीज को आपने समझना, आपको अलग से कमेंट्स पेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इस चीज को एंजॉय भी कर रहे होंगे। दिस इज मैंने ये सारा कुछ आप लोगों को समझा दिया। अब उजरे वाला मैं यहाँ पे कंट्रोल आल्ट और वी करके आपको समझाता हूँ कि यहाँ मेरे पास अब कौन से ऑप्शंस बच गए हैं। पीछे सिर्फ वैलिडेशन बचा और बाकी ऑपरेशंस के ऑप्शंस के ब्लैंक के ऑप्शंस मेरे पास बच गए। ट्रांसपोज मैं आप लोगों को समझा चुका हूँ, सिर्फ आप लोगों को बताना है बस। तो मैं अब क्या करता हूँ, उसको जरा फिलहाल यहाँ से कैंसिल करता हूँ और आपको ले चलता हूँ, यहाँ से स्किप भी करता हूँ और ले चलता हूँ वैलिडेशन के इस ऑप्शन के ऊपर। उजरे वाला यहाँ पे देखें जी, मार्क्स हैं और ये रोल नंबर्स हैं, नेम्स हैं स्टूडेंट्स के, और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है आप दिल में क्या रहेंगे सर जी जूम इन कर दें ताकि हमें सारा कुछ सही तरीके से नजर आना शुरू हो, हमें सही नजर नहीं आ रहा, चीजें बड़ी करके दिखाएं ताकि अच्छी लगे और समझ भी आए। तो ये नहीं जी, मैंने इसको जूम इन कर दिया ताकि आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। ये देखें जी यहाँ पर अब मैं आपको वैलिडेशन समझाऊंगा। मैं जरा फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ भी कॉपी कर लेता हूँ, जैसे ये देखें कंट्रोल प्लस सी करता हूँ तो ये कॉपी हो गया। अब आल्ट कंट्रोल और वी करता हूँ तो ये देखें हमने वैलिडेशन समझनी है, लेकिन पहले हम इसके ऊपर वैलिडेशन लगाएंगे। ये देखें ये मेरे पास सेल्स हैं, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल इनके ऊपर वैलिडेशन लगाऊंगा और अब हमने वैलिडेशन जो इन सेल्स के ऊपर लगी होगी वो बाद में हमने यहाँ पे पेस्ट करनी है। तो देखते हैं वैलिडेशन लगाते कैसे हैं। वैलिडेशन लगाने के लिए आप लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूँ, हम डाटा के इस टैब पे जाएंगे। डाटा के टैब के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे डाटा टूल्स में हमारे पास डाटा वैलिडेशन का यहाँ पे एक बटन है, हमारे यहाँ पे एक टूल अवेलेबल है। हम यहाँ पे डाटा वैलिडेशन के ऊपर जाके क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ देखे एनी वैल्यूज आ रहा। तो जरा मैं होल नंबर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और होल नंबर के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ देखे आपको बताया जा रहा है कि हाँ जी बिटवीन के ऑप्शन लेने हैं, लेस देन लेना है, ग्रेटर देन लेना है, क्या करना है आपने। आप कहते हैं इक्वल टू लेना है, नॉट इक्वल टू लेना है, ग्रेटर देन लेना है, लेस देन लेना है, ग्रेटर देन आर इक्वल टू देना है, लेस देन आर इक्वल टू लेना है। मैं लेस देन आर इक्वल टू को चूज करता हूं। मैं कहता हूं इन सेल्स के अंदर ना आप वैल्यू 100 ऐड कर सकते हैं या 100 से छोटी वैल्यू ऐड कर सकते हैं, उससे बड़ी वैल्यू आप लोग ऐड नहीं कर सकते। मैंने यहाँ पे 100 इंटर किया, ओके करता हूँ।
उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। मैं यहां पे जाता हूं इन सेल्स के ऊपर और जाके मैं यहां पे 101 करता हूं और इंटरप्रेस करता हूं। ये देखेंगे, मुझे कह रहा है भाई द वैल्यू डज नॉट मैच द डाटा वैलिडेशन रिस्ट्रिक्शंस डिफाइंड फॉर दिस सेल, सो दिस मीन यहां पे 101 इंटर नहीं हो सकता। मैं कैंसिल करता हूं, वो वैल्यू वहां से गायब हो जाएगी। अब मैं यहां जाता हूं दोबारा 101 डालता हूं, ये देखें अगेन इंटर करता हूं, एक कैंसिल किया वैल्यू चली जाएगी। आप रीट्राई के ऊपर क्लिक करेंगे तो अभी भी ये एडिटेड फॉर्म में आ जाएगा। यहां जाके 100 लिखता हूं मैं, ये देखें बैकस्पेस देके मैंने यहां पे 100 डाला, इंटर प्रेस करता हूं 100 आ जाएगा क्योंकि मैंने कहा था लेस देन आर इक्वल टू 100 मैंने किया है, तो 100 यहां पे आ जाएगा। सिमिलरली यहां पे अगर मैं 90 ऐड करता हूं 90 ऐड हो जाएगा, मैं यहां पे 200 ऐड करता हूं 200 ऐड नहीं हो सकता। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। यहां से मैं इसको करता हूं कैंसिल, इस सारे को मैं यहां से सेलेक्ट करता हूं। देखें मैंने कुछ वैल्यूज भी यहां पे ऐड अप की हुई है, अगर आप कहते हैं तो यहां पे मैं जल्दी जल्दी यहां पे कुछ वैल्यूज जो है मैं उन्हें ऐड कर देता हूं, जैसे 23, 26, 80 यहां पे 53, 63 ये मैं वैल्यूज ऐड करता जा रहा हूं। अब आप देखते जाएं जल्दी जल्दी में मैंने आपको वैल्यूज यहाँ पे ऐड कर दी हैं। अब वैल्यूज भी यहाँ पे एडिड है, वैलिडेशन भी एडिड है। मैंने सारे को सिलेक्ट किया, कंट्रोल प्लस सी किया और यहां मैंने इस सारे के सारे कॉलम के अंदर मैंने पेस्ट करना है जी, वैलिडेशन जो मैंने लगाई हुई थी उस कॉलम के ऊपर उसको यहां मैंने पेस्ट करना है। मैं क्या करता हूँ कंट्रोल ऑल्ट और भी ताकि हमारे सामने पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च हो जाए। अब जरा यहां देखें, ये देखें यहां पे आ रहा वैलिडेशन, इस पे क्लिक करता हूं और ओके पे क्लिक कर देता हूं, वैलिडेशन यहां पे पेस्ट हो चुकी है। अब आप कहेंगे वो कैसे, हमें दिखी नहीं है, तो मैं भी आपको दिखाता हूं ना जी। यहां देखें जी, यहां जाते हैं और यहां जाके हम 200 लिखते हैं और इंटर करते हैं। कह रहा भाई किधर जा रहे हो, ये तो यहां पे ऐड ही नहीं हो सकता, लिहाजा हम यहां पे रीट्राई करते हैं, हम यहां पे 100 डालने की कोशिश करते हैं तो 100 आ जाएगा। 205 कर देता हूं, इंटर करता हूं, नहीं, नो नॉट अलाउड। तो यहां पे हम वापस आते हैं और यहां पे हम लिखते हैं फॉर एग्जांपल 85 आ जाएगा। मैं यहां पे 25 डालता हूं, ये देखे ये नंबर्स आ रहे हैं जो छोटे हैं 100 से। 99 डालूंगा आ जाएगा, 100 डालूंगा आ जाएगा। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे एडअप हो सकती है लेकिन 100 लिमिट है, लेस देन आर इक्वल टू 100 हो सकता है, उससे ऊपर की कोई चीज यहाँ पर नहीं आ सकती। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इस चीज को अंडरस्टैंड भी कर रहे होंगे कि हाँ जी वैलिडेशन हम लोग किस तरह एक ग्रुप ऑफ सेल्स से दूसरे ग्रुप ऑफ सेल्स के अंदर हम लोग कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं बजाय इसके हमें जाके वैलिडेशन लगानी पड़े। तो जीरेवाला भी आप सोच रहे होंगे कि सर आपने वैलिडेशन कॉपी करना भी सिखा दी, मतलब यहां मैंने वैलिडेशन आपको कॉपी करके दिखाई है, वैलिडेशन यहाँ पे मैंने लगाई थी, यहाँ कॉपी करके मैंने आपको दी है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर जी वैलिडेशन रिमूव कैसे होगी, लगाना सिखा दी तो रिमूव करना भी सिखाएं। तो देखिए मैं यहां से भी वैलिडेशन रिमूव करता हूं, यहां से रिमूव नहीं करूंगा, यहां से रिमूव करूंगा। इस सारे को मैं सिलेक्ट करता हूं, सिलेक्ट करने के बाद मैं यहां जाता हूं, ये देखें वैलिडेशन हमें यहां पर नजर आ रहा है। ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके डाटा वैलिडेशन के ऊपर वापस क्लिक करेंगे, वापस क्लिक करने के बाद आपको यहां पता चल जाएगा इसके ऊपर वैलिडेशन क्या लगी हुई है। सेटिंग्स में वैलिडेशन आपको पता चल जाएगी होल नंबर और उसमें लेस देन आर इक्वल टू 100 की हमने वैलिडेशन लगाई हुई है। जब आप क्लियर ऑल करेंगे ना तो यहां से वैलिडेशन गायब हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी, लेकिन रिमूव कब होगी जब आप ओके पे क्लिक करेंगे। कैंसिल कर दिया फिर नहीं रिमूव होगी, ओके करने के बाद अब वैलिडेशन आपकी रिमूव हो चुकी है। अब आप यहां पे आए, यहां पे आप 1000 डालें जाएगा, आप यहां पे 200 डालें आएगा। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। यहां से वैलिडेशन गायब हो चुकी है और अब मैं अगर आप लोगों को ये वैलिडेशन यहां पे चेक करवाऊं कि यहां पे अभी भी मौजूद है या नहीं, तो मैं जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ 100 के ऊपर क्लिक करके यहाँ 200 ऐड करने की कोशिश करता हूँ या 2000 ऐड करने की कोशिश करता हूँ, ये बटन अभी भी यहाँ पे बाकी है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी कि वैलिडेशन लगती कैसे है, वैलिडेशन कॉपी करके पेस्ट कैसे करते हैं और वैलिडेशन रिमूव कैसे करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं इसके ऊपर से वैलिडेशन रिमूव करना चाहूँ तो मैं ये वापस यहाँ पे वैलिडेशन के ऊपर जाऊंगा और यहाँ देखें अभी भी वैलिडेशन लगी है। जैसे मैं क्लियर ऑल करके ओके के ऊपर क्लिक करूंगा यहाँ से वैलिडेशन रिमूव हो जाएगी। तो ये मैंने आप लोगों को सारी बातें यहाँ पे सिखा दी। अब उजरे वाला ये सारा कुछ समझने के बाद मैं यहाँ से इस कॉलम को सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल प्लस सी कर लेता हूँ और उसके बाद हम यहाँ पे करते हैं कंट्रोल ऑल्ट और वी। तो ये हमारे सामने पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स आ गया है।
अब मैंने आपको वैलिडेशन भी समझा दिया, कमेंट्स भी कॉपी करके पेस्ट करना समझा दिया, जो आपका डाटा है उसके अंदर अगर कोई कमेंट्स मौजूद है किसी जगह पे आपने पेस्ट करना है कैसे पेस्ट कर सकते हैं मैंने आपको समझा दिया। तो हुजूर वाला अब ये एक ऑप्शन है ऑल मर्जिंग कंडीशनल फॉर्मेट्स, ये यहाँ पे एक चीज जो है वो हाईलाइटेड नहीं है, ऑल मर्जिंग कंडीशनल फॉर्मेट्स। कंडीशनल फॉर्मेट्स क्या हमने यहां पे अगर कॉपी करना है तो कैसे करेंगे, तो चलिए आइए हम इसकी भी बात कर लेते हैं। हुजूर वाला मेरे पास यहां पर, मैं इसे कैंसिल करता हूं, स्किप करता हूं, यहां से मैं स्किप करता हूं ताकि ये चीज रिमूव हो जाए। मैं वापस यहां पे आता हूं, यहां पे भी मैंने कुछ सिलेक्शन की हुई थी। अब मैं आपको लेके जा रहा हूं मैं अपनी एक एक्सेल शीट जो मैंने पहले बनाई हुई है, जरा मैं उसको ओपन कर लूं क्योंकि उसके अंदर मैंने कंडीशनल फॉर्मेटिंग की हुई है। तो मैं ये चाहता हूं कि उस कंडीशनल फॉर्मेटिंग को मैं यहां पे आपको कॉपी करके चेक करवाऊं ताकि आपको चीजें जरा बेटर अंदाज में समझ आ जाए। सो वी शैल गो हियर, हम यहां पे जाएंगे और यहां से हम लोग कंडीशनल फॉर्मेटिंग को कॉपी करेंगे। वैसे ये भी मैंने यहां पे लगाई हुई है जो कि मैंने आप लोगों को कर भी बताया था, जैसे मैं भी आपको यहां पे ये सारा कुछ चला के दिखा देता हूं। जैसे मैं गया था व्यू कोड के ऊपर, और व्यू कोड के ऊपर जाने के बाद मैं आप लोगों को वापस वो सारा कुछ यहाँ पे करके थोड़ा सा याद दहानी भी आपकी हो जाएगी। यहाँ हम क्या लिखेंगे जी, एक्टिव सेल कैलकुलेट, ये हमने डाल दिया, और यहां से अब हम इसको कर देंगे क्लोज, इसको भी कर देंगे क्लोज। अब आप चेक करें वो सारा कुछ यहाँ पे चलना शुरू हो गया, लेकिन मैं फिलहाल अभी इसको यूज नहीं करने वाला। जो मैं यहाँ पे आपको भी करवाने आया हूँ दैट इज समथिंग एल्स, वो अब हम यहाँ पे देखेंगे। दैट इज द लास्ट एग्जांपल्स ऑफ कोड, यहां से हम बिल्कुल ये देखें नीचे आ गए। यहाँ पे मैंने हुजूर वाला कंडीशनल फॉर्मेटिंग की हुई है, कंडीशन हुजूर वाला यहां से ये देखें, ये जो मेरे पास एक टेबल है मैं इसको यहां से सिलेक्ट करता हूँ कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, और यहां पे मैं क्लिक करता हूँ इसी शीट के अंदर, यहां पर यहां पर मैं क्लिक कर लेता हूँ उसके सामने, ऑल्ट कंट्रोल और वी करता हूं, स्पेशल पेस्ट का डायलॉग बॉक्स लॉन्च होगा, ऑल मर्जिंग कंडीशनल फॉर्मेट्स यहां पे एक्टिवेटेड है। इस पर क्लिक करके जैसे ही ओके करूंगा सारा यहां पे इसके साथ आएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी, लेकिन मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूं, मैं आपको बताता हूं मैं कंट्रोल जेड करता हूं, और पहले मैंने ये जो कॉपी किया हुआ ना मैं यहां जाके पहले जो कॉलम्स की विड्थ है ना मैं पहले उसको यहां पे लाऊंगा। ये देखें कॉलम्स, कॉलम्स की विड्थ यहां पे आ जाएंगे, सारा कुछ यहां पे आ जाएगा। ये देखें मैंने क्लिक किया, अभी भी सारे के सारे फॉर्मेट्स यहां पे इसके साथ आए हैं। मैं कंट्रोल जेड करता हूं और दोबारा कंट्रोल आल्ट और वी करके आपको ले जाता हूं यहां पे, कॉलम्स विड्थ जो है हमने यहां पे लानी है पहले। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात याद है अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, कॉलम्स की विड्थ आ गई। अब दोबारा कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ और अब कहता हूँ हाँ जी ऑल मर्जिंग कंडीशनल फॉर्मेट, सारे के तरह कंडीशनल फॉर्मेट्स भी इसके साथ ही यहाँ पे आ जाएंगे। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात याद है अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब मैं सारे को सिलेक्ट करके आपको ले चलता हूँ यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेट्स के ऊपर। ये मैंने आपको अपने जो है नंबर फॉर्मेटिंग वाले जो लेक्चर है उसके अंदर मैंने करवाया था। मैंने जो रूल्स के ऊपर जाता हूँ देखे सारे रूल्स अभी भी इसके अंदर मौजूद है, तो ये वाला ऑप्शन इस काम के लिए यूज होता है। अब मैं थोड़ा सा आपको एक और चीज भी बताना चाहता हूँ। दोबारा से सारे को मैं सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, यहाँ पे एक नई शीट ऐड करता हूँ, यहाँ पे जाके मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करके मैं कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ। ये देखे यहाँ पे ये हाईलाइटेड नहीं है, ये सिर्फ किधर वर्क करता है, सेम शीट के अंदर वर्क करता है, दूसरी शीट के अंदर जाके वर्क नहीं करता। लिहाजा इसको मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ और ये जो शीट मैंने यहाँ पे ऐड की है इसको भी मैं कहता हूँ भाई इसको कर दो डिलीट। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। वापस यहाँ पे आ जाता हूँ, अगेन ये सारा अभी सिलेक्टेड है, कंट्रोल प्लस सी करके मैं इसको किसी दूसरी वर्क बुक के अंदर जाकर अगर पेश करने की कोशिश करूँ, जैसे मैं इसको यहाँ पे ले आया, यहाँ मैंने क्लिक किया और यहाँ कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, फिर भी यहाँ पर भी देखा हम ये काम नहीं कर सकते, सारे की तरह कंडीशनल फॉर्मेटिंग हम यहाँ पर भी नहीं ला सकते। सो देयरफॉर प्लीज इस चीज को समझिएगा, ये ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ उसी शीट के ऊपर वर्क करता है, और वो मैंने आपको करके चेक करवा दिया, यहाँ पे मैंने आपको पेश करवा के चेक करवा दिया। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। ये सारे के सारे ऑप्शंस मैंने आप लोगों को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिए हैं। मैं अब स्किप का बटन दबाता हूँ और यहाँ से हम मूव कर जाते हैं वापस अपनी इस शीट के ऊपर।
गुजरे वाला वैलिडेशन करवा दिया, कमेंट्स करवा दिए, बाकी सारे के सारे काम करवा दिए, अब हम बात करेंगे ऑपरेशंस की। तो ऑपरेशंस को हम लोग कैसे जो है वो ब्रोए कर लाएंगे ये देखते हैं। अब ऑपरेशंस वाला जो हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल है वो कैसे वर्क करते हैं वो भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको समझा के छोड़ूंगा, ऐसे नहीं जाने दूंगा। तो इधर देखें, पहले इस टेबल में देखते हैं। गुजरे वाला ये कुछ स्टूडेंट्स हैं और उनके फिजिक्स के मार्क्स हैं और ये उनके असाइनमेंट के मार्क्स हैं। अब मैंने ये मार्क्स इनके अंदर ऐड करने हैं, इसके अंदर मैंने ऐड करने हैं। तो एक तो ये है कि मैं यहां जाके फार्मूला लगाऊं और फिर ये मैं इसके अंदर ऐड करता फिरूं, या मैंने आपको पहले भी बताया था कि सेल को असाइनमेंट का नाम दे दूं और सबके अंदर मैं ऐड कर दूं। एक तरीका कार ये है जो कि मैं पहले आप लोगों को बता चुका हूं। दूसरा तरीका कार, जरा मेरी बात आप अपने गौर से सुननी है, वो क्या है? वो है जी, देखें ये सेल में जो वैल्यू है ना, इसको हम कर लेते हैं कंट्रोल प्लस सी करके कॉपी, और अब ये सारा का सारा कॉलम हम कर लेंगे सेलेक्ट। सेलेक्ट कर लेने के बाद कंट्रोल आल्ट वी करके पेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च करेंगे। अगर नहीं समझ आया तो चुप करके इधर आ जाएं, ड्रॉप डाउन बटन के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पेस स्पेशल के बटन पर क्लिक करें, फिर भी आपके पास पेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च हो जाएगा। इधर आए जी, देखें जी नीचे अब ऑपरेशन आ रहे हैं, नीचे ऑपरेशन आ रहे हैं। ऑपरेशन अभी तक तो हमने ना नहीं समझा, लेकिन अब मैंने ये जो वैल्यू कॉपी की है ना, जितना यहाँ पे सेल्स मैंने सेलेक्ट किए हैं उन सब के अंदर ये वैल्यू मैंने ऐड करनी है। तो देखते हैं क्या होता है। मैंने ऐड के ऊपर क्लिक किया और यहां मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूं। तो हुजूर वाला अभी क्या हुआ, उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। दोबारा कंट्रोल जेड करता हूं, ये देखें पहले 30 था, 35 था और 32 था, 30, ये सारे ये नंबर थे। अब मैं कंट्रोल वाई करता हूं आप, बस वो देखें इसके अंदर एडअप हो गया, ये बना। अगर ऐसे समझ नहीं आता तो मैंने समझा आगे छोड़ना है, मैंने ऐसे तो जाना नहीं है। इधर देखें, इक्वल प्रेस करते हैं, इसका रेफरेंस यहां पे डाल देते हैं, ये लें जी ये नंबर मैं यहां पे डाल देता हूं ताकि आपको कंपेयर करके बताऊं कि हाँ जी यहाँ पे हुआ क्या है। बल्कि मैं यहाँ पे रेफरेंस नहीं देता, मैं इसको डिलीट करता हूं। मैं ये पूरा का पूरा जो कॉलम है ना, इसके अंदर मौजूद वैल्यूज को मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ये लें ये वैल्यूज मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी और स्किप करता हूँ। अब इस वैल्यू को मैं कॉपी करता हूँ कंट्रोल सी करके, और कॉपी करने के बाद इस सारे कॉलम को मैं सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल आल्ट वी करता हूँ, शॉर्टकट यूज किया हम लोगों ने, और हमारे सामने अब यहाँ पे देखें ये ऑपरेशंस के अंदर ऐड है। ये वैल्यू जो हम अभी कॉपी कर रहे हैं हमने इन सब के अंदर ऐड करनी है। जैसे मैं ओके के ऊपर क्लिक करूंगा, यू शैल सी, ये देखें 30 में 10 ऐड हुआ, 40, 45, 43 चेक कर सकते हैं आप सारे, इन वैल्यूज के अंदर ये 10 ऐड हो चुका है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी कि ये ऑपरेशंस किस तरह वर्क करते हैं पेस स्पेशल के अंदर। सो अब हम जरा थोड़ा सा और आगे मूव करते हैं ताकि आपको मैं जरा और मजीद चीजें समझा सकूं। इधर देखें जी, यहाँ पे आपको एक टेबल नजर आ रहा होगा, इस टेबल के अंदर क्या है जी, यहाँ पर उजरे वाला सैलरीज है, वही सैलरीज मैंने यहाँ पे कॉपी की है, और यहाँ पे ऑफ्स हैं जो छुट्टियां की गई हैं। हर छुट्टी का जुर्माना हमने डालना है जी, कितना जुर्माना डाला जाएगा जी यहाँ पर 1000 रुपीज का, और हम कैलकुलेट करेंगे टोटल फाइन कितना आया और फिर हम उस फाइन को यहाँ से माइनस करके नेट सैलरी कैलकुलेट करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फाइन हम कैलकुलेट करते हैं। फाइन कैसे कैलकुलेट होगा इस चीज को आपने समझना है। यहाँ पे क्योंकि मैंने आपको सेल लॉक करने का तरीका पहले समझा दिया, सेल रेफरेंस को हम लोग एब्सोल्यूट कैसे दे सकते हैं वो चीज आपने अपने माइंड में रखनी है। यहां मैंने इक्वल प्रेस किया, इक्वल प्रेस करने के बाद ये देखे इस सेल पे मैंने क्लिक कर दिया। इस सेल पे क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ डालेंगे एस्टेरिक्स का सिंबल, यानी मल्टीप्लीकेशन का सिंबल डालेंगे, और उसके बाद इस सेल का रेफरेंस दे देंगे। लेकिन ये रेफरेंस जो है ये हमने एब्सोल्यूट देना है, रिलेटिव नहीं देना। F4 प्रेस करेंगे ये सेल लॉक हो जाएगा। अब फार्मूला नीचे की तरफ ड्रैग करने से सेल का रेफरेंस जो है वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि कॉलम नंबर भी लॉक हो चुका है और रो नंबर भी लॉक हो चुका है। लिहाजा मैं जैसे ही इंटर प्रेस करूंगा ये देखें दो छुट्टियों का फाइन 2000 रुपीज कैलकुलेट हो गया हमारे पास आ चुका। अब मैं जरा इसको यहां से पकड़ के जैसे ही नीचे की तरफ ड्रैग करूंगा तो यू शैल सी यहाँ देखें एक छुट्टी 1000, तीन हजार, जीरो तो जीरो, दो से 2000, और अगर मैं फार्मूला आपको एडिट करके चेक कराऊं तो यू शैल सी के यहाँ पे फार्मूले के अंदर वही रेफरेंस आ रहा है O18
O18 देखें, रेफरेंस नहीं चेंज हुआ। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। हमने फाइन बड़े ही अच्छे तरीके से कैलकुलेट कर लिया। अब उस जरे वाला जो बात आपने समझ नहीं है ना, वो मैं अब आपको समझाता हूँ कि यहाँ पे अब होने क्या लगा है। मैं अभी आपको करके चेक करवाऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कि गलती क्या हो सकती है बीबी फार्मूले के अंदर। गुजरे वाला अब हम नेट सैलरी कैलकुलेट करेंगे। कैसे करेंगे? इस सारे को अब हम लोग क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस सी करेंगे। हमने ये सारा कॉपी कर लिया। कॉपी कर लेने के बाद अब आपने मेरी बात को गौर से सुनते जाना है, कंट्रोल आल्ट और वी करेंगे। लेकिन उससे भी पहले एक काम हमने करना है कि इस सारे के सारे कॉलम को हम लोगों ने सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद कंट्रोल आल्ट और वी कर लिया, हमारा ये डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ गया। मैं सब्ट्रैक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अभी बहुत बड़ा एक ग्लिच आने वाला और वो देखिएगा क्या आता है। मैं जैसे ओके के ऊपर क्लिक करूंगा, ये देखें ये तो सारी कैलकुलेशन ही गलत हो गई। अब यहाँ पे हुआ क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे जाके इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ ना, यहाँ मैं स्किप कर देता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ, ये देखे फार्मूले में क्या आ गया, N7 आ गया फार्मूले में। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे जो कॉलम था उसको हम लोगों ने यहाँ पर लॉक नहीं किया। कॉलम नेम को मैं अगर लॉक कर देता तो बहुत बेनिफिट होता। अब मैं दोबारा इसको कंट्रोल जेड करता हूँ, स्किप करता हूँ, कंट्रोल जेड करता हूँ और आपको बताता हूँ कि अब हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो अच्छा हुआ हमने जो है यहाँ पे एरर किया और हमें बाद में समझ आएगी। अब मैं ये सारा जो मैंने नीचे लगाया हुआ था, इस सारे को तो मैं सिलेक्ट करके यहाँ से रिमूव करता हूँ। फाइन, हमने बिल्कुल सही कैलकुलेट किया था, लेकिन जब हम यहाँ लेके जाएंगे तो फिर फॉर्मूले में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। सो वो प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ। ये जो मैंने इसका रेफरेंस दिया था और इसको मैंने माइनस किया था, इस सेल को तो मैंने लॉक कर दिया था, ये लॉक नहीं रहेगा। अब मैं यहाँ पे जाके F4 प्रेस करता हूँ। F4 प्रेस कर लेने के बाद, अब क्योंकि मैंने फार्मूला डाया करके नीचे सबके ऊपर जो है वो वैल्यू अप्लाई करनी है, तो मैं नहीं चाहता रोल नंबर भी लॉक हो गया। अभी भी रोल नंबर लॉक्ड है। अब देखे कॉलम लॉक हो चुका है, कॉलम अब यहाँ पे लॉक हो चुका है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब कॉलम चेंज नहीं हो सकता। तो जैसे ही अब मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करता हूँ, ये देखे फाइन अभी भी वही आया। अब मैं इसको पकड़ के नीचे की तरफ ड्रैग करूंगा तो फाइन देखे आपका बिल्कुल सही कैलकुलेट हो गया। अब मैं इस सारे को कंट्रोल सी करके कॉपी करता हूँ और इस सारे के सारे जो नेट सैलरी वाला मेरा यहाँ पे कॉलम है उसको भी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ। और अब जाके जब मैं सब्ट्रैक्ट के ऊपर क्लिक करूंगा, आप देखिएगा क्या कुछ होता है। जैसे मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, यू शैल सी, आपका रिजल्ट आ गया। रिजल्ट कैसा आया देखिये, मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ। देखे N7 आया है, N7 से माइनस होना था इसने, हमने इन्हीं को माइनस करना था। तो ये देखें, ये P7 है, यू कैन सी हियर, ये जो यहाँ पे वैल्यू आ रही है ये क्या, P7 मल्टीप्लाई ये वाला सेल था हमारा P7, ये वाला फाइन वाला सेल था, फाइन के अंदर यही चीज कैलकुलेट होके आई हुई है। तो ये वाली वैल्यू अगर मैं आपको चेक करवाऊ ना, यहाँ मैं इसका फार्मूला आपको इधर यहाँ पे दिखा देता हूँ, फार्मूला टू टेक्स्ट, ये देखें यहाँ पे आया। और ये सेल का मैं यहाँ पे आपको फार्मूला भी दिखाता हूँ। मैं इसको क्लोज करके इंटरप्रेस करता हूँ, थोड़ा सा हम इसको अभी इधर मूव कर लेते हैं ताकि चीजें सारी हमें अच्छे तरीके से समझ आए। और ये देखें, ये मैंने रेफरेंस दिया हुआ है सैलरी का, यहाँ पे मैंने रेफरेंस दिया हुआ है। तो मैंने ये सारा डायनामिक काम यहाँ पे किया हुआ। अब यहाँ पे फार्मूला लग गया, यहाँ पे भी फार्मूला लग गया, यहाँ पे भी फार्मूला लग गया। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ जाके एक कॉलम ला के आपको बताता हूँ फार्मूला लगा गया है, ताकि आपको सारी की सारी चीजें अच्छे तरीके से समझ आए। तो यहाँ हम जाते हैं जी इंसर्ट के ऊपर और हम यहाँ पे इंसर्ट, यहाँ पे शीट कॉलम्स, यहाँ देखें हमने कॉलम इंसर्ट करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे कॉलम यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे मैंने इसका भी फार्मूला आपको दिखाना है। मैं इक्वल प्रेस करता हूँ, यहाँ पे मैं फार्मूला लिखता हूँ और ये फार्मूला टू टेक्स्ट हमने करना है। और ये मैं इसके ऊपर क्लिक करके इसको क्लोज करता हूँ, इंटरप्रेस करता हूँ, यू कैन सी हियर। अब मैं जरा थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। यहाँ से भी मैं इसको ऐसे करके ड्रैग कर लेता हूँ, एंड सिमिलरली इसको भी थोड़ा हम एडजस्ट कर लेते हैं एंड यहाँ से हम इसको नीचे ड्रैग करते हैं। अब आपको मेरी बात समझ आ जाएगी, रिजल्ट सारे अच्छे कैलकुलेट हो गए। असल चीज अंडरस्टैंडिंग है, ये फाइन कैलकुलेट करने का फार्मूला है। O18 का रेफरेंस फिक्स्ड था, O18 सब में आ रहा है, कॉलम क्यू रहेगा, रोल नंबर चेंज होगा 7, 8, 9, मतलब Q7 Q8 के साथ हमने मल्टीप्लाई किया है, ये हमारा Q कॉलम है, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा ये वाला O18, ये रिजल्ट आएगा। इसी तरह इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, देखें ये Q9 है, कॉलम Q रहेगा। यहां देखें आप, ये सारे कैलकुलेट हुए। अब ये वाली वैल्यू सब्ट्रैक्ट होनी थी किससे जी, इससे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, ये देखें।
तो मैं गए, मैंने यहाँ पे देखे जैसे ही आके वो प्रोसेस परफॉर्म किया तो यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे वैल्यू थी ये वाली N7 की वैल्यू थी। N7 की वैल्यू से सब्ट्रैक्ट क्या हो गया, Q7 मल्टीप्लाई O18, ये देखें माइनस हो गया, क्योंकि मेरा जो रेफरेंस था वो मैंने यहाँ पे फिक्स्ड रेफरेंस दिया था और सिर्फ वो रो में चेंज हो सकता था। यू कैन सी हियर कॉलम फिक्स्ड रहा क्यू वाला, ये फॉर्मूला फिक्स्ड रहा। तो आप देखें जब 80,000 में से 2,000 माइनस होगा 78,000 ही आएगा, 80,000 से आप माइनस कर ले 2,000 यही आएगा, 90 से आप 1,000 माइनस करें 89 ही आएगा, 75 से आप 3,000 माइनस करें यही आएगा। तो हमने ये चीजें ठीक कर ली। अब देखें हमने पहले जो है इस चीज का ख्याल नहीं किया था कि हमने क्यू कॉलम को फिक्स नहीं किया था, तो कितना बड़ा ग्लचे यहाँ पे क्रिएट हुआ। लेकिन ये ग्लचेज ही हमें समझाते हैं, गलतियां हमें समझाती हैं कि हमने खुद को परफेक्ट कैसे करना है। तो उम्मीद है जब आप लोग ये काम परफॉर्म कर रहे होंगे तो आप अपने इस कॉलम क्यू को जो है वो फिक्स करेंगे कि जब ये चीज हम यहाँ जाके माइनस करेंगे तो यहाँ पे एन नहीं आना चाहिए। ये रिलेटिव रेफरेंस आपने कॉलम का नहीं देना, बल्कि कॉलम के सामने आपने डॉलर लाजमन लगाना है ताकि जब ये चीज यहां से जाके माइनस हो तो हमारा फार्मूला जो है वो चेंज ना हो, कॉलम हमारा फिक्स रहे कि इस कॉलम की एंट्रीज अब इस कॉलम से क्या होंगी, माइनस होंगी। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोगों ने इन चीजों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड किया होगा। और अब हम आगे चलते हैं, ये सारी चीजें मैंने कोशिश की आपको डिटेल में समझाऊं, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं कि सर जी फलां चीज हमें समझ नहीं आई। तो इंशाल्लाह आई शैल ट्राई माय बेस्ट कि आपको सारी की सारी चीजें मैं जरा अच्छे तरीके से समझा दूं। अब मेरे दिल में तो एक और चीज भी आ रही है कि मैं यहाँ पे जो है आपको नेम्ड सेल का कॉन्सेप्ट यूज करके ये चीज समझा दूं, और नेम्ड सेल जो है वो मैंने आप लोगों को पहले भी जो है उसके ऊपर अच्छी खासी मैंने गुफ्तगू की हुई है नेम्ड सेल्स के ऊपर भी, कि नेम्ड सेल जो है वो हम लोग यहाँ पर कैसे यूज कर सकते हैं, उसका कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। बट चलिए इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो मैं आप लोगों को वो चीजें भी यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगा। गुजरे वाला ये देखें, ये फार्मूलाज के अंदर आपको यहाँ पे डिफाइन नेम का कॉन्सेप्ट आ रहा है, तो आप सीधा सीधा इस सेल को फाइन का नाम दे दें, तो ये फिर आपको जो यहाँ पे आप ब्लॉकिंग कर रहे हैं वो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो नेम्ड सेल्स होते हैं उन्हें एक्सेल जो है वो एब्सोल्यूट रेफरेंस ही कंसीडर करता है। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी कि हम करस्पॉन्डिंग वैल्यूज को भी किस तरह माइनस कर सकते हैं बाय यूजिंग जो हमारा पेस स्पेशल का जो डायलॉग बॉक्स था उसको। तो उम्मीद आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आया होगा। अब हम आगे मूव करते हैं और चले मैं करवाता ही जाता हूँ आपको, ये मैं इसको यहाँ से अभी डिलीट करता हूँ, सिमिलरली इस सारे को भी मैं डिलीट करता हूँ, एंड सिमिलरली मैं ये चीज यहाँ पे रहने दूंगा, लेकिन यहाँ पे जो मैंने फार्मूला लगाया था उसको भी मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। ये देखिए अभी यहाँ पे ये चीज आ गई, मैंने करना क्या सिर्फ इसका रेफरेंस यहाँ पे दे देना है, ये मैंने क्लिक किया और इंटर कर दिया, ये सैलरी सारी यहाँ पे आ जाएगी। देखिए जो फार्मूला इस पे लगा हुआ वो सारा का सारा आपको सेकंड कॉलम में दिखना शुरू हो जाएगा, सारी चीजें आपको होती हुई नजर आएंगी। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे फाइन जो है उसे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं वापस, लेकिन उससे पहले इस सेल को मुझे इसका कोई नेम देना पड़ेगा। तो हम डिफाइन नेम पे जाते हैं, इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे आप कोई भी नेम यहाँ पे दे दें, जैसे देखे पहले ही फाइन लिखा हुआ आ रहा है, तो आप फाइन लिख के यहाँ पे जैसे ही आप ओके कर देंगे, अब इस सेल के नेम में आप जाके चेक करें, इस सेल का नेम आ रहा है P18, लेकिन इसका नेम आ रहा है फाइन, ठीक है जी। तो यहाँ अब हम जाते हैं, यहाँ जाके इक्वल जो है अब हम प्रेस करेंगे, उसके बाद हम लोगों ने ये वाला कॉलम यूज करना है जो ऑफ्स है, और इसका कॉलम मैंने लॉक करना, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हम कॉलम किस तरह लॉक करते हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे F4 को हम प्रेस करेंगे, हमने यहाँ पे कॉलम क्यू लॉक करना है, रो को लॉक नहीं करना क्योंकि हमने फार्मूला नीचे ड्रैग करना है। अब हम यहाँ पे स्टेरिक्स को यूज करेंगे और उसके बाद ये जो सेल फाइन वाला सेल है ये हमने यहाँ पे इंटर प्रेस कर दिया, देखे 2000 कैलकुलेट होके आ गया, एंड सिमिलरली यहाँ देखे सारा फाइन कैलकुलेट होके आ गया। अब मैं यहाँ जाता हूँ और आपको फार्मूला 2 टेक्स्ट भी कैलकुलेट करके जो है वो चेक करवा देता हूँ ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से क्लियर होते जाएं। और ये देखें आप सेल नंबर और उसके साथ फाइन मल्टीला आ रहा है, अब ये फाइन नहीं चेंज होगा, फाइन फिक्स्ड है, एब्सोल्यूट वैल्यू है ये देखें फाइन मल्टीला हुआ सबके साथ। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी, 2000 को मल्टीप्लाई किया तो यहाँ 2000 ही कैलकुलेट हो गया आएगा। अब उजरे वाला मैं यहाँ पे क्या करने लगा हूँ, पहले तो मैं सारे के सारे कॉलम को कॉपी करूंगा कंट्रोल सी करके, और अब मैं यहाँ जाके सारे के सारे कॉलम को सिलेक्ट करके
कंट्रोल आल्ट और वी को प्रेस करूंगा और यहाँ जाके सिंपली मैंने सब्ट्रैक्ट के बटन के ऊपर क्लिक करना और ओके कर देना है। एंड यू शैल सी यहाँ पे क्या हुआ, ऑटोमेटिकली वही सारी की सारी चीजें यहाँ से सब्ट्रैक्ट हो गई हैं। तो आपको समझ आ गई कि हाँ जी हम फार्मूले कैसे लगा सकते हैं। एरर्स अच्छे होते हैं सीखने के लिए, एक्सपीरियंस बढ़ाने के लिए। तो देखिए अब वही बिल्कुल ठीक ठाक रिजल्ट कैलकुलेट होके आ रहे हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसकी सैलरी जो है 1 लाख थी सारा मलिक की, तो उसका फाइन भी जीरो था, तो इस वजह से 1 लाख ही आ रहा है। अब देख लें यहाँ पे, अब इसकी इसका फाइन 2000 होगा। यू कैन ऑल्सो सी इसका जो फाइन है, देख के हम बता सकते हैं फाइन कितना, और उतना ही फाइन आ रहा है। तो उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। और अब हम स्किप करते हैं, वो कॉपी वाला यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो दिस इज के हम लोग ऑपरेशंस कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो अब हम आगे मूव करते हैं जी। सिमिलरली अगर आपने किसी के साथ मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड ही करना है, वो सारे काम आप कर सकते हैं। तो चलिए आइए एक और काम भी यहाँ पे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो है यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे एक वैल्यू डालता हूँ 2 डाल दिया मैंने। इस सारे के सारे कॉलम को मैं 2 से मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस सी करके इस 2 को कॉपी कर लूंगा और इस सारे के सारे कॉलम को सिलेक्ट कर लूंगा और कंट्रोल प्लस वी करूंगा। मेरे सामने ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, मैं मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। जैसे मैं ओके के ऊपर क्लिक करूंगा, ये देखें सारे मल्टीप्लाई हो गए, यहाँ पे रिजल्ट कैलकुलेट हो गया। तो इसी तरह अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसे स्किप करता हूँ यहाँ, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, स्किप करता हूँ, सिमिलरली मैं 2 से डिवाइड करके वापस आपको वही वैल्यूज प्रोड्यूस करके चेक करवाता हूँ। बल्कि मैं यहाँ पे बैक स्पेस देता हूँ और इसी 2 से अब मैं डिवाइड करता हूँ, कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, इन सारों का मैं वापस सेलेक्ट करता हूँ, ऑल कंट्रोल वी करता हूँ, यहाँ पे चला जाऊंगा, मैं कहता हूँ डिवाइड करो सबको 2 से, तो जो रिजल्ट आएंगे वो आपको इनशाला वापस ही रिजल्ट मिल जाएंगे। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। सो दिस इज कि हम लोग ये ऑप्शन किस तरह यूज कर सकते हैं। अब उधर वाला हम आगे मूव करते हैं ब्लैंक की तरफ। सो ये इसकी ब्लैंक्स किस तरह वर्क करता है, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लूं ताकि आपको सारा डाटा अच्छे तरीके से दिखे और किसी किस्म की परेशानी का आपको सामना ना करना पड़े। सो उधर वाला यहाँ पे एक फर्नीचर की शॉप से मैंने एक रिजल्ट कलेक्ट किया कि यहाँ पे सीरियल नंबर्स आ रहे हैं, यहाँ पे आइटम्स के नेम्स हैं और यहाँ पे उनकी डायमेंशंस मतलब साइजेस हैं। सोफा सेट का क्या साइज है, वो 50,000 के अंदर मिल रहा है। और उसके पास एक दूसरा प्लान भी था, उसने कहा अगर आप इससे भी जो है सोफों की तादाद आप बढ़ाते हैं तो 1 लाख वाला सोफा भी है, फिर बेड है, ये किंग साइज बेड था, उसने कहा इससे बड़ा बेड भी है मेरे पास, और लेकिन वो देखे उसकी प्राइस चेंज हो रही है प्लान 2। तो अब उजरे वाला हमने उसको दोनों प्लान की प्राइसिस देनी है। यहाँ पे हम आएंगे, यहाँ पे आके हम लोग लिखेंगे टोटल, टोटल लिखा जी, टोटल लिखने के बाद अब हम यहाँ पे इसका टोटल निकाल देंगे। टोटल कैसे निकालते हैं, इक्वल डालेंगे, यहाँ देखें सम लिखा हुआ आ रहा, आप यहाँ पे क्लिक करें, सम आपको ये कैलकुलेट करके देने की कोशिश करेगा कहाँ से कहाँ तक आपने सम कैलकुलेट करना है। हमने यहाँ से यहाँ तक नीचे तक हमने सम कैलकुलेट करना है, मैं थोड़ा सा इसे नीचे ले जाता हूँ, यहाँ तक हमने सम कैलकुलेट करना है। अब ये देखें सारी वैल्यूज यहाँ पे आ गई हैं, जैसे मैं ओके के ऊपर क्लिक करूंगा ये लें जी यहाँ पे इसका सम कैलकुलेट होकर आ चुका है हमारे पास। उम्मीद आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। और ये जी 2,84,000 का बिल बना है जी उनका टोटल। मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करके इसका फॉर्मेट भी यहाँ से कॉपी करके इसके ऊपर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक हो गया जी। अब हुजरे वाला यहाँ पे भी हमने टोटल कैलकुलेट करके देना, लेकिन एक तो ये है अब यहाँ पे या तो यहाँ से वैल्यूज कॉपी करके हम लाए और एक ये वैल्यूज मैं कॉपी करके सिंपली यहाँ पे पेस्ट करूं, ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो टोटल है वो कैलकुलेट होके मेरे पास आ जाए। होगा कैसे, सवाल ये पैदा होता है। तो अब मैं आपको जो समझाने लाया हूं ना यहाँ पे, वो है स्किप ब्लैंक्स। मैं कोई नहीं यहाँ से डाटा कॉपी करके यहाँ पे लाऊंगा, अगर मुझे वो कहता अगर ये वाला प्लान मैं यूज करना चाहूँ, बाकी ठीक है, जो डाइनिंग टेबल है वो ठीक है, यहाँ पे जो वार्डरोब है वो ठीक है, ऑफिस चेयर ठीक है, स्टडी डेस्क ठीक है, ये बाकी सब ठीक है, मुझे ये वाली चीजें जो है वो दूसरी चाहिए और उनकी जो प्राइसेस अब हमने बता दी ये प्राइसेस हैं जी उनकी, अगर प्लान आप 2 लेना चाहते हैं तो। वो कहता ठीक है प्लान 2 में प्राइस क्या होगी, तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे स्किप ब्लैंक्स का ऑप्शन। वो कैसे आता है, चलिए आइए उसकी तरफ चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ जाऊंगा और इस सारे के सारे कॉलम को सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से कंट्रोल प्लस सी को प्रेस करूंगा, ये सारा सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद सारे इसी कॉलम को जिसके अंदर ये प्राइसेस हैं इसको मैं सेलेक्ट कर लूंगा।
कंट्रोल आल्ट और वी करूंगा, स्पेशल या पेस स्पेशल का जो डायलॉग बॉक्स है वो मेरे सामने लॉन्च हो जाएगा, और यहां पे देखें बिल्कुल नीचे स्किप ब्लैंक्स, ये सारी कॉपीज, ये सारी जो वैल्यूज हैं यहाँ कॉपी होंगी, लेकिन जो ब्लैंक्स हैं वो यहाँ कॉपी नहीं होंगी और वैल्यूज कैलकुलेट होकर टोटल हमें कैलकुलेट होकर मिल जाएगा। अब मैं जैसे ही यहाँ जाके ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, यू विल सी ये 30,000 यहाँ पे आ गया, और देखें आपका रिजल्ट भी कैलकुलेट होके आ गया। अब मैं जरा आपको थोड़ा अनडू करके चेक करवाता हूँ, फिर रीडू करके चेक कराता हूँ, आपको बात समझ आए। कंट्रोल जेड करता हूँ, देखें पहले 284,000 था, कंट्रोल वाई करता हूँ जब वैल्यूज कॉपी हो गई 417,000 रुपए यहाँ पे आ गए। तो इस तरह भी हम लोग कर सकते हैं कि हाँ जी, अगर वो कहता है जी अगर ये वाली चीजें आप इसके अंदर इंक्लूड करें, बाकी चीजों की प्राइसेस वैसे ही रहें, तो आप यहाँ से भी उसको टोटल ऐसे कैलकुलेट करके दे सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आई होगी। देखें यहाँ पे ब्लैंक्स कॉपी नहीं हुए, सिर्फ वो वैल्यूज जो थी यहाँ पे नंबर्स थे वो वाली वैल्यूज यहाँ पे कॉपी हुई है, टोटल फिर हमने कैलकुलेट कर लिया। ये कर लेने के बाद आप प्राइस बताएं, कंट्रोल प्लस जेड कर दें, आपकी वैल्यूज फिर वहां पे ही है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। गुजरे वाला क्योंकि मेरा ताल्लुक जो है वो टीचिंग के साथ है और रहा भी है, पहले स्कूलिंग में रहे हैं और अब यहाँ पे हम लोग जो है वो सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं। और देखें जी अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि हमारे जो है वो बावकात कुछ बच्चे पेपर्स देते हैं, और पेपर्स में वो बच्चे जो है वो कहते हैं जी हमें शक है, हमें नंबर सही नहीं दिए गए, वो पेपर रीचेक करवाते हैं। पेपर रीचेकिंग के बाद पता चला कि जो अली रजा है उसके मार्क्स जो 75 लगे हुए थे, नहीं जी वो 80 थे। हसन कुरैशी बल्कि सारा अली के 95 थे, 92 लगे हुए हैं, 3 मार्क्स इंक्रीज हो गए। अमीना बुखारी जो है उनके 100 मार्क्स से 85 लगे हुए हैं, तो चलो रीचेकिंग का इनको बेनिफिट हो गया। अब जब आफ्टर रीचेकिंग मार्क्स आए तो मुझे ये मार्क्स अब यहाँ पे डालने हैं, यहाँ पे तो मैं कैसे कर सकता हूँ, मैं इन सारों को यहाँ से सिलेक्ट करूंगा। आपको बात पहले ही समझ आ चुकी है, कंट्रोल प्लस सी करूंगा पहला स्टेप, या आप यहां से भी कॉपी कर सकते हैं, इसको भी यूज कर सकते हैं। कॉपी हमने कर लिया, कॉपी कर लेने के बाद अब हमने क्या करना है, इस सारे कॉलम को सिलेक्ट करना है। वो देखें वहां पे लाइन अभी बिलिंग कर रही है, मतलब कॉपीड है। अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल आल्ट और वी करेंगे, स्पेस स्पेशल का डायलॉग बॉक्स लॉन्च होगा। अगर यहां से नहीं करना, यहां पे चले जाएं, यहां जाके पेस स्पेशल के ऊपर क्लिक करें, फिर भी यही आएगा। अब यहां देखें आपको नजर आ रहा होगा स्किप ब्लैंक्स, इसके ऊपर आपने बस चेक मार्क लगाना है और ओके के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। ये वाली वैल्यूज यहाँ पे कॉपी होगी है, बाकी दरम्यान वाले जो ब्लैंक्स हैं वो स्किप हो जाएंगे, बस यही डाटा यहाँ पे कॉपी होके आ जाएगा। ले जी हमारा डाटा अपडेट हो गया एंड वी हैव डन। उम्मीद है आपको स्किप ब्लैंक्स भी अच्छे तरीके से समझ आ चुका होगा और आप इसकी जरूर प्रैक्टिस करेंगे और इसको अपनी लाइफ में यूज करेंगे और बेनिफिट्स उठाएंगे। अब हम लोग मूव करते हैं जी नेक्स्ट, कौन से ऑप्शंस अब रह गए हैं। तो हुजूरे वाला अब वापस मैं यहां से किसी एक चीज को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ और देखता हूँ कौन सा ऑप्शन रह गया। ये देखे पेस्ट लिंक, पेस्ट लिंक, पेस्ट लिंक क्या करता है, मैं इसको जरा यहां से कैंसिल करता हूँ, स्किप करता हूँ, वापस अपने इसी रिजल्ट वाले पेज पे आ जाता हूँ और यहाँ आके सारे को मैं सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, यहाँ आता हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करके वापस कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, पेज स्पेशल आ जाएगा, पेज लिंक के ऊपर क्लिक करता हूँ। उम्मीद है आपको सारी बातें याद आ गई होंगी कि ये देखें ये लिंक्स पेस्ट हो गए हैं यहाँ पे। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे लिंक्स पेस्ट हुए हैं, क्या मतलब है इसका। उधर वाला थोड़ी सी एडजस्टमेंट्स मुझे इसकी करने दें ताकि सारी चीजें हमें अच्छे तरीके से दिखें। मैंने क्योंकि यहाँ पे पेस्ट लिंक्स की हैं, मैंने कॉलम्स की विड्थ जो है उन्हें फिक्स करके यहाँ पे नहीं पेस्ट किया, इस वजह से थोड़ी सी आपको भी दिक्कत पेश आ रही होगी कि साहब ने दोबारा वही काम करना शुरू कर दिया। तो ये ले जी बस 2-3 क्लिक्स थे वो हमने कर लिए, अब जरा यहाँ वापस आए। गुजरे वाला आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे सेल के अंदर 0 लिखा हुआ आ रहा है, मैं जैसे डिलीट करता हूँ यहाँ से 0 रिमूव हो गया। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, कोई और वैल्यू यहाँ पे मैं इंटर कर देता हूँ। अब मैं यहाँ जाता हूँ, ये देखें यहाँ पे मैं कुछ भी इंटर करता हूँ और इंटर प्रेस करता हूँ, जैसे मैं यहाँ 101 डालता हूँ, इंटर प्रेस करता हूँ, ये देखें अब ये अपडेट नहीं हो रहा क्योंकि अब इसके अंदर जो वैल्यू है वो 10 है, अब इस सेल का लिंक नहीं आ रहा। लेकिन कंट्रोल जेड करके अगर आपको दिखाऊं और जैसे यहाँ पे वैल्यू थी तो ये 0 नहीं, ये असल में इस सेल का लिंक आ रहा था, जब यहाँ वैल्यू कोई नहीं होती तो यहाँ पे 0 रिफ्लेक्ट हो रहा होता। अब इसको डिलीट करेंगे उसका लिंक यहाँ से गायब हो जाएगा,
अब यहाँ पे वो वैल्यू भी आपको नजर नहीं आएगी। हाँ, अगर आप यहाँ पे कुछ डाल देंगे तो ये चीज यहाँ से हट जाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर इसके नंबर है 85, मैं इसको 12 करके इंटर कर देता हूँ, अब इसका लिंक वहां से खत्म होगा, अब इसमें वैल्यू 12 भी रिफ्लेक्ट होगी। लेकिन कंट्रोल जेड करके आपको चेक करवाता हूँ, देखें इस सेल का जो रेफरेंस है वो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। और ये चीज मैंने आप लोगों को याद होगा आपको बताई थी, अगर मैं सारे को सिलेक्ट करके कॉपी करूं, कंट्रोल प्लस सी करूं और यहां जाके मैं आपको जो है वो चेक करवाऊं, एक मिनट में पहले जरा इनको सिलेक्ट करके यहां से थोड़ा आगे मूव कर लूं, या इसको सिलेक्ट करता हूं यहां से और इसको थोड़ा सा आगे मूव करता हूं ताकि जगह बन जाए ना। ये नहीं, ये आगे मूव हो गया और ये वापस वही यहां से, ये कंट्रोल प्लस सी करता हूं और अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करके मैंने आपको यहाँ पे ये दिखाया था, ये देखें यहाँ पे है पेस्ट लिंक, पेस्ट लिंक, और ये वही चीज है जो ये देखें, इस पे क्लिक करें इसका लिंक आएगा, इस पे क्लिक करें वही लिंक यहाँ पे आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। Alt Control और V करता हूँ ये चीज, और जो मैंने अभी आपको वहां पे दिखाई है ये वाली चीज दोनों सेम है, ये वाली चीज दोनों सेम है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। और अब मैं कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड करता जाता हूँ और ये लें जी कंट्रोल वाई। यस, उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। स्किप करते हैं और हुजरे वाला, अब जरा यहाँ देखें ये कॉपी का ऑप्शन जो है ना, ये मैंने अभी सेल को कॉपी कर लिया, इसमें तो कुछ भी नहीं है। अब हुजरे वाला मेरी बात को आपने गौर से सुनना है, ये मैं सारे को यहां से सिलेक्ट करता हूं और यहां जाता हूं कॉपी में, कॉपी एज पिक्चर, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं यहां आपको ऑप्शन नजर आते हैं कॉपी वाले, एज शोन ऑन द स्क्रीन, जैसे स्क्रीन पर नजर आ रहा है ऐसे ही कॉपी करना, या एज शोन व्हेन प्रिंटेड, ये किस तरह दिखे। जैसे अभी फिलहाल मैं दोनों आपको करके चेक करवाता हूँ। और दूसरा, ये पिक्चर के तौर पर आपने कॉपी करना है या बिट मैप के तौर पर आपने कॉपी करना है। अब ये दोनों चीजें आपको तब अच्छे तरीके से समझ आएंगी जब मैं आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर दूंगा कि बिट मैप में और पिक्चर में क्या फर्क है। तो चलिए आइए अब हम जरा थोड़ा सा यहाँ पे भी चीजें देख लेते हैं। पिक्चर क्या होती है? पिक्चर इज ए ब्रॉड टर्म दैट एनकंपासेस ए विजुअल रिप्रेजेंटेशन इंक्लूडिंग फोटोग्राफ्स, इलस्ट्रेशंस, पेंटिंग्स एंड डिजिटल इमेजेस। इट रेफर्स टू द विजुअल कॉन्टेंट और आर्ट वर्क इटसेल्फ। जो भी विजुअल कॉन्टेंट है पिक्चर में आता है। पिक्चर के फॉर्मेट्स क्या हो सकते हैं? पिक्चर कैन एग्जिस्ट इन वेरियस फॉर्मेट्स एंड टाइप्स सच एज जेपैक है, पीएनजी है, गिफ है एंड मैनी मोर फॉर्मेट्स मार्केट में अवेलेबल है। टाइप्स क्या है पिक्चर्स की? पिक्चर्स कैन बी आइदर रास्टर बेस्ड या वेक्टर बेस्ड। रास्टर बेस्ड क्या होते हैं कि पिक्सल बेस्ड पिक्चर्स हो सकती हैं। वेक्टर क्या होता है? लाइन बेस्ड। रास्टर पिक्चर्स इंक्लूड बिट मैप। जो बिट मैप है ना, ये है रास्टर पिक्चर्स। तो बिट मैप इमेजेस जो हैं वो रास्टर पिक्चर्स के अंदर आते हैं, मतलब पिक्सल बेस्ड पिक्चर्स में आते हैं। वाइल वेक्टर जो बेस्ड पिक्चर या वेक्टर पिक्चर्स हैं आर बेस्ड ऑन जियोमेट्रिक शेप्स एंड पाथ्स। उम्मीद आप लोगों को यहां तक ये डिफरेंस समझ आ चुका होगा। बाकी यहाँ पे देख लें बिट मैप की डेफिनेशन क्या है। बिट मैप इज अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ इमेज, ये भी इमेज होता है, फाइल फॉर्मेट दैट रिप्रेजेंट्स इमेज एज ग्रिड ऑफ इंडिविजुअल पिक्सल्स। ये पिक्सल बेस्ड इमेज होती है। ईच पिक्सल इन द बिट मैप इमेज हैज अ स्पेसिफिक कलर वैल्यू एंड कलेक्शन ऑफ दीज पिक्सल्स फॉर्म द इंटायर अदर होल इमेज। Characteristics क्या है? Resolution है, bit map image have a fixed resolution, meaning the image quality depends on the number of pixels. Pixels जितने ज्यादा होंगे उतनी better quality होगी image की। ये मैंने अपने basics के lectures के अंदर resolution of the screen का एक lecture दिया था, काफी अच्छा lecture था, काफी detail में मैंने चीजें आप लोगों को वहां पे explain की थी। और अगर आप मेरा वो basics के lecture में जाके आप lecture सुन ले, पहले मेरे 13 lecture basics के हैं, computer basics की प्लेलिस्ट का आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप वहां जाकर सुन सकते हैं। इंक्रीजिंग द साइज ऑफ ए बिट मैप इमेज, ये देखें अगर आप साइज इंक्रीज कर रहे हैं विदाउट रिसाइजिंग इट कैन लीड टू पिक्सलेशन, मतलब क्वालिटी लूज हो जाएगी आपकी। और फाइल फॉर्मेट क्या होता है? कॉमन बिट मैप फॉर्मेट इंक्लूड बीएमपी बिट मैप होता है, पीएनजी जेपैक भी होता है एंड गिफ। ईच फॉर्मेट हैज इट्स ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स इन टर्म्स ऑफ कंप्रेशन एंड कलर डेप्थ। फाइल साइज बिट मैप फाइल्स कैन बी लार्ज स्पेशली विद हाई रेजोल्यूशन इमेजेस बिकॉज दे स्टोर कलर इन्फॉर्मेशन फॉर ईच पिक्सल इंडिविजुअली। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। ये देखें जी कॉन्सेप्ट वर्सेस, ये देखें फॉर्मेट है। पिक्चर इज जनरल टर्म फॉर एनी विजुअल रिप्रेजेंटेशन, वाइल बिट मैप स्पेशली रेफर्स टू द टाइप ऑफ रास्टर इमेजेस।
और रिप्रेजेंटेशन का पिक्चर कैन बी आइदर बिट मैप मनी पिक्सल बेस्ड होगी या वेक्टर बेस्ड होगी, और बिट मैप आर जस्ट वन वे टू रिप्रेजेंट द पिक्चर। स्केलेबिलिटी क्या है कि बिट मैप इमेजेस आर नॉट इजीली स्केलेबल, इनको जो मतलब बड़ा या छोटा करना जो है इतना आसानी से नहीं हो सकता विदाउट लूजिंग द क्वालिटी, वेयर एज वेक्टर इमेजेस जो होते हैं विच आर नॉट बिट मैप्स कैन बी रिसाइज विदाउट द लॉस ऑफ क्वालिटी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अब वापस आ जाएं जल्दी से यहाँ पे, मैं जरा इसको जरा अब हटा दूं और अब हम आगे वापस जल्दी जल्दी से यहाँ पे। तो हमने जो स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है ऐसे ही आधे पिक्चर कॉपी करना है, आधे बिट मैप कॉपी करना आपकी मर्जी है, मैंने आपको सारा भी बता दिया। मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, ये कॉपी हो गया। अब मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, पेस्ट कर देते हैं जी, ये पेस्ट हो जाएगी यहाँ पे। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। डबल क्लिक करें, ये देखिए ऊपर आपको यहाँ पे सारे पिक्चर के टूल्स खुल के नजर आ जाएंगे। अगर आपने इनके बारे में डिटेल में सीखना है तो मेरे वर्ड के लेक्चर्स जाकर सीखें, जहाँ पे मैंने पिक्चर टूल्स को डिटेल में एक्सप्लेन किया। प्ले लिस्ट का लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ, वापस हम यहाँ पे आते हैं, सारे को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद कॉपी पे जाते हैं, कॉपी के ऊपर जाने के बाद हम कॉपी एज पिक्चर करते हैं, हम कहते हैं एज शोन व्हेन प्रिंटेड। तो अब यहाँ पे आपको बिट मैप और पिक्चर का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पे ही आपको मिलेंगे। तो जैसे मैं ओके करता हूँ और यहाँ पे किसी भी जगह पे मैं इसको पेस्ट करूंगा तो यू शैल सी क्या होता है। कंट्रोल वी किया तो ये आपको उस तरह का नजर आएगा जब ये प्रिंट होगा, प्रिंटिंग में आपको इस तरह का ये दिखेगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है। मैंने यहाँ पर कोई चीज भी नहीं छोड़ी कॉपी में, कट में। अब लास्ट पे एक ऑप्शन रह गया जी जुरे वाला। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं कुछ लिखता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लिया ये लाइक दिस। अब मैं चाहता हूँ जो फॉर्मेटिंग मैंने यहाँ पे अप्लाई की है मैं यहाँ पे अप्लाई करूँ, तो ये हुजूरे वाला फॉर्मेट पेंटर का काम होता है। आप इस सेल को, जैसे ये वाला मैंने फॉर्मेट इस सेल का कॉपी करना है, आप इस सेल को सिलेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर के ऊपर जाके क्लिक करें और सिंपली जाके यहाँ पे लगा दें, ये फॉर्मेट यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। आप पूरे के पूरे जो आपका आपका यहाँ पे जो ये सारा का सारा टेबल मौजूद है आप इसका फॉर्मेट भी कॉपी कर सकते हैं। एक मिनट मुझे इसको सारे को जरा क्लियर करना चाहिए, कर लेने दें। क्लियर ऑल मैंने कर दिया। इस सारे को मैं यहाँ से करता हूँ सिलेक्ट और जाके फॉर्मेट पेंटर के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ जाके क्लिक करता हूँ, ये देखे सारा फॉर्मेट यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। उम्मीद है आप लोगों ने मेरी बात को यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ लिया होगा, अंडरस्टैंड कर लिया होगा। और ये है जी मतलब और मकसद फॉर्मेट पेंटर का। यहाँ क्लिक करूंगा, ये देखें अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, लेकिन ये अभी कॉपीड है। तो आपने सिर्फ फॉर्मेट पेस्ट करना है तो आप यहाँ से जाके भी फॉर्मेट पेस्ट कर सकते हैं, या आप यहाँ पे चले जाए फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास पेस्ट स्पेशल है, तो पेस्ट स्पेशल के ऊपर जाके भी आप सिर्फ यहाँ पे फॉर्मेट्स को ही अगर पेस्ट करना चाहें तो फॉर्मेट्स यहाँ पे वेस्ट हो जाएंगे। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी और आप लोग इसको अंडरस्टैंड भी कर रहे होंगे। स्किप करते हैं जी, एक चीज रह गई है वो भी आपको बताता चलूं, वो क्या रह गई। कंट्रोल प्लस सी करता हूँ, यहाँ जाके क्लिक करता हूँ इस सेल के ऊपर, कंट्रोल आल्ट और वी करता हूँ, ये ट्रांसपोज वाला ऑप्शन मैंने आपको यहाँ पे भी समझाया था। यहाँ इसके ऊपर आप चेक करके ओके करेंगे तो ट्रांसपोज आप योर दिस डाटा यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा, रोज कॉलम्स बन जाएंगे, कॉलम्स रोज बन जाएंगे। कंट्रोल जेड करता हूँ, ये मैं यहाँ से बल्कि कंट्रोल जेड करता हूँ लाइक दिस, और यहाँ पे मैं वापस आता हूँ इस सेल के ऊपर क्लिक करके, यहाँ पे भी ट्रांसपोज का आपको ऑप्शन अवेलेबल है। बल्कि ये देखें, ये ट्रांसपोज का आपको ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। तो आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका ट्रांसपोज आप दिस जो डाटा वो पेस्ट हो जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। सिमिलरली अब मैं स्किप करता हूँ सारा कुछ, ये देखें यहाँ पे हमारा ये डायलॉग बॉक्स लॉन्चर है, ये बता रहा है हाँ जी क्लिप बोर्ड को हम लोग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। ये हमारा क्लिप बोर्ड है, क्लिप बोर्ड को मैंने बड़ी डिटेल में वर्ड के लेक्चर्स के अंदर मैंने एक्सप्लेन किया। आप वर्ड के मेरे जो प्ले लिस्ट मौजूद है सारा कुछ वही है, यहाँ पे कोई नई चीज नहीं है। ये देखें, ये पेस्ट ऑल है, क्लियर ऑल है, सारे ऑप्शंस वही हैं कि हाँ जी शो स्टेटस नियर टास्क बार, जब मैं कॉपी करूं तो यहाँ पे स्टेटस नजर आए, शो ऑफिस क्लिप बोर्ड ऑन द टास्क बार, यहाँ पे ऑफिस का क्लिप बोर्ड यहाँ पे नजर आता है, यहाँ पे नजर आता है, यहाँ पे नजर आता है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। सारे ऑप्शन मैंने काफी डिटेल के अंदर अपने वर्ड के लेक्चर्स के अंदर एक्सप्लेन किए हैं, वहां से जाके आप सुने, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको बात समझ आएगी, क्योंकि मैं एक्सप्लेन किया हुआ है, कोई नई चीज नहीं है। आप अगर होती तो मैं लाजमन बताता आप लोगों को, तो इसलिए मैं इसको यहाँ सब कर रहा हूँ क्लोज। यस, तो यहां तक मैंने आप लोगों को सारा का सारा क्लिप बोर्ड एक्सप्लेन किया, पे स्पेशल के सारे ऑप्शन आपको एक्सप्लेन किए, कुछ नहीं छोड़ा। फिर भी आपको लगता है कोई चीज रह गई है तो लाजमन कमेंट बॉक्स में लिखें, मुझे बताएं। अपना ख्याल रखिएगा, इसी के साथ आज का लेक्चर हम क्लोज करते हैं।
मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।